practices falls and becomes victim and prey of misconducts. Yesterday we have done the ethics, कि भी एथिक्स क्या होती है, नैतिकता क्या होती है. वी हैव ऑल्सो डन द मॉरल जजमेंट कि एक रिसर्चर को कुछ मॉरलिटी एथिक्स के साथ अपने प्रैक्टिसेस में, रिसर्च प्रैक्टिसेस में उसको कवर करना चाहिए. तो इसी को आगे बढ़ाते हुए, इसी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए, टुडेज वी हैव द सेशन ऑन साइंटिफिक मिसकंडक्ट. कि मिसकंडक्ट्स जो है साइंटिफिकली आप किसे कहेंगे. एंड वी हैव अरेंज्ड इन दिस टू टॉपिक्स कि FFP, फॉल्सिफिकेशन, फैब्रिकेशन एंड प्लेजरिज्म. प्लस में यस्टरडे वन पार्टिसिपेंट वाज आस्किंग रिडंडेंट पब्लिकेशन एंड आई हैव सेड कि वी हैव अ डीप सेशन ऑन दिस वन. सो टुडे वी विल कवर द रिडंडेंट पब्लिकेशन, व्हाट इट इज. And next one is salami slicing. So this was also a query of a participant. So do stay with us. I will invite Dr. Renu Kansal to please proceed on and introduce our esteemed guest speaker, Dr. Vinita Ahuja. Renu Kansal, ma'am, chairs is yours. Please do share the session with ma'am and let her introduce you. So thank you. Thank you, Sushila ma'am, so much. So I, Dr. Renu Gupta, would like to call Dr. Vinita Ahuja on this platform. Dr. Vinita Ahuja is working as assistant professor in commerce department in Baba Masnad University, Astarbosh, since 9 July 2017 till now. She also has 3-year experience as extension lecturer in GCW Rohtak during 2013 or 16. Ma'am also have 1.5 year experience of teaching as PGT Commerce in Baba Banda Bahadur Public School. He also have PhD from Department of Commerce, Baba Masnad University, Astarbosh, Rohtak. He also has done MCOM, BCOM and PhD from MD University, Rohtak. She also cleared UGC NET and HTET. She has published, presented 7 research papers. She also attended 9 workshops and seminars. 4 papers are published in her name. Now, let us welcome her with a huge round of applause. Now, please, ma'am, you can join the session and start your discussion, start your lecture. And please, sabhi ko bahut fayda ho. आपके लेक्चर से मुझे पता है यू आर वेरी गुड रिसोर्स पर्सन. थैंक यू मैम. प्लीज स्टार्ट. द स्टेज इज योर्स. थैंक यू सुशीला मैम. इट्स अ वंडरफुल डे आई होप सो. एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल द पार्टिसिपेंट्स ऑन द डे 7 ऑफ द रिफ्रेशर प्रोग्राम. आई विनीता आहुजा वेलकम यू ऑल इन द डे 7 एंड विद द वंडरफुल टॉपिक ऑफ रिसर्च मिसकंडक्ट्स. आई थिंक यू ऑल मे नो विद द सुशीला मैम दैट वी आर गोइंग टू डू रिसर्च मिसकंडक्ट्स टूडे. एंड वॉट इज दिस रिसर्च मिसकंडक्ट्स, बट दीज टॉपिक्स बिलोंग्स टू द रिसर्च. रिसर्च मिसकंडक्ट के लिए हमें ये सब पता है कि हम ये चीज रिसर्च में मिसकंडक्ट कर रहे हैं. तो रिसर्च मिसकंडक्ट्स, व्हाई इट हैपेंस, व्हाई इट इज सो, व्हाई वी नीड टू टॉक अबाउट सो, दिस इज द बेसिक्स. एक्चुअली देयर आर सम रिसर्च एथिक्स. रिसर्च एथिक्स को हम जब फॉलो नहीं करते हैं तो हमारे साथ रिसर्च मिसकंडक्ट्स की सिचुएशन अराइज होती है, साइंटिफिक मिसकंडक्ट्स अराइज होते हैं. आई थिंक नीड टू शेयर द PPT फर्स्ट ऑफ ऑल सो दैट आई कैन मूव ऑन. गिव मी सम टाइम. Is my PPT has been shared? Sushila ma'am, Renu ma'am, my PPT has been shown.
Renu ma'am, kindly tell me. Renu ma'am, Sushila ma'am, kindly tell me my PPT has been shared or not? Yes ma'am, your PPT is cleared. Yes, thank you ma'am, thank you Renu ma'am. Hanji, Renu ma'am, thank you. Thanks. Okay. Okay, shall I proceed ma'am? जहां तक मैंने छोड़ा था हम बात कर रहे थे कि रिसर्च मिसकंडक्ट का सवाल ही तब अराइज होता है जब हम रिसर्च एथिक्स को फॉलो नहीं करते हैं, है ना. सो व्हाट इज द रिसर्च एथिक्स? वी शुड नो व्हाट इज रिसर्च एथिक्स. एक्चुअली इट इज द प्रिंसिपल्स. एथिक्स आर ऑलवेज प्रिंसिपल्स. When we are talking about what are ethics in corporate sector, what are ethics in research sector, what are ethics in the field of anything, then these are the principles that should be followed. But when we break this principle, actually we are doing misconduct. So research ethics are the principal values required for the research. In short, I have written only one line because you are already aware, I think, about this, but I can't start it without basics. Right? So research ethics focus on principles, values required for the research. But when we do not follow these principles and values, we lead to misconduct. Actually, what are the principles that should be followed? Let's see two or three or four examples of these principles so that we can proceed for the misconduct. These principles are privacy. Hum jab bhi, first one is privacy. जब भी रिसर्च कंडक्ट करते हैं तो हमें एक प्राइवेट वे में चलना पड़ता है कि हम किस टॉपिक पे कर रहे हैं, हम किस लिए कर रहे हैं, हम एक्चुअली डिस्क्लोज कर दें. ठीक है, लेकिन डिस्क्लोज भी हमें इस सेंस में करना पड़ता है कि जब भी हम डेटा कलेक्शन करते हैं, जिससे भी डेटा कलेक्ट कर रहे हैं, व्हाट आर योर ऑडियंस, आप उनको डिस्क्लोज करें सिर्फ. ठीक है, कि हम उनसे जो डेटा कलेक्ट कर रहे हैं कि वो हम किस पर्पस के लिए यूज करेंगे. एंड व्हेन यू आर कलेक्टिंग डेटा फ्रॉम देम, यू शुड टेक केयर ऑफ बेनिफिट्स. व्हाट इज बेनिफिट्स? यू शुड टेक केयर ऑफ बेनिफिट्स दैट यू नीड टू take from the audience, but you need not to harm them. You should assure them that the data being collected for the research purpose only, and your motto should not be to harm anybody, should not be to harm any audience, should not be to harm any sample, should not be to harm any person who are giving you response. Okay, next is respect for anonymity and confidentiality. जब भी आप क्वेश्चनर बनाते हैं रिसर्च में, रिसर्च कैरी ऑन करने के लिए, एक आप ऊपर स्टेटमेंट देते हैं कि आई डॉक्टर विनीता वांट्स टू कंडक्ट द रिसर्च ऑन दिस टॉपिक एंड आई एम एश्योरिंग यू दैट यू योर डिग्निटी, योर नेम, योर डिटेल्स, योर ऑथेंटिक, योर आइडेंटिटी विल बी कैप्ट सीक्रेट. दिस इज रिस्पेक्ट फॉर एनोनिमिटी. एनोनिमिटी का मतलब होता है हम उनको बेनाम दिखाएंगे, मतलब हमारा सैंपल जो है हम किसी को उस नाम से रिप्रेजेंट नहीं करेंगे. योर नेम विल नॉट बी डिस्क्लोज टू एनीबॉडी एल्स, मींस यू आर टेकिंग केयर ऑफ कॉन्फिडेंशियलिटी. ओके, बट आप उनको बेनाम दिखा रहे हैं, एनोनिमिटी को फोकस कर रहे हैं, लेकिन आप उनको क्लियर करते हैं दैट व्हाट, फॉर व्हाट कंसर्न, फॉर व्हाट थिंग, फॉर व्हाट पर्पस यू आर डूइंग द, सो फॉर व्हाट पर्पस यू आर कलेक्टिंग डेटा, फॉर व्हाट पर्पस यू आर कलेक्टिंग डेटा एंड फॉर व्हाट टॉपिक एंड व्हाई डू सो, व्हाई आर यू डूइंग सो. किस लिए? हम रिसर्च पेपर लिखने जा रहे हैं, हम रिसर्च थीसिस लिखने जा रहे हैं, हम रिसर्च आर्टिकल लिखने जा रहे हैं, हम रिसर्च प्रोजेक्ट करने जा रहे हैं. व्हाट आर यू वांट टू डू सो, व्हाई यू आर डूइंग सो. तो हम वो चीजें इन्फॉर्म करते हैं उनको, ओनली देन दे विल बी रेडी टू प्रोवाइड यू इन्फॉर्मेशन. दिस इज रिसर्च एथिक्स और प्रिंसिपल्स दैट शुड बी टेकन केयर ऑफ. बट समटाइम्स वी हर्ड रिसर्च इंटीग्रिटी इज देयर. What is the research integrity? We have talked about the research ethics, but what is research integrity?
sometimes in the path of doing the research, some use word we should taken care of research integrity. So research integrity is a broader term than research ethics. Why it is so broader? Why it is so wider? It is wider just because it talks about the not only principle, but it has broader outlook for just planning, for other legal professionals, other perspectives that has been taken care of. जब हम सिर्फ ये बात नहीं करते कि क्या क्या नियमों का ध्यान रखना है, हम ये भी बात करते हैं जब रिसर्च करने से पहले प्लानिंग की जाती है कि किस एरिया को कंसीडर किया जाए, किन किन चीजों को उठाया जाए, कौन कौन सी प्रॉब्लम. जी जी मैम, इसको लैंडस्केप में कर लीजिए ना. ओके, फिर ये बड़ा दिखेगा, जूम हो जाएगा. ओके मैम, आई ट्राई टू डू सो. ओके, ये ऊपर रोटेशन का ऑप्शन होगा मैम, रोटेट कर लीजिए. ओके मैम. ओके ओके इधर तो शो नहीं कर रहा है मैम मेरे नहीं, पास. नहीं, आपके मोबाइल में रोटेशन का ऊपर से ऑप्शन होगा. ओके मैम, रोटेशन कर लेते हैं. ठीक है मैम. ओके मैम. यस मैम. नाउ यस, इट इज क्वाइट विजिबल. ओके, थैंक यू मैम. ओके मैम, जब हम लीगल प्रोफेशनल्स पर्सपेक्टिव्स, कुछ ऐसी बातें होती हैं कि हम किस एरिया में करेंगे, हम किस सेक्टर को उठाएंगे, हम किस चीज पे फोकस करेंगे, जो हमें प्लानिंग के दौरान, अपने रिसर्च प्लानिंग के दौरान कंसीडर करनी होती हैं, वो हमारे नियमों सिद्धांतों से कुछ अलग चीज है. वो हमारा पर्सनल थिंग है कि हमने किस चीज पे फोकस करना है. वो रिसर्च एथिक्स से अलग और रिसर्च इंटीग्रिटी में काउंट की जाती है. सो आज आपसे मैं होप करती हूँ कि आपको रिसर्च एथिक्स और रिसर्च इंटीग्रिटी में अंतर समझ में आया होगा. नेक्स्ट इज, इफ एनी डाउट रिगार्डिंग दिस, यू कैन टॉक टू मी और सेंड मैसेज इन द चैट बॉक्स, सो दैट आई कैन क्लियर ऑल द पॉइंट्स साइमल्टेनियसली. ओके, अब जब भी हम रिसर्च एथिक्स को फॉलो कर रहे होते हैं, ठीक है, सो क्यों फॉलो करते हैं? क्योंकि वी वॉन्ट टू मेक अ पेपर, वी वॉन्ट टू प्रिपेयर अ रिसर्च पेपर एंड गेट इट पब्लिश समवेयर एल्स. ठीक है, सो वो पब्लिकेशन प्रोसेस में आप एंटर करना चाहते हो. एक स्लाइड में मेरा डायग्राम थोड़ा सा आई थिंक मिस हो रहा है, बट मैं उसको एलैबोरेट आपको जरूर करना चाहूंगी. जब भी हम रिसर्च एथिक्स को फॉलो करते हैं, हमारा फोकस होता है कि हम रिसर्च पेपर को, रिसर्च थीसिस जो है, रिसर्च आर्टिकल है, कुछ भी है, हम उसको कोशिश करते हैं पब्लिश कराएं. ठीक है, हम ऐसे बनाना नहीं चाहते, हम उसको चाहते हैं कि हम अपना पब्लिश कराएं, जर्नल्स में सेंड करें, हम अपने पब्लिकेशन साइटेशंस क्रिएट करें. तो ये चीजें जो है वो पब्लिकेशन में डालने के लिए हम करते हैं, रिसर्च आर्टिकल्स जो प्रिपेयर कर रहे हैं, रिसर्च पेपर्स जो प्रिपेयर कर रहे हैं. लेकिन पब्लिकेशन प्रोसेस क्या होता है, किस पाथ, किस रास्ते, किस जर्नी के दौरान हम चलते हैं जब हम पब्लिकेशन में जाते हैं? तो एक होता है ऑथर, जिससे हमारी ये जर्नी स्टार्ट होती है, जो इस जर्नी को स्टार्ट करता है. तो ऑथर ही एक पर्सन है जो उसको हम रिसर्चर में कहते हैं जर्नी बिगनर. ठीक है, तो वो ऑथर जब पेपर राइट डाउन कर लेता है, वो जर्नल फाइंड करता है. क्या फाइंड करता है? जर्नल फाइंड करता है. अच्छा, जर्नल ढूंढता है. जर्नल किस बेसिस पे ढूंढेगा? वो जर्नल देखेगा स्कोपस बेस्ड है या नहीं है, यूजीसी केयर लिस्टेड है या नहीं है, क्या इम्पैक्ट फैक्टर है, रिव्यूड है या नहीं है, रेफरीड है या नहीं है. सो हम उन चीजों को फोकस करते हैं, फिर एक जर्नल सेट कर लेते हैं, एक जर्नल प्लान कर लेते हैं कि हम इस जर्नल में भेजना चाहते हैं. लेकिन क्या आपके भेजने से वो पेपर उधर छप जाएगा? नोट सो, ऐसा नहीं होता है. सबसे पहले आप उस जर्नल में अपना एब्स्ट्रैक्ट भेजते हैं. ठीक है, जर्नल वाला जो होता है, उसका जो प्रोसेस होता है पेपर छापने का, वो सबसे पहले अपनी रिव्यू कमेटी को भेजता है आपका पेपर. ठीक है, अगर उसको रिव्यू कमेटी को अगर आपके पेपर में क्वालिटी नजर आती है, तो वो उसको एक्सेप्ट करने के लिए गो थ्रू करता है, आगे देखता है कि पेपर में क्या कमियां है, चलो ढूंढते हैं.
वो कुछ टाइम लेते हैं आपके पेपर के रिव्यू करने के लिए। अब जो कमियां आपके पेपर में नजर आती हैं, वो कमियां आपको पेपर के साथ वापस भेजी जाती हैं। किसके पास? पब्लिकेशन हाउस के थ्रू, आपके ऑथर के पास, रिव्यूअर्स की कमेटी के थ्रू ये पास होता हुआ पब्लिकेशन हाउस वापस ये पेपर किसको भेज देता है? ऑथर को भेज देता है। अब ऑथर उन कमियों पे वर्कआउट करता है कि ये कमियां इसको ठीक किया जाए, यहाँ ये चीज डिटेल डाली जाए, ये चीज। अब वो जब कमियां वो ऑथर पूरी कर देता है, ठीक कर देता है, रेक्टिफाई कर देता है पेपर को, ही अगेन सेंडेड बैक टू द जर्नल, जर्नल अगेन सेंडेड टू द रिव्यूअर्स। अब रिव्यूअर्स जब उसको रिव्यू कर लेते हैं, फिर देखते हैं इज इट फिट फॉर द पब्लिकेशन नाउ। अगर वो फिट होता है, देन द पेपर सेट, द पेपर प्रिपेयर्ड सेंट फॉर द पब्लिकेशन। इस तरीके से फिर कंफर्मेशन भेजी जाती है कि योर पेपर इज टू बी एक्सेप्टेड नाउ, नाउ योर पेपर वुड बी पब्लिश इन द फॉलोइंग पीरियड। उनको बता दिया जाता है इस पीरियड में आपका पेपर क्या होगा, पब्लिश कर दिया जाएगा। दिस इज द प्रोसेस फॉर द पब्लिकेशन। लेकिन कभी कभी जब पेपर एक्सेप्ट नहीं होता, जब पेपर की क्वालिटी को शुरू में ही देख लिया जाता है कि इट वुड नॉट बी एक्सेप्टेड, हम इसमें कोई कमियां नहीं, सभी कमियां ही हैं इसके अंदर, तो वो क्यों होता है? व्हाई इट इज सो, व्हाई इट इज सो? नाउ द क्वेश्चन अराइजेस, एनीबॉडी कैन स्पीक अप और टेल मी कि व्हाई इट इज सो, क्यों कमियों के बेसिस पे पेपर एक्सेप्ट नहीं होता? क्योंकि रिसर्च मिसकंडक्ट इज देयर। Why? It is a research misconduct that barred the person to get it published, that barred the person to proceed further. So now I start my topic, that is research misconduct. Research misconduct is the activity that the researcher uses accidentally or intentionally. Kai baar aisi cheeze researcher jaanboojh ke kar deta hai, aisi activities aise प्रैक्टिसेस जो वो जानबूझ के कर देता है, कई बार इंटेंशनली नहीं होता, कई बार एक्सीडेंटली किया जाता है, जिसका उसको अंदाजा ही नहीं होता कि मुझसे ये प्रैक्टिस हो गई, एंड इट वुड बी काउंटेड एज मिसकंडक्ट। बट वी शुड नो ना कि व्हाट इज मिसकंडक्ट, हमें पता होना चाहिए कि मिसकंडक्ट क्या है, हमें किस चीज का ध्यान रखना है। सबसे पहला जो हमारा आज का टॉपिक मिसकंडक्ट में लिया जा रहा है, दैट इज FFP, दैट इज FFP। लेकिन हम अपने टॉपिक में सिर्फ FFP को नहीं पढ़ने जा रहे हैं। FFP is a fabrication, falsification and plagiarism. लेकिन misconduct में बहुत सारी चीजें आती हैं जिसको हम आज discuss करेंगे. That is plagiarism, fabrication, falsification, inappropriate authorship, duplicate submission, overlapping, salami publication, undisclosed conflict of interest, और negative results को show ना करना, उसको आप छुपाते हो, जो उसके लिए ओवर राइटिंग्स करते हो, जो वो भी हमारा मिसकंडक्ट में आता है। ठीक है, सो इस तरीके से हम क्या बात कर रहे हैं, रिसर्च मिसकंडक्ट की। अब हम FFPs में से एक पहला जो प्लेजरिज्म है उसको सबसे पहले डिस्कस करना चाहेंगे। तो प्लेजरिज्म क्या होता है हमारे सामने? प्लेजरिज्म इज द एप्रोप्रिएशन ऑफ अनदर पर्सन्स थॉट्स, आइडियाज एंड फिगर्स, रिसर्च मेथड्स एंड वर्डिंग्स। लेकिन ये चीज आप यूज कर लेते हो विदाउट गिविंग हिम एप्रोप्रिएट क्रेडिट, विदाउट साइटिंग देम, विदाउट गिविंग कोटेशंस टू देम, विदाउट कोटेशंस, यूजिंग कोटेशंस फॉर देम, दिस इज प्लैजरिज्म। अब प्लैजरिज्म में ऐसा नहीं है कि जो पर्सन किसी और का काम है वो आप नहीं कर सकते हो, या आप जो वो सोच रहे हैं वो नहीं सोच सकते हो। इट इज नॉट सो। इट हैपेंस व्हेन, plagiarism happens when we are talking about some published work. Published work is repeated another way or somewhere else. So published work की बात की जा रही है, जब published work एक person के words और ideas में create हो चुका है, और that has been copied by some other person in another published work, that is plagiarism. Suppose Mr. X is thinking something. It is not so कि Mr. Y can't think thought so. Mr. Y cannot thought so. He can thought so about the CRM. He can thought so about CRM, but the way, the words that being used by the ex Mr. X in his work cannot being
used in the same way by the Mr. Y, without giving him credit, without citing him, without you giving partitions to them. Vinita ma'am, this is there is a query of Sushil Kundu asking if we give credit, then we are allowed to use someone's data or thoughts. Mr. Sushil ji, welcome to you for the query. But यही चीजें मैंने आगे क्लियर करनी है. मैं अभी आपको बताती हूँ, हमारे ना लेवल्स में काउंट होता है प्लैजरिज्म. इफ यू आर कॉपिंग ऑफ द डेटा इज इन सम प्रिस्क्राइब लिमिट, इट इज अप टू 10%, then you are allowed to do so. If it is exceeding the limit, then you are asked to make it rectify, manipulate them. And if you do it in under 10%, then you are allowed to do so. You are allowed to go with the crediting them, with the citations. Is it okay? And we will proceed with this, all these important things, so that your doubts, all participants can clear their doubts. Abhi hum ispe chal rahe hain, abhi hum sabhi cheez clear karenge. Is it okay? Shall I proceed? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, okay. Okay. Now, हम बात कर रहे थे कि मिस्टर एक्स जैसे सोचता है वैसे मिस्टर वाई सोच सकता है. बट जिस सेंस में, जिस वर्ड्स में मिस्टर एक्स ने अपने वर्ड्स को पब्लिश्ड किया है, पब्लिश्ड वर्क शो किया है, उस सेंस में इन द सेम वे इफ ही आर कॉपिंग, इफ ही आर राइटिंग डाउन, इफ ही इज यूजिंग इन हिज पब्लिश्ड वर्क, देन इट इज प्लैजरिज्म. बट प्लैजरिज्म का ये मतलब नहीं है कि आप बिल्कुल वही कॉपी कर रहे हो. ये एक टाइप का प्लेजरिज्म होगा. प्लेजरिज्म कैन बी ऑफ वेरियस टाइप. नाउ वी विल डिस्कस अबाउट द टाइप्स ऑफ प्लेजरिज्म. ओके, फर्स्ट वन इज डायरेक्ट प्लेजरिज्म. ओके, डायरेक्ट प्लेजरिज्म तब माना जाता है जब हम किसी को वर्ड टू वर्ड कॉपी करते हैं. इट इज द वर्ड टू वर्ड कॉपिंग ऑफ समवन्स वर्क विदाउट एट्रीब्यूशन एंड कोटेशन मार्क्स. सपोज मैंने एक लाइन लिख रखी है, आपने वो पूरी की पूरी लाइन कॉपी कर ली है, तो वो लाइन तो पूरी प्लेज में आएगी ही आएगी. सपोज आपने होल वर्क ही वर्ड टू वर्ड कॉपी किया, वो सभी प्लेज में आएगा, फिर आपका लेवल जो है प्लेजरिज्म का वो बढ़ जाएगा. ओके, ये डायरेक्ट प्लेजरिज्म में आएगा. लेकिन नेक्स्ट इज सेल्फ प्लेजरिज्म. सेल्फ प्लेजरिज्म में क्या आता है, जब हम अपने ही काम को कहीं पब्लिश कराते हैं वेरियस ऑथर्स के साथ. वी हैव डन सम वर्क एंड we have done some of with various co-authors. अब वो चीज पब्लिश भी हो चुकी है जो हमने co-authors के साथ करी. अब मेरे दिमाग में ये आता है कि वो published work मैंने साल पहले जो किया था ना, वो बहुत अच्छा काम था. Why not to mix that part with by another part? अब कुछ थोड़ा सा काम कर लेते हैं और कुछ वो ही यूज कर लेते हैं जो पहले पब्लिश्ड हो चुका है. अब आप ऐसा सोच लेते हैं, लेकिन आपने वो काम किसी और के साथ किया था. अगर वो आप सिंगल खुद करते तो भी वो हम कह सकते थे कि कुछ पार्ट में आप अपना दिखा के कि हम अपने पेपर को हम बढ़ाना चाह रहे हैं, इस तरीके से कर रहे हैं. लेकिन आपने वो काम किसी ऑथर्स के साथ किया है एंड यू हैव डन. नाउ व्हाट यू हैव डन, यू मिक्स दैट पार्ट ऑफ द प्रीवियस पब्लिकेशन विद द न्यू पब्लिश पेपर यू वॉन्ट टू डू सो नाउ. तो आपने वहां साइटेशन नहीं दी अपने ऑथर्स की, तो आपने अपना काम यूज किया बजाय कि किसी और का यूज करने के. लेकिन यू हैव नॉट शोन द, यू हैव नॉट साइड द ऑथर्स दैट वाज विद यू, दैट इज सेल्फ प्लेजरिज्म. ओके, नेक्स्ट इज मोज़ेक प्लेजरिज्म. इसमें क्या है, ना तो आप अपना काम यूज कर रहे हैं जो पीछे आपने पब्लिश किया, ना ही आप किसी का वर्ड टू वर्ड कॉपी कर रहे हैं. सो इट इज अदर देन डायरेक्ट प्लेजरिज्म एंड सेल्फ प्लेजरिज्म. Okay, mosaic plagiarism फिर क्या होगा? It is not a direct word-to-word copy, but using certain words, phrases, without giving citations. जब आप किसी और का काम यूज कर रहे हैं लेकिन कुछ वर्ड्स आपने ले लिए, कुछ फ्रेजेस हैं जो आपको बहुत अच्छे लगे, आपने कहा कि मैं इसको चेंज भी नहीं करना चाहता और मैं इसको यूं ही यूज करना चाहता हूँ, तो वो हमारा मोज़ेक प्लेजरिज्म में आएगा. क्यों आएगा? क्योंकि आपने साइटेशन नहीं दी, आप साइटेशन देना नहीं चाह रहे, आप साइटेशन देना भूल गए हैं, तो ये हमारा मोज़ेक प्लेजरिज्म में आएगा, जिसमें हम कहते हैं कि काउंट प्लेजरिज्म में ही माना जाएगा. तो अभी हमने डायरेक्ट किया जिसमें वर्ड टू वर्ड कॉपी कर लिया, सेल्फ प्लेजरिज्म किया जिसमें हम अपना काम को अपने काम को ही किसी और ऑथर के साथ था, बट ऑथर नहीं शो करना चाह रहे, हम अपना ही काम दिखाना चाह रहे हैं उसको नेक्स्ट वर्क में, नेक्स्ट पब्लिश पेपर में, विच वी वॉन्ट टू पब्लिश. बट
when we are not citing others, then it is under plagiarism, it is under self-plagiarism. Mosaic plagiarism में हमने क्या किया, कुछ words उठा लिए किसी के published work से without citation. अगर हम इसको cite कर देते, I think it will not be counted because certain words are being used by researchers जो कि हमारे लिए एक अच्छा काम करते हैं, एक अच्छी क्वालिटी को बढ़ाते हैं. कई बार हम ऐसे वर्ड्स उठा भी लेते हैं, लेकिन अगर आप विदाउट साइटेशन करेंगे तो ये अंडर प्लेजरिज्म पाया जाएगा. इसके अलावा हमारा एक्सीडेंटल प्लेजरिज्म है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है. वो कैसे, इट एक्चुअली हैपेंस व्हेन वी आर यूजिंग सम वर्ड्स व्हिच कैन नॉट बी रिप्लेस्ड. ये ना पैराफ्रेजिंग प्लेजरिज्म से अपोजिट माना जाता है. व्हाई, क्योंकि जब हम कुछ वर्ड्स को लेते हैं पर हम उसको रीफ्रेज नहीं कर पाते, कुछ वर्ड्स होते हैं जिनके सिनोनिम्स नहीं निकाले जा सकते. जैसे फ्लड है, हम की फ्लड के ऊपर रिपोर्ट लिख रहे हैं और फ्लड को हम भी उसका कोई और मीनिंग नहीं निकाल सकते, उसका कोई और रीनेम नहीं कर सकते हैं. हम सब्सटेंशियली कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं वो हम उनको रीनेम नहीं करते हैं, तो वहाँ वो प्लेज के अंदर काउंट होते हैं. और हमें नहीं पता होता कि हम ये वर्ड्स जो ये डाल रही है रीनेम नहीं कर रहे, तो इसको भी प्लेज में आ जाएगा. तो ये चीजें एक्चुअली हमारी इंटेंशनली नहीं होती, ये एक्सीडेंटली मानी जाती हैं, जो कि हम ना चाहते हुए भी हम इसको प्लेज के अंदर काउंट देखते हैं, हो जाता है. ये हम जब रिपोर्ट अपनी देखते हैं तो हम कहते हैं अच्छा ये वर्ड भी प्लेज में आ गया, वो एक्सीडेंटल प्लेजरिज्म होता है. अगर हमारा ऐसा ही सिंपल प्लेज है और वो हमारा लेवल के अंदर आता है, जैसे लेवल 0 में आ जाता है, जैसे 10% में आ जाता है, तो वो हमारा चल जाता है. बट हमारी अदर एक्टिविटीज, अदर प्रैक्टिसेस, पैराफ्रेजिंग है, अदर डायरेक्ट प्लेजरिज्म है, मोज़ेक प्लेजरिज्म, वो नहीं है, तो इज इट ओके, इट इज ओके, वी कैन प्रोसीड. बट इनके अलावा हमारा जो प्लेज है वो है पैराफ्रेजिंग प्लेजरिज्म. ये अपोजिट बताया मैंने आपको किसके, एक्सीडेंटल प्लेजरिज्म के. क्यों इसको अपोजिट बताया, बिकॉज समटाइम्स हम क्या करते हैं, किसी रिसर्च पेपर को खोलते हैं, हम उससे आइडिया लेते हैं कि हम अपने पेपर में क्या काम कर सकते हैं, और हमें कुछ चीजें उसकी बहुत अच्छी लगती हैं. हम क्या करते हैं उसको, रिसर्च स्कॉलर्स जो होते हैं जो शुरू शुरू में सीख रहे होते हैं, वो ज्यादातर ऐसा काम करते हैं कि हम उन्हीं वर्ड्स को क्या करते हैं, उन्हीं फ्रेमिंग्स को क्या करते हैं, अपनी भाषा में लिखने दें, हम उनके वर्ड्स को रीफ्रेम कर देते हैं. और रीफ्रेम करते हुए भी आपका जो डाटा है वो जब प्लेज में आ जाता है, जब आप अपने आइडियाज को किसी और के आइडियाज को अपने वर्ड्स देने की कोशिश करते हैं, वो भी कहीं ना कहीं प्लेज में आता है. उसको हम पैराफ्रेजिंग प्लेजरिज्म कहते हैं. क्लियर है यहाँ तक? उसके बाद आता है पैचवर्ड प्लेजरिज्म. पैचवर्ड भी एक नया प्लेजरिज्म है जो कि आप लोगों ने शायद नहीं सुना होगा. इसमें क्या होता है, हम एक पेपर को कोशिश नहीं करते यूज करने की, हम कई सारे पेपर्स, रिसर्च पेपर्स को ना एक साथ एक पेपर बनाने के लिए यूज करते हैं. वो क्या होता है, हम मतलब जनरली रिसर्चर्स करते हैं. रिसर्चर्स क्या करते हैं, डिफरेंट सोर्सेस से जो उन्होंने पेपर्स खोले हैं उनके पार्ट्स को मिक्स कर देते हैं, स्टिच कर देते हैं. स्टिच करने से ये नहीं सोचते कि वो कि ये भी पता चल जाएगा, बिकॉज आपको ऐसा लगता है कि हम जो काम कर रहे हैं वो किसी को नहीं पता, लेकिन जो एक्सपर्ट्स हैं, जो सुपरवाइजर हैं, जो रिव्यूअर्स हैं, जो आपके पेपर को रिव्यू करेंगे, या आपके सुपरवाइजर्स हैं, अगर आप थीसिस लिख रहे हैं, अगर आप रिसर्च पेपर लिख रहे हैं, अगर आप कोई रिपोर्ट लिख रहे हैं, जो सुपरवाइज करेगा आपकी रिपोर्ट को, he or she knows everything because they are expert in this sense, in this field. They know each and everything, whether the work has been done earlier or not, whether the work has been repeated or not. So patchwork plagiarism जो है वो भी अक्सर पाया जाता है, और जो कि supervisor के द्वारा अगर report को supervise किया जाता है तो तुरंत ही पकड़ में आ जाता है, जो कि हम लोगों को follow नहीं करना चाहिए. इसके साथ हमें नहीं बढ़ना चाहिए, हमें अपने ही ideas, thoughts and ideas पे चलना चाहिए. अगर आप किसी चीज को use कर रहे हैं तो आप उसमें अपनी चीज ऐड करें, उसको यूज कर सकते हैं, उसके साथ अपनी चीज ऐड करें जिससे वो चीज नहीं बन जाए, है ना. सो पैचवर्क प्लेजरिज्म इज देयर. नेक्स्ट इज वर्बेटिम प्लेजरिज्म. अभी तक आपने डायरेक्ट प्लेजरिज्म पढ़ा, ठीक है, उसी का सिनोनिम या उसी के सेम सेंस में वर्बेटिम प्लेजरिज्म कई जगह पे लिखा जाता है.
वो कैप के लिए भी बट टिम प्लैजरिज्म भी होता है जिसमें वर्ड टू वर्ड कॉपी किया जाता है, डायरेक्ट कॉपी किया जाता है और हम साइटेशन नहीं देते हैं इसी वजह से, और क्योंकि वो सारा ही हमारे फ्लैग को बढ़ा देता है, हमारे लेवल को 3 तक ले जाता है, और हमारे लेवल्स क्या होते हैं हम आगे डिस्कस कर रहे हैं अभी। तो बार बार टिम प्लैजरिज्म हो गया, हमने अभी क्या क्या टाइप्स किए प्लैजरिज्म के, डायरेक्ट प्लैजरिज्म, सेल्फ प्लैजरिज्म, मजाक प्लैजरिज्म, एक्सीडेंटल प्लैजरिज्म, पैराफ्रेजिंग प्लैजरिज्म एंड पैचवर्ड प्लैजरिज्म, ओके, वर्बेटिम प्लैजरिज्म। यहाँ तक किसी की कोई क्वेरी है तो यू कैन आस्क सो दैट आई कैन क्लियर योर डाउट्स एंड आई कैन प्रोसीड फर्दर। इज देयर एनी डाउट? ओके, लेकिन हम बात करेंगे कि ये सारी प्लैजरिज्म आ जाते हैं, अब इंस्टीट्यूशंस हैं, यूनिवर्सिटीज हैं, रिसर्च कोर्सेज करवाती हैं, रिसर्च पीएचडीज कोर्सेज कराती हैं, अब इन सारी चीजों को अवॉइड करने के लिए, इन मिसकंडक्ट, वन ऑफ द मिसकंडक्ट वी हैड डन अप टू नाउ दैट इज प्लैजरिज्म, बट प्लैजरिज्म को भी हम साथ में डिस्कस कर लें कि क्या मैकेनिज्म होता है या होना चाहिए कि जिससे ये चीजें हमारी कम हो रही हैं, क्या ऐसी चीज होती है, क्या फंडामेंटल एथिक्स है इसके लिए। दिस इज सेल्फ सर्टिफिकेशन इन द मोज़ेक प्लैजरिज्म के लिए रिक्वेस्ट आई है कि एक बार दोबारा बता दें। ओके जी, ओके ओके मैम, ओके। देखिए मोज़ेक प्लैजरिज्म हमारा डायरेक्ट वर्ड टू वर्ड कॉपी नहीं होता। नंबर वन, मैंने आपको डायरेक्ट वर्ड टू वर्ड कॉपी ऑफ मटेरियल बताया, आप किसी का बिल्कुल वर्ड टू वर्ड ले लेते हैं, ले लिया आपने, साइड नहीं किया, दैट इज डायरेक्ट प्लैजरिज्म। मोज़ेक का डिफरेंस ये है कि आपने कुछ ही वर्ड्स लिए, आपने सारा नहीं लिया, बिकॉज यू वॉन्ट टू डू योर ओन वर्क, बट आपने किसी, जब रिव्यू कर रहे थे, आपने रिसर्च पेपर लिखा, उसका एक पार्ट हमारा रिव्यू ऑफ लिटरेचर होता है ना, जब आप रिव्यू कर रहे थे पेपर्स को, आपने देखा किसी के पेपर में ये वर्ड्स कोटेशंस तो बहुत अच्छी लग रही हैं, ये डेफिनेशन ही बहुत अच्छी है, ये एक्सप्लेन कर रही है इस चीज को, इस टर्म को। मान लीजिए आपका CRM पर पेपर है, CRM कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट को वो बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर रहे हैं, आपने डेफिनेशन समझ के उसको एज इट इज लिख दिया, लेकिन आपने उस डेफिनेशन को किस पेपर से लिया, उस पेपर में किसकी डेफिनेशन थी, वो साइट करना आप भूल गए, या आपने इंटेंशनली साइट नहीं किया, सो आप वो मोज़ेक प्लैजरिज्म में काउंट करेंगे, ओके? लेकिन ये प्लैजरिज्म अपने लेवल के हिसाब से अपने आप लेवल 0, लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3 में काउंट हो जाते हैं, वो हम अभी डिस्कस करेंगे। शैल आई प्रोसीड? लवली इज आस्किंग, how in what manner can we take help of other sources? You can take help of the various sources. You can go through papers from Shodh Ganga. You can take papers from Google Scholars. I'm not understanding what you are asking about. Actually, sources are there. You go through various secondary sources, you go through various papers, you go through various websites, you can go through various theses for your help, you can go for review of literature from various sources. हमारे पास सोर्सेज बहुत हैं, हम जब भी कोई काम करते हैं तो हमें पहले तो ये फाइंड करना पड़ता है कि हमारा टॉपिक क्या है, कि हम किस टॉपिक पे कर रहे हैं, तो हमें उसी टॉपिक के लिए सर्च करना पड़ता है कि हमारा टॉपिक जो है वो कहाँ से हमें मिल सकता है। अच्छा, अगर हमारा जर्नल जो है वो कंप्यूटर साइंस का, तो हमें कंप्यूटर साइंस सेक्टर्स के जर्नल्स में जाना चाहिए। अच्छा, अगर हमने किसी पर्टिकुलर टॉपिक में, हमें उसका सर्च करना चाहिए, उसके बाद आपका जो रेलिवेंट टॉपिक है आपको मिल गया, लेकिन आपको ये चेक करना चाहिए जो डाटा आपको मिल रहा है, जो सोर्स से आपको डाटा मिल रहा है, क्या वो ठीक है या नहीं है, वो सोर्स ठीक है या नहीं है, सोर्स में जो डेटा है वो ठीक है या नहीं है, वो आप तब कर पाएंगे व्हेन यू हैव द नॉलेज टू एनालाइज या व्हेन यू हैव द नॉलेज टू चेक दैट वर्क। अब आप क्या करते हैं, आप रिसर्च पेपर बनाते हैं, ठीक है? आपको रिसर्च पेपर बनाने का सबसे पहले तो प्रोसेस पता होना चाहिए। रिसर्च पेपर में सबसे पहले आप इंट्रोडक्शन दे रहे हैं, आप रिव्यू ऑफ लिटरेचर लिख रहे हैं, आप RM लिख रहे हैं, आप उसके बाद एनालिसिस कर रहे हैं, आप उसके बाद अपना कंक्लूजन दे रहे हैं, लेकिन आपने जो रिसर्च
पेपर लिखा है या देखा है, जिसको आप बेस बनाना चाह रहे हैं, जिस सोर्स से आप लेना चाह रहे हैं, वो इस प्रोसेस में ही गड़बड़ कर रहा है। ये तो छोटी सी बात मैंने आपको बताई, ये तो जनरली सब लोग फॉलो कर लेते हैं। लेकिन जिस टेस्ट के थ्रू आप कंक्लूजन निकालना चाह रहे हो, जो डेटा आपने कलेक्ट किया है, वो टेस्ट आप यूज करना चाह रहे थे, लेकिन जिस टाइटल का आपने पेपर निकाला किसी सोर्स से, उस पर्सन ने उस टेस्ट को यूज तो कर लिया है, लेकिन उसके डाटा ने उस टेस्ट को यूज करने की अजम्पशंस को क्लियर नहीं किया। बिसाइड्स अजम्पशंस हैज बीन सैटिस्फाइड, ही और शी हैज यूज्ड द टेस्ट, हाउ कुड यू कॉपी दैट पेपर, हाउ कुड यू यूज दैट पेपर, हाउ कुड यू रिव्यू दैट पेपर, हाउ कुड यू साइट दैट पेपर। आपके लिए तो वो पेपर ठीक ही नहीं है, वो तो आपको भी शायद कंफ्यूज कर सकता है। So, आपका जो सोर्स है, आपका जो पेपर है, जो आपका रिव्यू ऑफ लिटरेचर है, वो रिलायबल होना चाहिए, ठीक है? Yes, ma'am, you can proceed on. Okay. Yes, हम लोग बात कर रहे थे कि प्लेजरिज्म की टाइप्स पढ़ने के बाद ये सब लाइक अवॉइड करने के लिए जनरली हमें करना क्या चाहिए, हमें एक मैकेनिज्म फॉलो करना चाहिए हर इंस्टीट्यूशन को, कि उनके यूनिवर्सिटी हर इंस्टीट्यूशन को, यूनिवर्सिटी को, हर हम कह सकते हैं एकेडमिकली जो हमारे इंस्टीट्यूशन है सबको, कि उनके अंडर जितने भी रिसर्चेज हों, उन रिसर्चेज में जो वर्क निकाला जाए उनके साथ ये चीजें अटैच होनी चाहिए। व्हाट इज दिस? सबसे पहले तो वो रिसर्चर ही सेल्फ सर्टिफाई करे कि ही शी हैज डन हिज वर्क इन दिस सेंस, ही शी हैज डन हिज वर्क वंस हर सेल्फ। ओके, नंबर वन बात। दूसरी बात, सर्टिफिकेशन बाय ऑल सुपरवाइजर। ऐसा तो होता ही है, जो रिसर्च वर्क है वो सीखने की बात होती है, सीखने की कला है, ठीक है? अब रिसर्च जो भी की जा रही है वो अंडर सुपरवाइजर होती है, ठीक है? आप रिसर्च थीसिस लिखते हैं, डिसर्टेशन लिखते हैं, आप जो भी लिखते हैं, ये सुपरवाइजर आपको हेल्प करता है, आपको गाइड करता है। तो जब आप अपनी चीज को सबमिट करने जाएंगे तो आपका सुपरवाइज भी आपको सर्टिफाई करेगा, दैट मीन शी हैज डन हिज वर्क अंडर माय सुपरविजन एंड ही शी हैज डन सो फ्रॉम वेरियस सोर्सेज एंड दीज आर द सोर्सेज, ठीक है? दूसरी, उससे क्या होता है, हमारी जो रिसर्च है ना उसकी रिलायबिलिटी बढ़ जाती है। तीसरी बात, जब भी आप रिसर्च को सबमिट करेंगे उसकी रिपोर्ट ऑफ प्लेजरिज्म आपकी होनी चाहिए। अब जब आप रिपोर्ट अटैच करोगे तो वो ये भी बता देगा कि ये किस सॉफ्टवेयर से ली गई रिपोर्ट है, किस सॉफ्टवेयर को किस डेट को ली गई है, या फिर आपका प्लेज कितना है, सब चीज क्लैरिफाई करेगा। उससे क्या होगा, इन चीजों को बढ़ावा कम मिलेगा कि हमें काम जो करना है ना वो इस तरीके से करना है कि वो रिपोर्ट में काउंट ना हो, हमारा लेवल कम आए, हमारे प्लेजरिज्म रिपोर्ट जो हो वो सेटिस्फाई करते हमारे वर्क को, ठीक है? तो ये तीन बात तो हो गई। दूसरी बात, अगर आप बात कर रहे हैं रिसर्च में डिसर्टेशन और थीसिस की, तो जिस भी इंस्टीट्यूशन के अंडर आप करते हैं तो वहां से भी शोध गंगा ई रिपोजिटरी पे सबमिट होते ही वो ई रिपोजिटरी में जाना चाहिए। उससे हमारा जो काम ऑलरेडी हो चुका है या जो आप सबमिट कर रहे हैं वो ऑलरेडी डन में चला जाएगा। ओके, अब पिछली बातें नहीं रही कि हम कहते हैं कि हमने रिसर्च करी, एक कॉपी हमने थीसिस की अपने गाइड को दे दी, एक अपना लाइब्रेरी में रख दी और एक इंस्टीट्यूशन को दे दी, दैट इज सो ऑल डन। नो, दे शुड नॉट बी। नाउ द इरा इज ऑफ टेक्निकल इरा, टेक्निक के हिसाब से चला जाता है। जो भी चीजें हैं वो हमारी ऑनलाइन देख ली जाती हैं, ऑनलाइन पढ़ी मिल जाती हैं। Why? कैसा? क्योंकि हमारी ई रिपोजिटरीज क्रिएट हो चुकी हैं और वही हमारे मैकेनिज्म में इंक्लूड हो चुकी हैं। हमारी ई रिपोजिटरी पे हमारी चीज सबमिट होनी चाहिए बाय द इंस्टीट्यूशंस। ये ही नहीं, हमारे इंस्टीट्यूशन की अपनी वेबसाइट का एक ई रिपोजिटरी होना चाहिए, हमारी वेबसाइट पे हमारी सारी थीसिस अपलोड होनी चाहिए, हमारी डिसर्टेशंस अपलोड होनी चाहिए, रिसर्च पेपर्स फैकल्टी के अपलोड होने चाहिए। तो ये सारी चीजें अगर फॉलो की जाएंगी तो कुछ लेवल तक ये मैकेनिज्म हमारे इस रिसर्च मिसकंडक्ट को, पर्टिकुलर प्लेजरिज्म वाले मिसकंडक्ट को रिड्यूस कर सकता है किसी लेवल तक। ओके, इसके बाद
ये मैकेनिज्म अगर फॉलो हो जाए, कुछ लेवल तक हम प्लेजरिज्म को कम कर सकते हैं, लेकिन कहीं बार क्या होता है, ये चीज भी होती है हर जगह, सर्टिफिकेट भी लगते हैं, सब कुछ होता है, तो कुछ लेवल्स में हमारा प्लेजरिज्म पाया जाता है और उसको कम करते हैं तो हमें सर्टिफिकेट मिलता है, हमें हमारा पेपर दोबारा प्लेज होता है, तो वो लेवल्स क्या है? तो हमारी इंस्टीट्यूशनल अकेडमी इंटीग्रिटी पैनल है, उसमें पेनल्टी का सिनेरियो बना रखा है, अगर प्लेजरिज्म में आपकी कोई चीज आती है तो उसके लिए आपका पेनल्टी का सीन है, लेकिन पेनल्टी हमारे लेवल ऑफ प्लेजरिज्म के हिसाब से काउंट की जाती है। अगर हम बात करें थीसिस और डिसर्टेशन की, थीसिस हम जो रिसर्च पीएचडी कर रहे हैं उसमें हम थीसिस प्रिपेयर करते हैं, अगर हम एमफिल कर रहे हैं तो हम मास्टर्स ऑफ फिलॉसफी कर रहे हैं तो हम अपनी रिसर्च वर्क को डिसर्टेशन के रूप में सबमिट करते हैं, ठीक है। सो लेवल को हम डिस्कस करने जा रहे हैं, लेवल जीरो अगर निकले, अब ये लेवल कहाँ से आते हैं, ये लेवल किसने दिखा रखे, हमारे इंस्टीट्यूशन अकेडमिक इंटीग्रेटिव पैनल्स की कमिटीज हैं जिन्होंने हमारे लिए लेवल एक्सप्लेन कर रखे हैं, और ये लेवल हमारा कौन सा सेट हो रहा है, ये हमारा प्लेगरिज्म चेकर हमें परसेंटेज ऑफ प्लेग बताएगा, तब हमारा लेवल जो है हम अपना सेट कर सकते हैं कि लेवल जीरो में है, लेवल वन में है, लेवल टू में है या लेवल थ्री में। सिर्फ अभी हम बात कर रहे हैं थीसिस और डिसर्टेशन की, रिसर्च पेपर्स और अदर पब्लिकेशंस की हम बाद में बात करेंगे। जो लेवल जीरो है हमारा वो तब पाया जाता है अगर हमने जो काम किया है उसमें 10% से कम प्लेग आया है, ठीक है। अगर 10% से कम काउंट हुआ है उसमें आपकी कोई पेनल्टी नहीं लगती है, योर पेपर विल बी एक्सेप्टेड, योर पेपर विल बी एक्सेप्टेड एंड यू विल आस्क टू प्रोसीड फर्दर, आपको फर्दर फॉर्मेलिटीज के लिए बोल दिया जाएगा, आपका पेपर एक्सेप्ट या आपकी थीसिस आपकी डिसर्ट, सॉरी हम पेपर की बात में बात करेंगे, थीसिस आपकी एक्सेप्ट कर ली जाएंगी और आपकी बाकी फॉर्मेलिटीज के लिए आपको बोल दिया जाएगा। बट इफ इट इज नॉट सो, हमारा अगर रिसर्च पेपर जो रिसर्च सॉरी थीसिस जो है उसका मैटर या उसका डेटा 10-40% में अगर पाया जा रहा है तो हमारा सिमिलैरिटी लेवल बढ़ जाता है। ऐसे केसेस में जो भी स्टूडेंट है जो थीसिस या डिसर्टेशन के डेटा को सबमिट कर रहा था उसको उसका मैटर उसको उसका डेटा वापस दे दिया जाता है एंड ही और शी विल बी आस्क्ड टू सबमिट द रिवाइज्ड कॉपी, सबमिट द रिवाइज्ड स्क्रिप्ट, सबमिट द रिवाइज्ड मैटर विद इन अ स्टिपुलेटेड पीरियड, एंड व्हाट विल बी द स्टिपुलेटेड पीरियड, जनरली इट इज लेस देन 6 months, इट कैन नॉट बी एक्सीड द कैनॉट एक्सीड 6 months, ठीक है। सो 10-40% में एडवाइजेबल यही किया गया कि आपको कॉपी मिल जाती है कि आप उसको रिवाइज कर सकते हो अगर आपका लेवल नंबर 1 में आ रहा है। बट अगर आपका लेवल 2 में आता है जिसमें आपकी सिमिलैरिटी लेवल 40-60% आ जाती है तो आपको क्या कहा जाएगा, बीइंग स्टूडेंट यू विल बी डिबार्ड टू सबमिट द रिवाइज स्क्रिप्ट फॉर अ पीरियड ऑफ 1 year, आपको 1 साल के लिए मना कर दिया जाएगा। ऐसा होना चाहिए, आई हैव सीन कि सम इंस्टीट्यूशंस में ऐसा नहीं भी फॉलो किया जाता और उनको दोबारा से सबमिट करने के लिए बोल दिया जाता है, लेकिन 40-60% में क्या होता है, क्या बोला गया है कि उनको 1 साल के लिए कॉपी या वो 1 साल के लिए अपना मैटर दोबारा प्लेग चेक के लिए नहीं देना होता और उस पर दोबारा वर्क करने के लिए बोला जाता है। यू आर एडवाइज मतलब स्टूडेंट हैज बीन एडवाइज टू अगेन रिवाइज द वर्क फॉर अ पीरियड ऑफ 1 year, स्टूडेंट हैज बीन एडवाइज टू टेक 1 year टू डू द स्टडी एंड टू टेक द मैटर एट देयर ओन। नेक्स्ट हमारे पास जो लेवल आता है वो लेवल नंबर 3 है। लेवल नंबर 3 हमारा 60% अबव प्लेजरिज्म जब शो करता है तब काउंट होता है। व्हाई इट इज सो, ऐसा क्यों करते हैं लोग, जब लोग अपना काम सिर्फ फॉर्मेलिटी के लिए देना चाहते हैं, बट ऐसा होना नहीं चाहिए। स्टूडेंट को इसकी बहुत बड़ी पेनल्टी लेनी पड़ती है, वो पेनल्टी है कि उसका रजिस्ट्रेशन उस प्रोग्राम के लिए, उस थीसिस के लिए, उस डिसर्टेशन के लिए कैंसिल कर दिया जाता है, ओके। तो हमें इस वाले
प्लेजरिज्म से बहुत ज्यादा खतरनाक प्लेजरिज्म जो है उससे बचना चाहिए, ठीक है। हमारे लेवल नंबर वन, लेवल नंबर टू, लेवल नंबर थर्ड जो जीरो से स्टार्ट है वो आप लोगों को समझ आ गए होंगे। ये सारे हमारे किस चीज के लिए हैं? प्लेजरिज्म चेकर के डिसर्टेशन और थीसिस पोर्शन के लिए। यदि हम बात किसकी कर रहे हैं, रिसर्च पेपर की और रिसर्च आर्टिकल्स की और अदर पब्लिकेशंस की, तो हम कैसे प्रोसीड करेंगे? एक सेकेंड। यस, नाउ पेनल्टीज इन केस ऑफ प्लेजरिज्म फॉर एकेडमिक एज वेल एज रिसर्च पब्लिकेशंस। कुछ हद तक हमारी बातें लेवल जो है वो हमारे थीसिस और हमारे डिसर्टेशन से सिमिलर हैं, बट हमें इनको भी डिस्कस कर लेना चाहिए क्योंकि हम इन डेप्थ एक टॉपिक को रीड आउट कर रहे हैं। तो हमें इसको भी देखना चाहिए कि यदि हमारा रिसर्च पेपर में 10% तक सिमिलैरिटी आती है, उसको हम माइनर सिमिलैरिटी में काउंट करते हैं, विच विल बी नॉट कंसीडर्ड एंड नो पेनल्टी विल बी देयर, ठीक है। लेवल वन में वही हमारा 10-40% में आएगा, और उसमें यदि आपका प्लेग आता है तो हम क्या करते हैं, अपने स्टूडेंट को, जो भी हमारा स्टूडेंट है जिसने सबमिट किया है, उसको वी आर सपोज टू एडवाइज देम कि आप अपने मैन्युस्क्रिप्ट को रिवाइज करिए और दोबारा प्लेग चेक करने के लिए आप सबमिट कर सकते हैं। बट व्हेन योर लेवल क्रॉसेस, when your level crosses above 40% and your percentage goes to 60%, then what happens? Student shall be asked to withdraw manuscript. आप अपना ले लीजिए, ठीक है, जो हमने पीछे पढ़ा था जैसे thesis और dissertation में कि आप एक साल तक नहीं कर सकते हैं, है ना। और but आप अगर student नहीं है तो आप अगर कुछ इस तरीके से किसी इंस्टीट्यूशन में रिसर्च कर रहे हैं जनरली, तो आपका इंक्रीमेंट रुका जा सकता है। बट इफ यू आर नॉट जस्ट अ जॉब पर्सन, यू आर जस्ट अ सुपरवाइजर इन द एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस, देन यू विल बी डिबार्ड टू सुपरवाइज द मास्टर एमफिल पीएचडी स्कॉलर्स, यू विल बी डिबार्ड टू गाइड एनी पीएचडी स्कॉलर्स, इट शुड बी सो, दीज आर द पेनल्टीज सजेस्टेड, ठीक है। व्हाट इज हैपनिंग, either it could be not so followed, but it should be the penalties that should be followed. These are the penalties in case of academic and research publications. Thereafter, हमने प्लेग को पूरा पढ़ लिया, लेकिन आप लोगों का सवाल होगा कि हम प्लेग चेक कैसे करवाते हैं? What are the ways? What are the softwares? What are the things that create the levels of our plagiarism? These are open sources sometimes, and these are paid sources sometimes. Paid sources institutions को pay करके अपने पास software install करने होते हैं, but open sources में आप generally अपना ऑनलाइन गूगल करके अपना सिंपल ट्रायल बेसिस पे जो प्लेजरिज्म सॉफ्टवेयर्स होते हैं उनसे आप अपना प्लेज चेक कर सकते हैं, रिपोर्ट का, रिसर्च पेपर का, बट दीज आर नॉट रिलायबल। आई सपोज आई डू नॉट एडवाइज यू टू गो थ्रू, बट आप पेज, अगर आप किसी पीएचडी कोर्स, थीसिस, डिसर्टेशन के प्लेज चेक कराना चाहते हैं तो आपको इंस्टीट्यूशन ही जस्ट ऑफर करते हैं कि हम आपके इन सॉफ्टवेयर से प्लेजरिज्म चेक का मैकेनिज्म रखते हैं और आप उनके प्लेजरिज्म चेकर से ही प्लेज चेक कराएं, तो और वो एक्सेप्टेबल भी वही होता है, मतलब वही चीज एक्सेप्ट की जाती है बाय द इंस्टीट्यूशन, बिकॉज यूजीसी हैज मेड गाइडलाइंस टू एक्सेप्ट द रिसर्च वर्क आफ्टर प्लेजरिज्म चेकर बाय द यूनिवर्सिटी इटसेल्फ। ओके, सो अब डिपेंड करता है कि पेड सोर्सेज में भी जो यूनिवर्सिटी के द्वारा आपको प्लेज चेकर की फैसिलिटी दी जा रही है वो किस सॉफ्टवेयर से दी जा रही है। जो पेड सोर्सेज होते हैं उसमें हमारा टर्निटिन भी है, उर्कुंड भी है, ऑथेंटिकेट भी है, बट उर्कुंड जो है वो हमारा कम रिपोजिटरी बेस रखता है और जो टर्निटिन है वो हमारा ज्यादा बेस रखता है। ओरिजिनल को हमने उर्कुंड पहले नाम बोला जाता है, उसको ओरिजिनल बोला जाता है। तो बात ये आती है कि व्हाई इट इज सो डिफरेंट फ्रॉम उर्कुंड एंड टर्निटिन आर डिफरेंट, व्हाई इट इज सो इन व्हाट सेंस, बिकॉज जो हम चीजें अपनी थीसिस डिसर्टेशन वर्क्स जो है अपलोड करते हैं वो हमारा रिपोजिटरी बेस क्रिएट करता है और उससे हमारा जो चेकर है
सॉफ्टवेयर चेकर है, प्लेगरिज्म सॉफ्टवेयर है, वो कितने बेस का है डिपेंड करता है. तो हमारा टर्निटिन का बेस जो है वो ज्यादा पाया जाता है बजाय कि उर्कुल का. इफ सपोज यू वांट टू चेक अ प्लेगरिज्म फ्रॉम द सॉफ्टवेयर ऑफ उर्कुल, इट विल बी फॉर एग्जाम्पल इफ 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 योर प्लेगरिज्म विल बी एट द लेवल ऑफ 5% देयर एट द उर्कुल, definitely or we can say it will be shoot up to 15% from the Turnitin software. This is the difference because Turnitin has a greater base, has a wider base. So hum keh sakte hain ki Turnitin se aap agar aap zyada reliability show karna chahte hain, zyada wo dikhana chahte hain ki aapka aap zyada repository se check kara rahe hain, to it aapka already flag ko kam dikhayega. Kehne ka matlab hai agar aap pehle check kara rahe hain to aapka urkun mein aur kam aayega, theek hai. Lekin aap agar urkun se pehle kara rahe hain aur Turnitin mein check kara rahe hain to it will be shoot up because आपने कम बेस से पहले कराया है. ठीक है, दिस इज द ओपन सोर्सेज आई हैव डिस्कस्ड एंड दिस इज द पेड सोर्स टर्निटिन ओपन आर द पेड सोर्सेज एंड यू कैन गेट इट चेक बाय एनीवे. नेक्स्ट आर रिसर्च पब्लिकेशंस की जो हमने बात करी है उसमें हमारा नेक्स्ट जो पाया जा रहा है वो है हमारा फैब्रिकेशन. FFPs हमें डिस्कस करना था जिसमें हमने सिर्फ पहले प्लेजरिज्म को डिस्कस किया है. अब हम नेक्स्ट जो वेरियस रिसर्च मिसकंडक्ट्स में काउंट होती हैं चीजें FFP की वो फैब्रिकेशन को हम डिस्कस करेंगे. व्हाट इज फैब्रिकेशन? एक्चुअली जब हम बात करते हैं ना लोग कहते हैं कि पीपल फैब्रिकेट द स्टोरीज. फैब्रिकेट का मतलब होता है मनगढ़ंत कहानियां बना ली लोगों ने. तो फैब्रिकेशन एक तरीके की मनगढ़ंत चीजें आप क्रिएट करते हो. वो कैसे क्रिएट करते हो? इट इज द प्रैक्टिस of making up data results without actually performing relevant research. जब आप अपने काम को actually perform नहीं करते हैं but you have shown that you have done something, you have shown that you have done this work, this is fabricate. It is the construction or addition of data, observations, characteristics that never occurred, that you have not never performed and which you have shown in the gathering of data, running of experiment. You have shown that you have done the experiments but you have not done so, but you have not done so actually. So this is fabrication. But it can occur when claim made based on incomplete or assumed result. You have just assumed the results and shown the data. Mangadant aapne data dikha diya aur wo sab aapka data aapka result nikal diya aapne. Wo aapne kaha ki humne kaam kiya lekin kaam aapka wo kya hai? Fabrication hai. Wo kya hai? Fabrication hai. Lekin fabrication nahi hona chahiye. आपको पता है हमारा काम ऑल दो हमने कर लिया खत्म हो गया बट वो खत्म नहीं होता. इट विल बी चेक, इट विल बी सुपरवाइज्ड बाय द सुपरवाइजर्स एक्सपर्ट्स एंड दैट वर्क इफ कॉट बाय देम देन यू विल बी डिबार्ड फ्रॉम डूइंग द रिसर्च. यू कुड बी डिबार्ड, यू कुड बी पेनलाइज्ड. सो डू द वर्क while focusing research ethics. This is the fabrication. हम अभी fabrication, plagiarism और एक और term जो हम discuss कर रहे हैं falsification. इनमें difference भी बात करेंगे जिससे हमें ये FFP पूरा clear हो जाए. We will not be remain with the any doubt. So falsification क्या है? Falsification है कि हमने जब काम किया, रिसर्च वर्क किया, डेटा कलेक्ट किया, सैंपल लिया, टेस्ट लगाया, एनालिसिस किया और कंक्लूजन ड्रॉ कर दिया बट यू आर नॉट सेटिस्फाइड विद योर वर्क. व्हाई? व्हाट यू हैव थॉट, व्हाट कंक्लूजन हैव यू हैव थॉट दैट एक्चुअली नॉट अराइव्ड. मतलब जो कंक्लूजन आपने सोचा था वो नहीं निकला. सो व्हाट यू हैव solution, what you will do, why you will go for the new work. आप क्यों जाएंगे नए वर्क के लिए? आपने तो काम कर लिया. ऐसा जनरली सोचा जाता है, ऐसा रिसर्च पर्सन सोचते हैं. क्यों मैं नहीं नया वर्क कैसे करूं? कंक्लूजन नहीं आया भाई, अब क्या करें? इट इज चेंजिंग और omission ऑफ रिसर्च results. अब रिसर्च स्कॉलर या रिसर्चर्स के पास क्या सोल्यूशन बचता है? क्या करते हैं? टाइम अगर कोई पर्सन वेस्ट नहीं करेगा तो क्या करेगा? चेंज कर देगा डाटा को ताकि वो कंक्लूजन निकल आए जो वो उसने सोचा था. ठीक है, तो ये फॉल्सिफिकेशन होता है कि आपने काम भी किया बट वो कंक्लूजन नहीं निकला जो आप चाहते थे.
तो फिर आप क्या करेंगे उस डेटा में थोड़ा सा चेंज कर देंगे ताकि वो कंक्लूजन निकल आए, जो हाइपोथेसिस हमने सोची थी वो सेटिस्फाइड हो जाए, और हमने तो ये सोचा था कि हाइपोथेसिस इस तरीके से प्रूव करनी है वो हम कैसे करें, अब चेंज करके करेंगे. सो इट इज द मैनिपुलेशन ऑफ रिसर्च इंस्ट्रूमेंटेशन. आप टेस्ट बदल देंगे जी, इस टेस्ट को नहीं लगाते, मटेरियल्स बदल देंगे, हम क्या करेंगे अपने प्रोसेस को थोड़ा सा चेंज कर देंगे और कंक्लूजन वही निकाल देंगे. ये कि गलत है, ये मिसकंडक्ट है, ये नहीं होना चाहिए. क्यों नहीं होना चाहिए? आपने जो काम सोचा है उसका जो रिजल्ट आया, क्या वो नहीं आ सकता है ऐसा? आप उसको उस तरीके से शो कर दे. रिसर्च का मतलब ही यही होता है कि आपका कुछ नया निकल के आया है, आपने जो सोचा जरूरी नहीं है वही चीज. हाँ, कुछ सेंस में निकलनी चाहिए चीज, तो वो चीज आपकी रिप्रेजेंटेशन ठीक जाननी चाहिए. तो इट इज द मैनिपुलेशन. आप जब चीजों को करने के बाद भी जब बदल देते हैं ना, तो वो हमारा फॉल्सिफिकेशन में आता है. और व्हाई इट इज सो, व्हाई डज सच ए वांट टू गिव फॉल्स रिजल्ट्स? बिकॉज़ ही नेवर वांट्स टू वेस्ट हिज टाइम. व्हाट ही हैज टू डू नाउ, व्हाट ही हैज टू डू, ही नीड्स टू टेक फ्रेश डाटा. वो फ्रेश डाटा भी नहीं लेना चाहता जी अब. फिर देन ही थिंक माय टाइम विल बी वेस्टेड, देन व्हाई वी शुड डू सो. ही इंटेंशनली चेंज द डाटा, he intentionally change the parameters, he then obviously he get the false data. False data will give the false results, false conclusions. Then falsification is done. In this sense falsification is done. Ab hum logo ne data mein plagiarism kaise aaya, direct mozaic ya fir apna self plagiarism ki taraf se aaya, ya fir hum kehte hain humne fabricate kar diya data, mangadan bana diya. Acha fabrication ka example bhi hame dena chahiye, falsification se bhi kaise alag hai. So this is the time to differentiate between all the threes, FFPs. FFPs में हमें difference पता होना चाहिए ना. तो suppose करो आप एक research कर चुके हो, doing MPhil. आपने dissertation में जो topic लिया वो generally पूछा जाता है. आप PhD करने आए हो तो आपने dissertation में क्या topic लिया? आप कहते हो जी हमने ये topic लिया और ये टॉपिक ना मुझे बहुत अच्छा लगा, मैं चाहती हूँ कि मैम अपने गाइड को या इस तरीके से बोल, मैम मैं इसी टॉपिक को आगे बढ़ाना चाहती हूँ, आपने कमेटी के सामने ये बात रखी. दे आर सैटिस्फाइड विद योर टॉपिक एंड दे वांट कि आप इसी टॉपिक पे काम करें, बट यू आर सपोज टू टेक अनदर एरिया, क्योंकि एक एरिया में आप ऑलरेडी कर चुकी हैं. यू आर सपोज टू टेक अनदर एरिया एंड देन यू विल प्रोसीड. ठीक है, तो इस तरीके से आप चले. तो जो डेटा आप को बोला जाता है एरिया वाइज चेंज करने के लिए, आप वो डेटा जब नहीं लेते और अपने पिछले डेटा को कॉपी करते हो, मनगढ़ंत डेटा बना लेते हो जो आपने पहले काम किया और आपने सोचा उसी पे रिजल्ट निकाल देते हैं, सिर्फ हमारा डेटा वही रहेगा. तो आपने कॉपी किया ना डेटा, आपने मनगढ़ंत बना लिया दूसरे एरिया के लिए भी वो डेटा, तो ये फैब्रिकेशन हो गया. लेकिन आपने जब डेटा भी नहीं लिया, सपोज करो आपने डेटा भी वो नहीं लिया, आपने एरिया अलग ले लिया, आपके सुपरवाइजर आपकी कमेटी ने कहा कि आप उस टॉपिक पे एरिया अलग लो, आपने अलग एरिया से डेटा ले लिया. अब डेटा आपका न्यू है, ठीक है, आपने सैंपल न्यू है, डेटा न्यू है, टेस्ट लगाया, रिजल्ट निकाला, रिजल्ट वो नहीं आया जो आपने सोचा था, तो आपने डेटा को मैनिपुलेट किया, कहीं से डेटा कम कर दिया, कहीं से आपने अजम्पशंस, कहीं से आपने हाइपोथेसिस चेंज कर दी, तो आपने कहीं ना कहीं चेंज कर दिया ताकि वो रिजल्ट आ जाए जो आपने सोचा. तो ये हो गया फॉल्सिफिकेशन. बट आपने जब ये सारा काम किया वो आपने वर्ड टू वर्ड कॉपी करके कर दिया, तो ये क्या हो जाएगा? प्लैजरिज्म. क्या हो जाएगा? प्लैजरिज्म. जब आपने डेटा वही ले लिया, फैब्रिकेट कर दिया, तो कहीं ना कहीं फैब्रिकेशन और प्लैजरिज्म दोनों हो गए ना. लेकिन आपने डेटा सपोज करो अपना लिया और उसमें कुछ मैनिपुलेशन किया ताकि रिजल्ट्स मैच वही हो जाए जो मैं सोच रही थी, तो वो ना तो फैब्रिकेशन प्लेजरिज्म में आएगा, वो किसमें आ जाएगा? फॉल्सिफिकेशन. क्लियर? आई एक्सपेक्ट कि आपको फॉल्सिफिकेशन, फैब्रिकेशन एंड प्लेजरिज्म क्लियर होगा. आई हैव कंप्लीटेड माय एफएफपी. नाउ कम टू अनदर मिसकंडक्ट, दैट इज रिडंडेंट पब्लिकेशंस, रिडंडेंट सबमिशंस, जिसको हम डुप्लीकेट सबमिशंस भी कहते हैं, जिसको हम मल्टीपल सबमिशंस भी कहते हैं. व्हाट इट इज? इट एक्चुअली द प्रैक्टिस ऑफ सबमिटिंग द सेम मैन्युस्क्रिप्ट, several manuscripts. आपने अपने सेम डेटा को अलग अलग जगह दिखाने का जब डिसाइड कर लिया, अलग अलग जर्नल्स में, अलग अलग उसमें, लेकिन आप ऐसा करोगे कैसे भाई? आप सेम तो सारा सारा प्लेक में आ जाएगा. आप ऐसा तब करते हैं, आप सोल्यूशन निकाल लेते हैं अपने आप ही खुद. वो क्या? माइनर डिफरेंसेस कर लिया, तो हम टाइटल बदल देंगे जी. ध्यान से सुनना, ऐसी चीजें आगे और मिसकंडक्ट्स में आएंगी कि आप जब माइनर चेंजेस करते हैं, जैसे टाइटल चेंज किया, कीवर्ड्स चेंजेस करे,
आप एब्स्ट्रैक्ट में थोड़ा चेंज कर देते हैं या ऑथर की ऑर्डर में चेंज कर देते हैं या फिर आप अपने टेक्स्ट में थोड़ा सा चेंज कर देते हैं, बट आप अपने डेटा को एक जगह नहीं बल्कि कई जगह शो करते हैं, कई जर्नल्स में पब्लिश करा देते हैं विद माइनर चेंजेस हैं तो ये डुप्लीकेट रिडंडेंट सबमिशंस आता है, ठीक है। बट इसके लिए हमारी कमेटी जो पब्लिकेशन एथिक्स है, जो कॉप है, वो कैसे डिफाइन करती है रिडंडेंट सबमिशंस को, कहता है जब पब्लिश वर्क सबमिट या पब्लिश किया जाता है एक से ज्यादा बारी, चाहे माइनर चेंजेस के द्वारा या फिर उसकी लैंग्वेज चेंज करके आप डाल देते हैं और अपने ऑथर्स अपनी रेफरेंसिंग नहीं दिखाते, अपनी साइटेशंस नहीं करते, आप साइट नहीं करते हैं किसी को जो आपके साथ है, आप जस्टिफाई नहीं करते हैं अपने काम को, तो वो चीज रिडंडेंट पब्लिकेशंस में आती है। क्यों होता है, किन किन सिचुएशंस में होता है रिडंडेंट पब्लिकेशन, सवाल आता है ये, व्हाट आर द सिनेरियोस ऑफ रिडंडेंट पब्लिकेशन। सबसे पहले जब हम अपने डेटा को पेपर्स को डेजर्टेशंस वाले काम में से निकाल लेते हैं, जी हमने इतना सारा काम कर रखा है उन्हीं में से अपना क्यों ना पेपर बना दे, वही चीज टॉपिक क्यों ना ले लें, या उस टॉपिक में चेंज करके डाटा थोड़ा सा ले लेंगे, टॉपिक वही रख देते हैं, जी माइनर चेंज किया ना आपने, टॉपिक वही रख दिया, या टॉपिक में थोड़ा सा चेंज किया, डाटा में थोड़ा सा चेंज किया, आपने डिसर्टेशन के काम में से नया रिसर्च पेपर निकाल दिया, तो आपने अपने ही काम को एक से ज्यादा जगह दिखा दिया, एक तो डिसर्टेशन हो गया, एक आपका रिसर्च पेपर हो गया, इस तरीके से आपने एक से ज्यादा काम में विदाउट साइटेशन कर दिया, ठीक है। या फिर आप लॉन्गिट्यूडनल प्रोग्राम कर रहे हैं, या फिर आप अपने काम को दूसरी लैंग्वेज में किसी और जगह पे पब्लिश करने दे रहे हैं, दिस इज अ टाइप या दिस इज अ वे टू डू रिडंडेंट पब्लिकेशंस। बट व्हाट विल हैपन, एक्चुअली एक तरह का सिस्टमैटिक एनालिसिस होता है हमारे रिसर्च में, उसमें फिर हमारा हिंड्रेंस आता है, दिस इज अ प्रॉब्लम इन मेटा एनालिसिस, जो सिस्टमैटिक ढंग से एनालिसिस होना चाहिए कि जो काम आप ऑलरेडी कर चुके हैं आप उससे आगे बढ़कर काम करें नेक्स्ट पेपर में, तो मेटा एनालिसिस रिसर्च एनालिसिस नहीं कर पाते। और आप क्या करते हैं अपने रिसर्च पेपर में, रिव्यू ऑफ लिटरेचर करते हैं, रिव्यू आर्टिकल कई बार आप छापते हैं कि आपने दूसरे लोगों की ये चीज देखी, आपने उसे एक्सप्लेन किया कि इस पर्सन ने इतना इतना काम कर रखा है, इस पर्सन ने इतना काम कर रखा है, तो वो तो एक्चुअली आप नहीं कर रहे, आप रिव्यू आर्टिकल्स का सेंस ही चेंज कर देते हो, अगर आप एक रिव्यू लिख रहे हैं तो आप उसका सेंस ही बदल देते हो, ठीक है। तो ये दीज आर द प्रॉब्लम, आप एक वेस्ट ऑफ टाइम को लीड करते हो, आपका पेपर रिव्यूअर देखेगा उसका भी टाइम वेस्ट होगा, यू हैव डन द स्टूपिड एक्टिविटी, है ना। उसके बाद आप एकेडमिक रिवार्ड सिस्टम में अगर पेपर आपका एलिजिबल हो तो वहां का टाइम वेस्ट करते हो, इट डिस्टोर्ट द होल सिस्टम, कॉपीराइट वाला सिचुएशन होती है, आप उसका भी रिलायबिलिटी खराब करते हैं अगर हम इस एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो रहे हैं तो इस तरीके इट विल नेवर गिव एनी बेनिफिट टू द ऑथर। दीज आर द एप्लीकेशंस, दीज आर द सिचुएशंस, दीज आर द रिसर्च वर्क्स व्हिच हैव बीन डन इन द रिडंडेंट वे, दीज आर नोन एज अ रिडंडेंट पब्लिकेशन, रिडंडेंट सबमिशंस इफ इट इज डन इन वेरियस वेज बट द वर्क इज सेम। नेक्स्ट, हमने रिडंडेंट एप्लीकेशंस कर लिया, हमने FFPs कर लिया, इसमें कोई डाउट हो तो कोई क्वेश्चन आ सकता है, कोई क्वेरीज इनवाइटेड, बट हम मैं चाहूंगी कि हम मेरा एक टॉपिक सलामी पब्लिकेशंस भी दे रखा है तो उसके साथ कुछ अटैच्ड किए जाते हैं रिसर्च में स्कंदर्स, हम उसको भी डिस्कस करें। दीज आर ओवरलैपिंग पब्लिकेशंस, दीज आर सलामी पब्लिकेशन, दीज आर इनऑथराइज्ड ऑथरशिप, लेकिन हम लोगों को इन चीजों के नाम से ज्यादा इनकी मीनिंग में भी इंटरेस्ट लेना चाहिए कि एक्चुअली ये चीज हम ना फोकस करें, एक्चुअली हम ये चीज ना करें, बिकॉज अगर हम एथिक्स के साथ चलना चाहते हैं तो हमें मिसकंडक्ट से बचना पड़ेगा। वो क्या होता है, ओवरलैपिंग पब्लिकेशन इज एक्चुअली डन व्हेन यू हैव अ पेपर व्हिच इज ऑलरेडी बीइंग पब्लिश्ड बट एंड इज इन सम जर्नल, and you may publish, you may, are you going to publish that work in another journal in the major portion. अभी हमने कहा ना हम minor changes करते हैं redundant publication, हम जब major उठा लेते हैं सारा का सारा, ज्यादा से ज्यादा काम हम अपने पिछले published work का चाह रहे हैं कि हम और publications निकाल दें ज्यादा से ज्यादा इसी काम से, ज्यादा से ज्यादा इसी काम से, तो this is overlapping, आप overlap करो, एक काम आपका already है, आप वही चीज ज्यादा से ज्यादा दूसरे में डाल रहे हैं without citation, that is overlapping publications. Now salami publication, which is most important, salami publication is the slicing publication, slicing of data, slicing of large study into various papers.
जब आप एक काम को एक पेपर बना चुके हैं या एक थीसिस बना चुके हैं, आप सिंगल पेपर में काम कर चुके हैं, लेकिन आपको पता है मेरा काम बहुत अच्छा है जी, तो आप उस काम को जब कट डाउन करके वेरियस पेपर्स में डालना चाहते होते हैं, वेरियस आर्टिकल्स में डालना चाहते हैं, लेकिन आप उसकी पॉपुलेशन सेम दिखाना चाहते हैं, सैंपल की उसकी सैंपल साइज सेम चाहते हैं, सैंपल मेथड से हो अपना मेथड सेम रखते हैं, मेथड ऑफ टेस्टिंग सेम रखते हैं, और आप उसको स्लाइस आउट कर देते हैं बस, ठीक है। किसी में आपने क्या किया, एक पेपर जो आपका बहुत बढ़िया लार्ज स्टडी था, उसमें आपने ग्राफिकली भी रिप्रेजेंट कर रखा है एनालिसिस, आपने टेक्स्ट टेबुलर फॉर्म में भी कर रखा है, आपने चार्ट फॉर्म में भी कर रखा है, बट व्हाट यू वांट नाउ कि मैं इससे कई सारे स्लाइसेस क्रिएट कर दूं, तो आप किसी में ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन कर रहे हो, किसी में टेबुलर रिप्रेजेंटेशन कर रहे हो, किसी में चार्ट से कर रहे हो, किसी में डिस्क्रिप्टिवली ऐसे एनालाइज करो, आप कह रहे हो मेरे बहुत सारे पेपर बन गए, क्यों, क्योंकि आपने सलामी बबली सलामी स्लाइसिंग कर दी, बट इट शुड नॉट बी डन, दिस इज अ मिसकंडक्ट। आप ये सोचें कि आपका काम जो है वो सुपरवाइज किया जाएगा, और इट कुड बी काउंटेड, इफ इट इज कॉट बाय द अदर्स यू विल बी डिबार्ड, यू विल बी बार्ड फ्रॉम डूइंग सो। नेक्स्ट इज इनअप्रोप्रिएट ऑथरशिप। व्हाट इज इनअप्रोप्रिएट ऑथरशिप? हमें कुछ रिसर्च मिसकंडक्ट तीन चार और हैं, छोटे छोटे हैं, मैं चाह रही हूँ आपको उनकी जानकारी दे दूँ। इसमें इनअप्रोप्रिएट ऑथरशिप है, ऑथरशिप अप्रोप्रिएटली नहीं शो करते आप, वो भी मिसकंडक्ट है। आपने जिस ऑथर्स के साथ ऑथर्स के साथ काम किया, आप उनको प्रॉपर कॉन्ट्रीब्यूशन के हिसाब से नहीं दिखा रहे हैं, एंड इट इज डन सो इन वेरियस वेज। घोस्ट ऑथरशिप है, जैसे एक पर्सन है वो काम कर रहा है, बट आप उसका नाम नहीं दिखाते, ही डज नॉट गेट एक्नॉलेजमेंट। व्हाई इट इज सो? बिकॉज उसने काम किया एक घोस्ट की फॉर्म में, आप उसका नाम नहीं दिखाना चाहते हैं, आप उसको नहीं दिखा रहे हैं, तो ऑथरशिप नहीं दिखी, योर हिज और हर कॉन्ट्रीब्यूशन हैज नॉट बीन शोन, दैट इज घोस्ट ऑथरशिप। बट आपने ऐसा भी काम कभी किया होगा या कर सकते हैं रिसर्चर्स कि व्हेन सम पर्सन डज सम वर्क बट यू आर नॉट शोइंग, दैट इज घोस्ट ऑथरशिप। When person does not do work but you are showing them, this is guest authorship. आप उसको guest बना के नाम दिखा सकते हो, उसका create कर देते हो identity। और sometimes क्या होता है कि आप किसी ऐसे person का नाम डाल देते हो जिसका कभी research में कोई लेना देना नहीं है, आप उसको gift reward करने के लिए उसका नाम देते हो, that is gift authorship। ठीक है, सो दीज आर द ऑथरशिप्स विच हैज बीन फॉलोड बाय द वेरियस रिसर्चर्स, बट इट इज नॉट सो, दीज आर द इनअप्रोप्रिएट ऑथरशिप एंड इट शुड नॉट बी फॉलोड बाय द रिसर्चर्स। नेक्स्ट इज अनडिस्क्लोज्ड कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, दिस इज द मिसकंडक्ट इन द रिसर्च। व्हाट इज सो? एक्चुअली समटाइम्स वी डू एनी एक्टिविटी विद अ वेरियस पर्पसेस, वेरियस इंटरेस्ट। सपोज मैं पीएचडी कर रही हूँ और मेरा काम क्या है, पीएचडी क्यों करना, क्योंकि मेरे इतने सारे इंटरेस्ट है, मेरे इतने मोटो हैं। पहला मैंने पीएचडी करनी है, डिग्री मिल जाएगी। दूसरा मैंने सोचा कि मेरे जॉब में प्रमोशन मिल जाएगी। तीसरा मैंने सोचा कि भाई मेरा ना रिसर्च वर्क हो जाएगा और मेरा रिसर्च में इंटरेस्ट है जी, तो मेरे तीनों इंटरेस्ट कम्प्लीट हो जाएंगे। बट ये सारे इंटरेस्ट के अपने अपने पूरा करने के लिए, इन सारे मोटिव्स को पूरा करने के लिए आपको कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। यदि आपको इनको अचीव करने में कॉम्प्रोमाइज करना पड़े तो आपके रिसर्च वर्क में कॉम्प्रोमाइज रिजल्ट आएंगे, और कॉम्प्रोमाइज रिजल्ट्स शुड नॉट बी देयर। सो जब आपके एक काम को, एक रिसर्च वर्क को पूरा करने के लिए बहुत सारे इंटरेस्ट आप लेके चल रहे हो, दो इंटरेस्ट आर इंडिपेंडेंट, देन देयर शुड बी नो प्रॉब्लम। बट इफ दीज इंटरेस्ट आर कॉन्ट्राडिक्टरी कॉम्प्रोमाइजिंग, देन इट शुड नॉट बी सो, योर रिसर्च रिजल्ट विल ऑल्सो बी कॉम्प्रोमाइज, टेकन केयर ऑफ इट, यू शुड नॉट फॉलो दिस मिसकंडक्ट। नेक्स्ट, इंटेंडेड ओमिशन ऑफ नेगेटिव रिजल्ट। समटाइम्स रिसर्च हैज बीन डन विद द हाइपोथेसिस with that will give positive results. Suppose मैंने hypothesis बनाया अपने paper में कि मुझे positive result देगा और ये result देगा, ठीक है, but वो ऐसा नहीं देता, वो data ऐसा result show ही नहीं करता, तो आप क्या करते हैं, changes करते हैं, manipulations करते हैं, तो वो negative result को आप positive बनाने की कोशिश करते हैं, वो misconduct होगा आपका। You should show it negative. अगर वो चीज ऐसी आ रही है, it is your result, it is your data, it is your conclusion, show it is as so, जैसा है उसको वैसे दिखाएं। Intended omission of negative result should not be followed because it is counted in the type of
misconduct. So we have done various misconducts from starting from the FFPs, starting following by the fabrication, falsification and plagiarism. And again, we have done redundant publications. Then we have done salami publication, undisclosed conflict of interest, overlapping publications, multiple submissions, and intended omission of negativism. अगर यहाँ तक अगर किसी की कोई क्वेरी है तो पूछ सकते हैं, नहीं तो मैं आप सबको एक कंक्लूसिव बात जरूर बताना चाहूंगी कि हमें करना क्या चाहिए, हमारे साथ सिचुएशंस जो आती हैं वो क्यों आती हैं, तो इसके लिए अथॉरिटीज को क्या करना चाहिए. Is there any doubt? Ma'am, there is query. Yes. So we are having 15 minutes, yes. The next session is going on. So before that proceeding, if you are going to sum up in within few minutes, we will take the query of the students. Shall I go for conclusion first? Yes, you can give a conclusive remark and then we will take over the query of the students. Yes, ma'am. Okay. Yes, हम बात कर रहे थे कि होना क्या चाहिए. देखो कहते हैं रिसर्च तो हमारी एक ऑनेस्ट वर्क होती है. सो क्यों की जाती है रिसर्च? किसी प्रॉब्लम सॉल्विंग एक्टिविटी होती है, हमें किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालना होता है, हमें उसका रिजल्ट देना होता है, इसीलिए हम रिसर्च करते हैं. बट उसमें जो मिसकंडक्ट्स हो जाते हैं वो हमारे रिसर्च के रेलिवेंस को खत्म करते हैं. सो देयर शुड बी एप्रोप्रिएट लीगल एक्शन अगेंस्ट दीज मिसकंडक्ट्स सो दैट इट शुड नॉट बी कैरी फॉरवर्ड, इट शुड नॉट बी फॉलोड बाय अदर फर्दर रिसर्चर्स. ठीक है. समटाइम्स क्या होता है, रिसर्चर्स जो मिसकंडक्ट करते जा रहे हैं, क्यों करते हैं उनको पता ही नहीं होता कि हम कैसे कम्युनिकेट करें, हम कैसे लैंग्वेज में लिखें, और वो प्लैक या इस तरीके के अनऑथराइज ऑथरशिप या इसमें इन मिसकंडक्ट्स में आ जाते हैं उनकी एक्टिविटीज, बिकॉज दे आर अनअवेयर अबाउट दीज मिसकंडक्ट्स. सो हमारे यहाँ अकेडमिक कम्युनिकेशन स्किल्स रिसर्च में भी डेवलप होनी चाहिए, जो कि अगर डेवलप हो और फर्दर टॉट की जाए, टीच की जाए, तो अगर ऐसी पढ़ाई गई होती तो ऐसे नहीं होता ना, इफ दे हैज बीन टॉट, है ना. सो इसको रिड्यूस तो पाया जाता, बट इट हैज नॉट बीन रिड्यूस एज इट शुड बी. सो हम इसको कर सकते हैं कि हम इसमें कम्युनिकेशन स्किल्स रिसर्च में भी डेवलप करें. तो हमारी ये जो ऑथरशिप डिफाइन करने की सेंस है, सेंस ऑफ एक्सप्लेनिंग है, सेंस ऑफ रिव्यू लिटरेचर है, ये सब चीजों से हमारा काफी चीजें मिसकंडक्ट से बाहर आ सकती है. अब प्लस हमारा यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन जो है वो रेगुलेशंस बना देता है. ठीक है, रेगुलेशन जो अब तक बनी है उसमें प्लेजरिज्म पे ही ज्यादा फोकस किया हुआ है, अदर टाइप ऑफ रिसर्च मिसकंडक्ट्स पे फोकस नहीं किया गया. सो इट शुड बी डन इन द वे कि हम बाकी पब्लिक बाकी रिसर्च मिसकंडक्ट्स को भी कंसीडर करें और उनके लिए भी कुछ ना कुछ ऐसा रेगुलेशन बनाया जाए कि कमेटी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के द्वारा सभी इंस्टीट्यूशंस को ये चीज बोली जाए कि इस चीज के लिए हमारे को काम करना चाहिए, सजेस्ट किया जाए यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के द्वारा इंस्टीट्यूशंस को कि इन चीजों से कैसे हम सॉल्यूशन निकाल सकते हैं. अच्छा, एक चीज और है कि यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ने कंपलसरी मॉड्यूल्स बना दिए हैं. ठीक है, लेकिन उन चीजों को कभी मुड़कर वापस देखा नहीं जाता, उन रेगुलेशंस को कितना फॉलो किया जा रहा है, नहीं किया जा रहा है, या किस रेगुलेशन को प्रॉपरली अडॉप्ट करने में दिक्कत आ रही है, तो कभी कभी रिव्यू नहीं किया जाता, कभी उसका प्रीवियस लुक नहीं लिया जाता. तो इन चीजों को हम यदि ध्यान दें तो हम कह सकते हैं कि हमारा ये मिसकंडक्ट का सीन जो है, हमारा रिडंडेंट पब्लिकेशंस जो है, सलामी पब्लिकेशंस जो है, एफएफपीज जो है, वो कुछ हद तक कम हो सकते हैं, जो हम लेवल के अंदर ला सकते हैं, है ना. Is it so? Yes, Sushila ma'am, I have done my part. Thank you ma'am for giving me time. Ab aap invite kar sakte hain. Yes, ma'am. Students have a lot of query because this is such a topic which are each and every researcher going to face in their research career. So we are taking the queries. I have stopped the chat, you know, not to hinder this session. So there is a question. I'm taking from the start. First question. Please take. Okay. Please tell difference between direct plagiarism and verbatim plagiarism.
Yes, it is similar in the way what word copy, though actually it is a synonym. I have just explained it because some scholars, some researchers have not know the word verbatim. So मैंने इसको इसीलिए डाला और साथ में explain भी किया था कि ये सिर्फ इसीलिए आपको explain किया जा रहा है कि आप इस term को जान सकें. It is a synonym of. So Indubala, I hope that you have got the answer. Direct plagiarism, verbatim, ये synonymously plagiarism के types के रूप में use किए जाते हैं. Next question. पेपर में हम किसी भी टॉपिक का इंट्रोडक्शन देते, ये क्वेश्चन हो चुका था, फिर भी देख लेते हैं. पेपर में हम किसी भी टॉपिक का इंट्रोडक्शन देते हैं तो वो हम आर्टिकल से लेंगे और रेफरेंस भी उन्हीं का देंगे, तो वो प्लेजरिज्म में आता है क्या? Yes, if you have not doing it in a sense, अगर आप किसी sense में नहीं चल रहे हैं, आप उसका word to word copy करें या certain phrases जो उन्होंने use किया आप उसको उसी sense में ले रहे हैं, आप उसको rephrase नहीं कर रहे हैं, है ना? तब इसी में है इन इनका आगे का question कि तो हम intro अपनी language में कैसे लिख सकते हैं? आप अपनी language में intro अपने नए words आप क्यों newspaper पढ़ते हैं? Why you have written the newspapers? Newspapers ही हमें नए words देता है, किसी चीज की नई terms देता है, हमें वहां से नए words लेने चाहिए, हमें articles read out करने चाहिए, तो हम अपने introduction को अपने नए words में दे सकते हैं जो कि अभी किसी ने use ना किया हो. So we should be updated for the new things, है ना? हर एक चीज के लिए नई term आती है, हमें उस नई term से चलना चाहिए, हमें अपने introduction में नई terms डालनी चाहिए जिससे हम plaque से भी बाहर हो सकते हैं और हम अपने आप को quality भी दे सकते हैं. अच्छा, आफ्टर साइटेशन ओवरलैपिंग पब्लिकेशन कर सकते हैं, रिडंडेंट पब्लिकेशन कर सकते हैं? सोनू का क्वेश्चन है. आप आफ्टर साइटेशन करेंगे रीफ्रेज करके, प्रॉपरली रीफ्रेज करके, प्रॉपरली अपने वर्ड्स से, सबका आंसर लगभग यही रहेगा. इट शुड बी डन इन अ सेंस सो दैट इट कम अंडर 10%. आफ्टर साइटेशन ओवरलैपिंग पब्लिकेशन. Overlapping is actually need not to required if you are a good scholar. चलो next question है लवली का. What should we do in the situation when hypothesis doesn't match the result? Whether we will have to do all again? This is not relevant to this session, but lovely as you have asked, ma'am, would you like to give? हम लोग क्या करते हैं, स्टडी जब करते हैं तो हमें एक्सपर्ट्स की राय के अकॉर्डिंग करना चाहिए. हम जब भी अपना एनालिसिस करने से पहले ऑब्जेक्टिव्स फ्रेम करते हैं, ऑब्जेक्टिव्स को हम कैसे अचीव करेंगे वो हमारा ठीक होना चाहिए. हमारा मेथड्स ठीक जाएंगे तो हमारी हाइपोथीसिस कभी भी गलत प्रूवन नहीं होंगी. You have to talk to experts. You have to get it checked by the experts. You have get. आपने कभी pilot survey word नहीं सुना है? जिसकी question है, pilot survey होता है तो हमें क्या होता है, वहीं से पता चल जाता है कि हमने जो questionnaire बनाया है क्या वो ठीक बना है. उसमें हम experts की भी राय लेते हैं, हम वहीं से अपनी गलतियों को trace out कर देते हैं, so that जो हमारी hypothesis last में हमें पता लगने वाली है कि गलत है वो हमें पहले पता चल जाती है. वो हमारा data, हमारा questionnaire हमें पहले ही ठीक ठाक सा करने का मौका मिल जाता है. सो इट शुड बी डन इन दिस वे, बजाय कि हम लास्ट में वेस्ट करें टाइम, बजाय कि हम बाद में फॉल्सिफिकेशन पे जाएं, उसका सॉल्यूशन हमारे पास पायलट सर्वे के सेंस में बहुत सारे वेज में हमें मिलता है, हमें रिलायबिलिटी टेस्ट के वे में मिल जाता है. ओके, आई वुड लाइक टू ऐड अप विद योर आइडियाज. ये कह रहे हैं कि व्हेन हाइपोथेसिस डज नॉट मैच व्हाट शुड वी डू इन द सिचुएशन, वेदर वी विल हैव टू डू ऑल अगेन. क्या नाम है इनका, लवली है शायद. सो लवली, व्हेन यू आर गोइंग टू प्रपोज योर हाइपोथेसिस, हाइपोथेसिस आपके रिजल्ट्स से मैच होना ना होना ही तो आपकी फाइंडिंग पर निर्भर है, आपके डाटा की स्कोरिंग पर निर्भर है. और हाइपोथेसिस मैच होता है नहीं होता, ये क्वेश्चन ही कुछ आपका कंफ्यूजिंग है. आपको ये बताना है कि आपकी हाइपोथेसिस एक्सेप्ट होती है, रिजेक्ट होती है, दोनों में से क्या होती है, और वो आप किसके बेस पे बनाते हैं, रिव्यू के बेस पे बनाते हैं. तो रिव्यू को ध्यान से करें, रिव्यू के बेस पे हाइपोथेसिस फ्रेम करें, फिर आपको रिजल्ट की चिंता नहीं होनी चाहिए. आपका डेटा और आपका रिव्यू
दोनों उसको जस्टिफाई करेगा कि हाइपोथेसिस एक्सेप्ट हो रही है या फिर वो रिजेक्ट हो रही है। नेक्स्ट है मैम, कंफ्यूज्ड इन ओवरलैपिंग एंड सलेमी पब्लिकेशन, प्लीज एक्सप्लेन अगेन। इंदुबाला, ओह वेरी नाइस क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन लगा मुझे ये वाला, क्योंकि सलामी पब्लिकेशंस में आप अपने ही डेटा को एक जगह से बहुत सारी जगह में मिक्स कर रहे हैं, स्लाइस आउट कर रहे हैं, उसमें आप फोकस करते हैं कि आप प्रेजेंटेशन का ढंग बदल दें, ठीक है, आप छोटे छोटे पार्ट्स में करते हैं, ठीक है, बट आप ओवरलैपिंग में मोस्ट ऑफ द पोर्शन एक से दूसरे पेपर में, एक से आप कई सारे पेपर्स भी बना सकते हैं, लेकिन एक से जब दूसरे तीसरे पेपर में कन्वर्ट कर रहे हैं तो ज्यादा से ज्यादा पोर्शन उठाते हैं। सलामी में यू हैव टेकन द स्मॉलर पार्ट्स, छोटे छोटे स्मॉल पार्ट्स में करते हैं कॉपी आप, या अपना वहां पर शो जो कर रहे हैं वो स्मॉल पार्ट्स में किया जाता है। चंदन बाला, when I take topic from my PhD topic variable for research paper, can I do this? And if it is three variable, can I take them for different research papers where area will be different? मैम इसका क्वेश्चन काफी लंबा हो गया, जो कि मुझे एक बार दोबारा सुनना पड़ेगा। मैम एक्चुअली ये क्वेश्चन जो है इन्होंने टुकड़ों में दो बार जोड़ा है, ये कह रहे हैं कि भाई PhD का टॉपिक वेरिएबल, पीएचडी के टॉपिक में इन्होंने वेरिएबल लिए, तो ये कह रहे हैं कि जो पीएचडी के बेस पे रिसर्च पेपर डिफरेंट वेरिएबल्स पर लिए हैं और वो पेपर डिफरेंट एरिया से रिलेटेड है, तो कैन आई डू दिस, क्या मैं कर सकता हूँ इफ इट इज थ्री वेरिएबल हो, कैन आई टेक देम फॉर डिफरेंट रिसर्च पेपर्स? अगर आप इसमें डेटा या सैंपल या स्टडी जो है वो कम्प्लीटली रिन्यू कर रहे हैं, डेटा आपका अलग है, वेरिएबल्स आपके बढ़ा रहे हैं, देयर इज नो प्रॉब्लम। डिफरेंट वेरिएबल्स को आप डिफरेंट आपके जो रिजल्ट्स हैं उनके साथ अपने पेपर जो आप चाहते हैं कि आपकी फाइंडिंग्स लोगों के पास आए, आप उसको अकॉर्डिंग टू मैम यू कैन पब्लिश। बस इन बात का ध्यान रखना जो मैम ने एक्सप्लेन किए हैं, ओवरलैपिंग, रिडंडेंट, स्लैमी और फाल्सिफिकेशन, फैब्रिकेशन के केस में ना आए और प्लेजरिज्म से दूर रहे। योर लेक्चर सुपर ग्रेट लेक्चर, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन कंटेंट, दिस इज द अच्छा सलामी पब्लिकेशन अगेन इट इज आस्क्ड बाय निशा। निशा इट इज ऑलरेडी बीन एक्सप्लेन बाय मैम कि जो एक संतरे की आप सिर्फ एक ही पीस लेते हैं, आप अपने पेपर का पूरा एक पार्ट लेते हैं, तो वो आपका पीसेस, पेपर इन पीसेस कह सकते हैं, तो अपने ही पार्ट का छोटे टुकड़ों में पेपर पब्लिश करवाते हैं, तो वो सलेमी पब्लिकेशन है। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन, कैन वी राइट स्टैंडर्ड डेफिनेशन इन आवर वर्ड्स टू? गीता मैम रिपीट इट, कैन वी राइट स्टैंडर्ड डेफिनेशन इन आवर वर्ड्स टू? यस, डेफिनेशन को आप अपने वर्ड्स में लिख रहे हैं तो आप उसको डिफाइन नहीं कर रहे, मतलब आप डिफाइन का मतलब भी यही होता है कि आप किसी और की बात बता रहे हैं। इफ यू आर डिफाइनिंग समथिंग देन इट शुड बी अकॉर्डिंग टू गिविंग द साइटेशन टू देम, एंड इफ यू आर राइटिंग इट इन योर ओन वर्ड देन इट इज नॉट डेफिनेशन। सो गीता, स्टैंडर्ड जब नाम स्टैंडर्ड ही डाल दिया तो स्टैंडर्ड डेफिनेशन के साथ जो है आपके अपने वर्ड्स फिर नहीं आते हैं, आपको बकायदा कोट करना पड़ेगा जिस भी ऑथर का आप अपने डेफिनेशन को उसमें डाला अपने उस पेपर में। एक्सप्लेन प्रॉब्लम इन मेटा एनालिसिस, दिस इज द क्वेश्चन महक सिंगल। देखिए हम ना अपने रिसर्च में सिस्टमैटिक ढंग से चलते हैं, जो काम हम ऑलरेडी कर चुके हैं हम वो चीज प्रोसीड नहीं करते हैं, तो सिस्टमैटिक वे जो है वो हमारा हिंडर होता है, जिसके लिए हमने कहा कि सिस्टमैटिक मेटा एनालिसिस हमारी नहीं फॉलो होती, जो कि हमारे रिडंडेंट पब्लिकेशंस की एक कंसीक्वेंस में रिजल्ट हो जाता है। आगे इस पे काफी कुछ बोलना चाहिए, आप मुझे पर्सनल चैट कर सकते हैं, जो नंबर मैंने पीपीटी पे डाला है जिसमें हम आपको फर्दर इसको डीप में बता सके, तो यू आर इन्वाइटेड फॉर दैट। नेम सम जर्नल ऑफ रिव्यू रियोटेड, ये स्पेलिंग शायद गलत है, रियोटेड तो मैंने नहीं सुना क्या है वर्ड, शायद टाइपिंग मिस्टेक है। सोनू कैन यू रिपीट योर क्वेश्चन, नेम सम जर्नल फॉर रिव्यू रियोटेड, अच्छा रिलेटेड, माइट बी रिलेटेड टू एजुकेशन सब्जेक्ट, लॉट ऑफ देयर यू कैन गो ऑन द यूजीसी साइट एंड यू कैन फाइंड अप देयर,
Yes, it is so. और आप पीयर रिव्यूड को भी ले सकते हैं अगर यूजीसी केयर लिस्ट में नहीं जाते. जी जी जी. अच्छा, is there any another question? Your session was nice. It was blessed. Thank you very much. Pushpa Yadav. Ma'am, I do not want to overlapping publication. It's okay. It's good practice to do that. स्टैंडर्ड डेफिनेशन ऑफ 10% प्लेजरिज्म में काउंट नहीं होगा. हाँ जी मैम, चंदन बाला का क्वेश्चन है, जो स्टैंडर्ड डेफिनेशन 10% है वो प्लेजरिज्म में काउंट नहीं होगा? नहीं होगा जी, नहीं होगा. 10% इज एक्सेप्टेबल एंड नो पेनल्टी इज देयर. यहाँ पर आपको पेनल्टी नहीं लगेगी. यस मैम, मैम हैज गिवन योर आंसर. दोबारा मैनेजमेंट करने के लिए दिया जाएगा, ना ही आपको पेपर के लिए टाइम दिया जाएगा. इट इज एक्सेप्टेड जस्ट एज बीइंग सबमिटेड. सो योर पेपर विल बी एक्सेप्टेड इफ इट इज हैविंग सिमिलैरिटी इंडेक्स विद 10%. अनदर क्वेश्चन मैम, ये प्लेजरिज्म 10% फिक्स है क्या? अभी तक हमारे पास 10% के हिसाब से जो गाइडलाइंस दे रखी हैं वो फिक्स है. So these were the all queries, and now we do not have any query remaining. Ek question aur hai. If we are writing a content same to same from a book and giving credit also, will it come into plagiarism? Yes, yes, it will be counted in the plagiarism, direct plagiarism. You are writing yourself ki if we are writing a content same to same. तो अगर आप उसको कोट कर रहे हैं तो इन्वर्टेड कोमास में कर दीजिए और बंदे का नाम ब्रैकेट में लिख के रेफरेंस दे दीजिए, तो वो आपको वर्डों से छेड़खानी नहीं करेंगे. बाकी मैम ने पहले ही बता दिया प्लेजरिज्म के लेवल्स क्या क्या है. दिस इज ऑल अबाउट. तो thank you Vinita ma'am, you have taken all the queries of the students or research scholars and participants, as well as you have explained so many aspects of today's session on scientific misconduct. So I hope that all the participants will avoid to fall a prey of these misconducts, go through your genuine work. Yes, and I hope so also. Yes, try to avoid yourself from being getting fabricated with the data. अपना झूठ मूठ का कोई महान ग्रंथ ना बनाए, फिर वो लोकोक्ति हो जाती है, साइंटिफिक नहीं कहलाएगी. साइंटिफिक मीन्स यू विल हैव टू जस्टिफाई, यू विल हैव टू गिव सम रेशनल एंड प्रूव दैट दीज आर द थिंग्स. तो FFP बताया मैम ने कि फाल्सिफिकेशन फैब्रिकेट ना करें, फाल्सिफाई ना करें और प्लेजरिज्म से बचें. प्लेजरिज्म के टाइप मैम हैज एक्सप्लेन, डायरेक्ट प्लेजरिज्म, इनडायरेक्ट प्लेजरिज्म, मोजाइक, एक्सीडेंटल एंड पैराफ्रेजिंग ऑल्सो इट सेल्फ इज ए कैटेगरी ऑफ प्लेजरिज्म. हम कहते तो हैं कि पैराफ्रेज कर लीजिए, लेकिन बाकायदा उसको कोट भी कर लीजिए. पैराफ्रेजिंग का मीन्स ये नहीं है कि आप उसकी लैंग्वेज तो लिखे पर उसका अर्थ कुछ और निकले. उसके बाद पैचवर्क प्लेजरिज्म मैम ने बताया कि वी स्टिकिंग टुगेदर सो मेनी पार्ट्स ऑफ डिफरेंट सोर्सेस टू क्रिएट योर ओन टेक्स्ट. तो उस प्रैक्टिस को ना करें. वर्बटिज्म में वर्ड टू वर्ड कॉपी ना करें. मैकेनिज्म मैम हैज एक्सप्लेन कि सेल्फ सर्टिफिकेशन रिपोर्ट लगाएं प्लेजरिज्म के साथ, और पब्लिकेशन जो है वो अपनी ई रिपोजिटरी में एप्लीकेशन जरूर लगाएं कि इसको रिपोजिटरी में डाल दिया जाए. ऑलरेडी देयर आर शोध गंगोत्री एंड शोध गंगा, और अपने सुपरवाइजर से अपना काम को करेक्शन करवाएं ताकि वो प्लेजरिज्म से बचे और फैब्रिकेशन ऑफ डेटा विल बी चेक प्रॉपरली. लेवल्स ऑलरेडी मैम ने बताए कि पेनल्टी लग जाएगी. आजकल कई सारे केसेस ऐसे हैं कि किया हुआ 40 साल पुराना किया हुआ काम भी रिजेक्शन में आ रहा है. सो जो आज खुश है कि हमारा काम पब्लिश हो चुका है, हो सकता है उनमें हम भी हों या आप भी हों, आपके सुपरवाइजर्स भी हों. मैम प्लीज सजेस्ट फ्यू पैराफ्रेज. एक क्विल बोर्ड है, क्विल बोर्ड का सॉफ्टवेयर है, आप उसको यूज कर सकते हैं पैराफ्रेजिंग के लिए. लेकिन वी विल सजेस्ट यू गो थ्रू योर ऑन ग्रामेटिकल लैंग्वेज और टेक द हेल्प ऑफ सम लैंग्वेज एक्सपर्ट.
क्विल बोर्ड में भी गड़बड़ाती है. अगर आप अपने डेटा को रेलिवेंट दिखाना चाहते हैं, गो फॉर योर ओन वर्क. यस. So, ma'am has covered zero level, which is 10%, then 10 to 40%, and 40 to 60%, और 60% से more. तो उस पर 60% से ज्यादा होगा तो आपके काम का हैप्पी बर्थडे होगा. यू विल हैव टू गो थ्रू. इट विल नॉट बी एक्नॉलेज एनी वेयर. यू विल बी पेनलाइज्ड, पेनल्टीलाइज्ड विद डिफरेंट पेनल्टीज. Which are different in different countries and different to different areas. So, ma'am has also explained different aspects of redundant publications. So, try to avoid yourself to go through overlapping and multiple copies of your publications. एक ही पेपर को बार बार ना छापें. अच्छा, इसमें एक क्वेश्चन था मैम का, इसमें लिया हुआ कि डिफरेंट लैंग्वेज में हम लोग पब्लिश कर सकते हैं. बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको अपने पुराने काम को कोट करना पड़ेगा कि आपने वो किस भाषा में, कौन से पब्लिकेशन से, कहाँ से लिया है. बकायदा परमिशन लेनी पड़ेगी और फिर आप उसको दूसरी लैंग्वेज में पब्लिश कर सकते हैं. और मैम ने इसके लिए बताया कि कोप जो है, कोप के साथ एक वेमे भी है, दो कमेटियां हैं जो आपके क्वालिटी स्टैंडर्ड्स की गाइडलाइंस जारी करती है. आपका काम उस गाइडलाइंस के दायरे में आता है तो यू कैन गो फॉर योर रिडंडेंट पब्लिकेशन आल्सो इफ इट इज एक्सेप्टेबल अकॉर्डिंग टू द गाइडलाइंस विच आर प्रेजेंटेड बाय और अंडर द सुपरविजन ऑफ कोप कमेटी. तो पब्लिकेशंस पेपर्स बताए मैम ने, कंसिक्वेंसेस भी बताए कि भाई अभी मैंने बताया मजाक में कि काम का हैप्पी बर्थडे हो जाएगा, दोबारा से शुरू करना पड़ेगा. तो मिसकंडक्शन में नहीं है जी. तो उम्मीद है. अच्छा, मैम ने ऑथरशिप भी बताया, गोस्ट ऑथरशिप, गेस्ट ऑथरशिप और गिफ्ट ऑथरशिप. इसको भी ध्यान में रखें, ये हमने कल भी किया था, मैम ने भी आज हाईलाइट किया है. गोस्ट वो है जो आप काम तो ले रहे हैं पर व्यक्ति को उसको उसको रिवॉर्ड नहीं दे रहे, उसको कोट नहीं कर रहे. और आपका गेस्ट ये है कि जैसे कि मैंने एक पेपर बनाया और पड़ोसी का नाम डाल दिया, ठीक है. और रिवॉर्ड आपका गिफ्ट का ये है कि लेना एक ना देने दो, और आपने उसको ना आप जानते हैं, वो उस फील्ड का नहीं है, उस रिसर्च से रिलेटेड नहीं है, आप उसको गिफ्ट कर रहे हैं अपनी रिसर्च. So we have covered all the different aspects related with today's concept, hoping that all the participants are satisfied and have enlightened with lot of information from this session. Thank you, Vinita ma'am. What a wonderful and informative session. I acknowledge your presence here and what an impressive and wonderful lecture on this topic, which is on misconduct. आपने मुझे अपॉर्चुनिटी दी थी और आई हैव सो गुड लिसनर्स की उन्होंने इतनी क्वेरी भी करी. आई एम वेरी सेटिस्फाइड विद दिस सेशन एंड होप सो कि आप सबको मेरा सेशन अच्छा लगा होगा. थैंक यू सुशीला मैम. Thank you, Vinita ma'am, for being with us and shared your knowledge and experience. So we are having our another guest with us at 12 o'clock. He is soon going to join us. So, Vinita ma'am, thank you from our platform. And let us see, we will meet again soon in the future. So, participants, do not go away. We have another session of Professor Dr. Hari Om Sharma sir. And he is going to provide his knowledge and share his experience on selective reporting and misinterpretation of the data and the role of data analysis in today's scenario. So do not go away, keep with us and let me check whether sir is there. Vinita ma'am, you can leave the platform.
Welcome participants to the second session of this day 7, and now we are having our esteemed guest on our screen, Dr. Hari Om Sharma sir. He is associate professor from Sharda University, and he is going to make you aware and enlighten your enrich your intellectuality on selective reporting and misinterpretation of the data and the role of data analysis in present scenario. So there is Dr. Archana Sharma. She will introduce Dr. Hari Om Sharma sir. So still till that, stay with us. Hari Om sir will be introduced by Dr. Archana ma'am. Archana ma'am, are you there? Yes ma'am. So please carry on. Roots of education are bitter, but the fruit is sweet. A warm good noon to everyone. I, Dr. Archana Sharma, on behalf of the Department of Education, is profoundly delighted to take an opportunity to introduce the resource person for the second session of today, Dr. Hari Om Sharma. Dr. Hari Om Sharma is working as an associate professor in psychology at School of Humanities and Social Sciences, Sharda University, Greater Noida, India. He is a doctorate from Banaras Hindu University in 1999 and has postdoctoral research experience at IIT Kharagpur. Sir has more than 17 years of academic experience in reputed institutions. Sir has published more than 35 research publications in various reputed national and international journals. Sir has delivered a large number of guest lectures as a resource person. He completed AICTE approved Model of 10 Lakhs grant project. He has a vast list of seminars and conferences attended and organized. His research interests include automation and human performance, experimental, cognitive, and positive psychology. He is a life member of Indian Science Congress Association and associate member of Indian Association of Clinical Psychology. It gives me immense pleasure to extend to you a very warm welcome on behalf of Department of Education. It is a matter of privilege and pleasure for me to invite such an eminent personality to share his vast experience. Please, sir. नमस्कार जी, सभी लोगों को नमस्कार. वेरी गुड आफ्टरनून टू एवरीवन पार्टिसिपेंट. थैंक्स मैम फॉर गिविंग माय सम बैकग्राउंड टू द पार्टिसिपेंट्स. एम आई ऑडिबल टू एवरीवन? यस यस सर. गुड. सो थैंक्स अगेन फॉर गिविंग मी द अपॉर्चुनिटी फॉर इंटरेक्शन ऑन अ वेरी सिग्निफिकेंट पॉइंट इन अवर रिसर्च, दैट इज सेलेक्टिव रिपोर्टिंग एंड मिस रिप्रेजेंटेशन ऑफ डेटा, which is very much possible in today's scenario when research is almost one of the essential condition requirement in academics, and majority of the participants who have already earned their PG degree are interested in the higher research degree. So therefore such type of topic become very important to know about, to think about avoiding of such type of chances, because every time it's not happening knowingly, rather many times it's also possible to happen unknowingly. So far as I was there for last 5-10 minutes in the presentation, today is the day on all these type of things concerned to research. The ethical practices, the plagiarism issues, and publication aspects with carefulness, authorship issue, reprinting, data handling, because once the designing of research, raising a proposal, getting it approved, collecting the data, and then analyzing the data, up to here it's a little bit technical and in a routine and a systematic manner. Many people are there to guide, to help. But the inside story of data
whether it is qualitative and quantitative is very complex. I hope that I am audible. Yes, sir, you are audible. You can go bilingually also, so that we are having different, it is interdisciplinary. The participants from different disciplines are here. Okay. Let me share this screen also, if it is possible. Screen is visible, sir. Yes. So today I am interested to give you idea on the point in this manner that what is the meaning of research. However, you have already discussed in this FDP from the very beginning, last 4 or 5 days you are discussing, but just for reference that how we should understand the research, and then immediately we will be coming to the research ethics. And then to the point of today is this presentation, that is selective reporting. And then cause, possible causes and types of selective reporting. And then data misrepresentation. The data is available to us, that in which manner we are there to present it to the audience, to the research interested parties, that depends on the researcher. And then possible outcomes, negative outcomes to every stakeholders, and then some parameters to control it. I will also try to share some of the video clips which are there as a part of this presentation, and then we will conclude with the discussion on the role of data analyst. You see, how many of you are agree with the research is a continuous process rather than a discrete process? The person, the audience member who are agree with that it is a continuous, write the C in chat box. Write the C in chat box. And the person, are you able to see the chat box? No, it's not coming to on my screen here, please. Oh, okay, let me try to give me the Now, no, it's not. They mostly are writing C. They consider that research is a continuous process. So almost 99.9% they are writing C. This means the audience member, all my friends, students are agree with that the research is a continuous process, and I must congratulate that they have understand the meaning of research in this manner. कि उनको समझ आ गया है कि रिसर्च वाकई में कंटिन्यूअस प्रोसेस है रादर देन डिस्क्रीट प्रोसेस. अब ये कंटिन्यूअस क्यों है, इसकी बैकग्राउंड जरूर आपको मिली है ऑन योर क्लास कोर्स ऑन द रिसर्च एज वेल एज बाय द डिफरेंट एक्सपर्ट्स. अभी एफडीपी पे भी आपको पता चला, क्योंकि दिस वर्ल्ड इज अ डायनेमिक वर्ल्ड. ये वर्ल्ड जो है हमेशा चेंज होने वाला है. सो हमने अगर 50 साल पहले कोई आंसर किसी चीज का ले भी लिया है, तो आज वो फिर से दोबारा नया सर्च करने की जरूरत है, क्योंकि circumstances or the stimulus have changed. उनका नया आंसर चाहिए. Therefore, हमें सर्च ना कह के हम रिसर्च कहते हैं. So, honest, responsible activity होती है. Sincere or something. Sorry to make you interrupt. Something is there on your screen. Yes, it is gone now. अभी आ रहा है, madam? Yes, sir. Something was there on the screen. Now it is gone. अगर नेटवर्क की इश्यू कोई दिक्कत आएगा तो बताइएगा, मैं दूसरा करता हूं. यस सर, आई एम विद यू. इसलिए मैंने व्हाट्सएप ऑन रखा. सो रिसर्च, दिस मींस पहली लाइन से क्लियर हो गया कि ये बहुत जिम्मेवारी का, बहुत सिंसियर और बहुत दिमागी काम है. क्या हम इसके लिए प्रिपेयर हैं? क्या मेंटली हमने एनालाइज कर लिया कि आई एम फिट पर्सन फॉर रिसर्च वर्क? एंड मैं रिसर्चर जब कहता हूँ अपने आप को, तो मैं अपने आप को साइंटिस्ट मानू, और साइंटिस्ट का मतलब है कि सोसाइटी के लिए कुछ मीनिंगफुल काम कर रहे हैं आप. ये सारे पॉइंट्स आपके माइंड में आ ही जाने चाहिए. सो जैसे ये पॉइंट्स अब आते हैं, दिस मींस
responsible feeling is supposed to be there in a person's mind. Ladies or gents, जो भी research के field में आना चाहते हैं, आ गए हैं, वो accept कर लें कि वो scientist का role play कर रहे हैं, not simply the data handling और एक thesis बनाने के लिए पहुंचे हैं, बल्कि वो scientist हैं और scientist society के लिए बहुत useful resource है. And scientist की कोई boundary भी नहीं होती है कि वो within the limit of a nation और within the limit of a country और a particular area उनका जो काम है वो आएगा. साइंटिस्ट का जो कंट्री है, साइंटिस्ट का जो सोसाइटी है, वो पूरा ग्लोब है, पूरा वर्ल्ड है. व्हाटएवर द साइंस इज प्रेजेंटिंग दैट इज सपोज टू बी यूज्ड बाय ह्यूमन मैनकाइंड. सो आपका जो ऑडियंस है, आपका जो यूज करने वाला यूजर है रिसर्च का, वो ह्यूमन मैनकाइंड है. एंड खुशी की बात इसमें ये है कि नॉट ओनली दिस जनरेशन, रादर मैनी अदर जनरेशन इन द फ्यूचर which are expected to be coming on this planet will be using your findings, will be using your research. जैसे कि आप अभी दूसरों के काम को यूज कर रहे हैं, उससे एक माइंड डेवलप करते हैं और अपना एक नया टाइटल बना के नया कुछ और नई रिसर्च करने की कोशिश करते हैं, वैसे आपके काम को भी, आपकी फाइंडिंग को भी दूसरे लोग स्टडी करेंगे, यूज करेंगे, पढ़ेंगे एंड दे विल ट्राई टू फाइंड आउट द न्यू आंसर्स एट दैट पर्टिकुलर टाइम ऑफ लाइन. उस वक्त जब उस पर्टिकुलर इश्यू, पर्टिकुलर प्रॉब्लम, पर्टिकुलर टाइटल का जो कॉन्टेक्स्ट होगा, आपके काम की सहायता लेकर, गाइडलाइन लेकर, वो उस काम का नया आंसर ढूंढेंगे ताकि उस जनरेशन को वो हेल्प कर सके. दिस इज द वे, दिस इज द प्रोसेस ऑफ रिसर्च एंड दिस इज द यू से द जिस्ट ऑफ रिसर्च. यही एसेंस है रिसर्च का. इसीलिए हमने इसका नाम जो लिटरेचर में है, रिसर्च है रादर देन डिस्कवरी, रादर देन सर्च. और ये एक प्रोसेस होता है rather than one stop story. Process means multi stage. So research is a process, but it is a scientific process. Science की प्रॉपर्टी आपको ऑलरेडी मालूम है, reliable, objective and parsimony, time saving, economical, all these features are there supposed to be attached with the science. दूसरा फील्ड हमारे पास आर्ट्स है, जिसमें सब्जेक्टिविटी, फ्लेक्सीबिलिटी एंड ऑरिजिनलिटी जैसे फीचर अटैच है. दोनों ही काम के, हम ये नहीं कहते कि एक गलत एक सही है, दोनों ही काम के. ह्यूमन लाइफ, ह्यूमन डायमेंशंस ऑफ लाइफ आर ब्रॉड एंड वी हैव टू हैव द फाइंडिंग ऑफ ऑल द फील्ड्स. आई थिंक यू एग्री विद मी. यस सर. सर देयर इज अनदर प्रॉब्लम, यू कैन गो अप टू ज़ूम और फुल स्क्रीन. इट इज नॉट द फुल स्क्रीन, गो ऑन द कप साइड एंड यस. Please click on the cup shape and it will be. नहीं अभी आ रहा है. You can go slide show. अभी आ रहा है. सर आ तो रहा है, लेकिन वो छोटे में आ रहा है. आप slide show पे जाएंगे तो. नहीं मैंने कर दिया slide show, मैंने कर दिया. अभी तो नहीं हुआ सर. मैं दोबारा से फिर बताता हूँ. अभी आ रहा है मैडम. So participants, till then sir is going to share his screen. Sir has already mentioned some parameters ki each and everybody who is in the research field, jo bhi shodh ke kshetra mein hai, everybody is actually act like a scientist. So society se jo related hai, social scientist hai, aur doctors engineers ki tarah sabhi ki bhalai ke liye kaam karte hain. So we will have to do and render our services for the betterment of human life. So, हाँ जी मैडम, अभी आ रहा है क्या? Presentation आ रहा है, visible है? It is not visible sir. बीच में आपका slide show नहीं हो रहा, वैसे slides आ रही. You can continue
continue with that. If students are asking for that, I will let you know. मैंने प्रेजेंटेशन में तो लगा दिया है, फुल मेरे यहाँ फुल स्क्रीन पे आ रहा है, कुछ है क्या? यहाँ पे नहीं आ रहा है सर। कोई नहीं, आप उसको वैसे ही कर लीजिए। नहीं, एक है दूसरा तरीका, मैं स्क्रीन शेयर करूँ रादर देन प्रेजेंटेशन, तो भी शायद आ जाएगा। हाँ, स्क्रीन शेयर के लिए आप आपके होस्ट बना रखा है सर, नो प्रॉब्लम। हाँ, मैं वो करके देखता हूँ, उससे आना चाहिए। Yes, it is. Fine. So, friends, research process की हमने बात की, और एक जो सबसे पहला खुद का जो SWOT analysis जिसे कहते हैं, the researcher as a human being, because rest of the things are outside party. बाहर जो आपके respondent हैं, जो software हैं, और the many other help you are taking, the monetary resources, the expertise, the guidance, वो सब सेकंड पार्टी है, थर्ड पार्टी है। सबसे फर्स्ट पार्टी एज ए रिसर्चर आप खुद होते हैं, तो सबसे पहले आपको खुद फील करना है दैट यू आर ए रेस्पॉन्सिबल पर्सन, यू आर ए जेन्युइन पर्सन, यू आर ए लर्निंग पर्सन, एंड यू वांट टू कंट्रीब्यूट ए मीनिंगफुल थिंग टू द फील्ड ऑफ योर इंटरेस्ट, फील्ड ऑफ इट्स साइंस। और ये सारा जो काम करते हैं आप ह्यूमन लाइफ के बेटरमेंट के लिए करते हैं। देयरफॉर जब जो चीज बेटरमेंट के लिए होती है वो तो वाकई में ऑनेस्ट भी होगी और ठीक भी होगी और क्वालिटी के साथ करनी पड़ेगी। ये इसके साथ ऑलरेडी इनबिल्ट फीचर अटैच है। तो ये स्लाइड इसी चीज को थोड़ा सा हाईलाइट करती है। एंड आई अज्यूम मेजॉरिटी ऑफ द रिसर्चर स्कॉलर्स पार्टिसिपेंट्स आर विद दिस माइंडसेट। वो नहीं है तो वो सीखें, लर्न करें, बिकॉज लर्निंग स्टेज पे हमें बहुत सारी बारीकियां सीखने को मिलती हैं अपने सुपरवाइजर्स के थ्रू, लाइब्रेरी एक्सपोजर के थ्रू, और टुडे इंटरनेट रिसोर्सेज आर अवेलेबल ऑलमोस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट, सो वी शुड बी ऑनेस्ट एंड रेस्पॉन्सिबल वन। नाउ अगर हम सीधे एथिक्स पे आ जाते हैं रादर देन एनी अदर प्रोसेस वगैरह, तो एथिक्स में दो तीन चीजें बहुत ही इंपॉर्टेंट है। डेट इज इसका एप्लीकेशन आप बना लीजिए IHO और HIO, जो भी कहिए, ऑनेस्टी। ऑनेस्टी कहीं बाहर दुकान पे मिलती नहीं है, ऑनेस्टी तो मेरी अब ह्यूमन वैल्यू है। ह्यूमन वैल्यूज जो मुझे कल्चर से मिली है, अपने संस्कार से मिली, अपने एकेडमिक इंस्टीट्यूशन से मिली, अपने सीनियर्स से मिली, और कई बार इनबिल्ट मेरे अपने भी फीचर होते हैं। कई बार जरूरी नहीं है कि सीनियर ही हर वक्त आपके गाइड बने हैं हर चीज के लिए, बिकॉज मैनी ऑफ द यंग जनरेशन आर मोर रेस्पॉन्सिबल विद मोर एक्सपोजर एंड doing the very genuine and meaningful things. So honesty is one of the required attributes in research as well. Then integrity, this means whatever you are trying to offer, this should be meaningful, relevant to the human life, and you should be attached to the various aspects of human life rather than spread without any connection in between, without any linkage. It should be in a stream manner, understandable manner, and you should be doing rhythmic. इसलिए ज्यादा जगह हाथ पैर ना फैलाएं, जो करें कंसंट्रेट होकर करें, ठीक से करें, समझते हुए करें, ऑर्गेनाइज मैनर में करें। दैट्स कंसर्न एस्पेक्ट ऑफ रिसर्च एथिक्स। देन तभी आप एथिकल चीजें भी कर पाएंगे। अगर एक साथ एक कई सारे एट्रीब्यूट लेके चलते हैं तो वी आर नॉट द एंजल, वी आर सिंपली ह्यूमन बींग विद मैनी ऑफ द लिमिटेशन। हम में से जितने यहाँ बात कर रहे हैं, सुन रहे हैं, सारे ही ह्यूमन बींग है, और ह्यूमन बींग हमेशा लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ हैं। इवन हमारे पास कहते हैं कि हमारे पास बहुत बड़ा ब्रेन है और वी आर यूजिंग ओनली 11% ऑफ दिस, 89% इज स्टिल पेंडिंग। इट्स ओके, बट इवन देन, इवन आफ्टर सो मच मेंटल रिसोर्सेज, वी आर लिमिटेड बींग ऑन दिस प्लेनेट। We cannot do each and everything by our own way and just for the कि हमें हर चीज में सक्सेस मिले, ऐसा पॉसिबल नहीं है। सो वी शुड बी अंडरस्टैंडिंग आवर लिमिटेशंस, जेन्युइन लिमिटेशंस, नेचुरल लिमिटेशंस, एंड एवरीबॉडी इज एक्सेप्टिंग दैट वन। इसमें ऐसा भी नहीं है कि कोई इसमें बुरा माने कि नहीं आपने ये क्यों नहीं किया, आप तो कर सकते थे, ऐसा नहीं है। जैसे हमें मून इल्यूजन है, जैसे हमें बहुत सारे इल्यूजन्स हैं, वो सबकी आंखों की लिमिटेशन ही है, तभी हमें दिखता है। हमें होराइजन तो है, धरती और आकाश मिलते हुए दिखाई देते हैं, जबकि हमें पता है नेचुरल साइंस ने बता दिया कि आकाश और धरती कभी नहीं मिल रहे, रादर दे आर सर्कुलर, दे आर नॉट मीटिंग टू ईच अदर, लेकिन हमें मिलते हुए दिखाई देते हैं, हर एक आदमी को मिलते हैं। दैट इज लिमिटेशन ऑफ अवर सेंसोरी ऑर्गन, आईज जिसको कहते हो आप,
So similarly, in each and every aspect, we are limited being. We have to consider this aspect of human capacity. Then objectivity, this means database, observation base, rather than close your eyes. यहाँ पे मैं आपको बोल दूँ, गलत सही तो नहीं कहूँगा. Am I audible to every each and everyone? बीच बीच में पूछ लेते हैं ताकि पता नहीं चलेगा कुछ. Yes, sir, you are audible. So पहले एक स्पिरिचुअल साइंस फॉलो करता था, खास करके हमारा ईस्टर्न वर्ल्ड, इंडियन सब कॉन्टिनेंट, जहाँ पे ऋषि मुनि आइसोलेशन में जाते थे, योगा मेडिटेशन करते थे और क्लोज देयर आईज, डिस्कनेक्ट होते थे वो सोसाइटी से, और फिर अपनी उनकी मेडिटेशन और योगा की साइंस को यूज करते हुए दे वर एबल टू गिव द आंसर ऑफ प्रॉब्लम्स. समाज की प्रॉब्लम सुनते थे और उसका कुछ आंसर देते थे. तो वहाँ मैकेनिज्म था क्लोज योर आईज, डिस्कनेक्ट, आइसोलेशन, कंसंट्रेट, योगा एंड मेडिटेशन टाइप ऑफ थिंग्स. लेकिन अभी वेस्टर्न साइंस में वैसा नहीं है. वेस्टर्न साइंस में टोटली अपोजिट है. ओपन योर आइज, ऑब्जर्व, कलेक्ट द इंफॉर्मेशन डेटा एंड देन एनालाइज इट, सी इट्स डिफरेंट एस्पेक्ट एंड देन शेयर इट विद द ऑडियंस एंड द कंसर्न पर्सन. यानी आपको आंखें खोल के देखना है ताकि, बिकॉज नाउ टूडे ऑडियंस इज ऑल्सो इंटरेस्टेड टू वेरीफाई द गिवन आंसर. जो भी आप आंसर देते हो उसको वेरीफाई करना चाहता है आज का ऑडियंस. छोटे से बच्चे को भी आप घर में कुछ बोलोगे ले बेटा ये कर लो, तो वो पूछता क्यों करें, व्हाई दे विल बी आस्किंग एंड दे वांट टू वेरीफाई एंड इफ इट इज मीनिंगफुल यूजफुल दे हैव द फॉलो बिहेवियर, अदरवाइज दे हैव नॉट एनी काइंड ऑफ इंटरेस्ट टू हैव द फॉलो बिहेवियर. क्यों कोई यूज करे, क्यों कोई उस गाइडलाइन को यूज करे अगर उसमें कोई उसका फायदा नहीं है, इंटरेस्ट नहीं है, वेरीफिकेशन पॉसिबल नहीं है. So in modern time, we are interested, our population is interested to have the follow behavior, but on the cost of verification. So verification tabhi ho payega jab database cheeze hongi. Aapne bhi aankhen khol ke data collect kiya hai, observe kiya hai, aur aap phir usko interpret karte hain science ke help se. So these three dimensions are very, very much essential in research ethics. Lekin ye maintain kaise hoga? ये जो ये नीचे बताया, रिलायबिलिटी, इम्पार्शियलिटी, ओपन कम्युनिकेशन, ये कुछ पॉइंट हैं जिसके थ्रू ये तीन चीजें आप रिफ्लेक्ट कर सकते हैं. रिलायबिलिटी हमारे साइंस के काम में काफी बार आता है. इट्स वेरी सिग्निफिकेंट डायमेंशन एंड एट्रीब्यूट ऑफ द साइंस एज वेल. रिलायबिलिटी का अभी आप वन वे है इसलिए शायद नहीं बता पाएंगे. रिलायबिलिटी का सिंपल सा जो की वर्ड मैं बताऊंगा यहाँ पर आपको, ताकि आप अपने डे टू डे रिसर्च में भी यूज कर सकें, दैट इज द कंसिस्टेंसी ऑफ रिजल्ट्स. अगर आप 100 बार किसी चीज को टेस्ट करते हैं और रिजल्ट निकालते हैं, तो उसमें से कम 99 times, 95 times वो सेम रिजल्ट आते हैं. दैट इज द कंसिस्टेंसी ऑफ योर फाइंडिंग्स एंड इट इज वन ऑफ द सिग्निफिकेंट फीचर्स. अब ये सेम तभी आएंगे जब आप काम ठीक से कर रहे हैं, सही डिजाइन पे काम कर रहे हैं, सही से स्टैंडर्डाइज टूल आपने यूज किया है, देन ओनली इट इज पॉसिबल टू अचीव दिस रिलायबिलिटी लेवल. और रिलायबिलिटी मीन्स कंप्लीमेंट्री टू द ऑब्जेक्टिविटी, इंटीग्रिटी, ऑनेस्टी से आप काम कर रहे हैं तभी चीजें आप रिलायबिलिटी को अचीव कर पाएंगे. रिलायबिलिटी को अचीव कर पाएंगे दिस मीन्स यू आर फॉलोइंग द साइंटिफिक प्रोसेस एंड साइंटिफिक मेथड्स एंड there is guarantee to achieve the research ethics as well. Impartiality ka bhi yahi hai ke, because we are human being and we have the different kind of orientations, we have the different pressures on us. Kai baar job ke pressure hai, kai baar time ke pressure hai, kai baar resources ke pressure hai, maybe any, because we are still, we pehle mein mention kiya, we all are human being. Hum mein se koi sadhu sant bhi nahi hai. We are in a learning mode, we are in a scholar stage, or some mere colleague bhi kahi hain, hum senior position pe bhi hain, to bhi duniya bhar ke stress aur circumstances har waqt hi hamare charon taraf rehte hain. Therefore, being a human person, there are chances that we may be partial to any source of partiality. Kuch bhi ho sakta, mera favorite candidate aa gaya, mera favorite topic hai, मेरा फेवरेट टाइटल है, मेरा फेवरेट रिसर्च स्टाइल और मेथड है, कुछ भी हो सकता है. सो लेकिन हमें उसको कंट्रोल करके इम्पार्शियलिटी को फॉलो करना है. वी शुड नॉट बी पार्शियल, देन ओनली दीज थ्री डायमेंशंस कैन बी अचीव्ड व्हिच आर एसेंशियल फॉर द रिसर्च एथिक्स. देन आवर कम्युनिकेशन इज ऑल्सो वेरी हेल्पफुल, बिकॉज वी आर ऑलरेडी मेंशन दैट वी आर नॉट सर्वे सर्वा.
no person is competent on this planet. इसलिए हमें कम्युनिकेशन दूसरों से करना ही पड़ेगा. एज मच एज कम्युनिकेशन, फ्रैंक कम्युनिकेशन, ऑनेस्ट कम्युनिकेशन, टाइमली कम्युनिकेशन एंड फ्रीक्वेंट कम्युनिकेशन इज हैपनिंग एज इन प्रोफेशनल सेटिंग्स, एज मच एज वी आर एबल टू कलेक्ट द डेटा एंड इंफॉर्मेशन ऑन ए कंसर्न टॉपिक एंड वी आर एबल टू एनालाइज विद मोर डेप्थ टू प्रोवाइड द मीनिंगफुल फाइंडिंग्स. So communication is one of the essential condition to provide the objectivity and integrity towards a topic. So communication के आपके तरीके कुछ भी हो सकते हैं, verbal communication, written communication, internet based communication, telephonic भी आप करते हैं, but communication must be there. अपने आप को एक कमरे में बंद कर लें और सारी चीजें अपने चारों तरफ इकट्ठा कर लें रिसर्च के, रिसर्च तो तब भी हो जाएगी बिकॉज यू आर इंटेलिजेंट इनफ, यू हैव द इंटेलेक्चुअल माइंड, रिसर्च हो जाएगी लेकिन उस रिसर्च का कोई फायदा नहीं होगा, दैट इज विल नॉट बी एथिकल रिसर्च, क्योंकि वो समाज से तो इनपुट आया ही नहीं, फीडबैक तो आया ही नहीं, डेटा तो कलेक्ट आया ही नहीं, सो ऑल इज फैब्रिकेटेड इंफॉर्मेशन, तो कंप्यूटर तो उसमें कुछ दे ही देगा. सो ओपन कम्युनिकेशन इज ओनली द कंडीशन विच विल बी गिविंग यू many of the dimension on a single topic, on a single dimension of your thought of research, then only you will be able to analyze and highlight the meaningful conclusion by collecting thousands or multiple communications from various parties. Care of human or the animal subjects, research mein zyadatar hum human or animal subjects ko use karte hain. Agar इवन मैं प्योर सब्जेक्ट की बात करूं, केमिस्ट्री, फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स वगैरह, अल्टीमेटली तो खैर वो सारी साइंस रिसर्च भी ह्यूमन बीइंग के लिए ही हो रही है, बट इन केस ऑफ सोशल साइंसेज एंड मेनी अदर साइंसेज हम एनिमल केसेस को लेते हैं, सब्जेक्ट्स को लेते हैं, ह्यूमन सब्जेक्ट्स को भी लेते हैं. तो आज की डेट में साइंस ने वो लेवल अचीव कर लिया है, डेमोक्रेसी ने वो लेवल अचीव किया है कि हमें उन सब पार्टिसिपेंट्स, उन सब सब्जेक्ट्स के प्रति बड़ा ध्यान रखना है. वी शुड बी वेरी केयरफुल फॉर देयर लाइफ, फॉर देयर कंसर्न, कि उनको कोई तकलीफ ना हो, उनकी कोई मिसहैंडलिंग ना हो, उनके जो राइट्स हैं उनका वायलेशन ना हो. देयरफॉर कंसेंट फॉर्म और एथिकल एस्पेक्ट्स की कमेटी की जो अप्रूवल है वो सब बहुत जरूरी हो गई है. अगर कोई ह्यूमन सब्जेक्ट आपको आपकी स्टडी में पार्टिसिपेट नहीं करना चाहता तो यू कैन नॉट इंसिस्ट. अब शुड नॉट की इंसिस्ट की बात नहीं आ रही है, कैन नॉट इंसिस्ट की बात आ रही है. शुड नॉट तो चलो ठीक है, नहीं करना चाहिए, लेकिन यू कैन नॉट. सिमिलरली एनिमल बीइंग के साथ भी बड़े ध्यान से, बहुत ही लिमिटेड फॉर्म में और बहुत ही एथिकल कमेटी की जहां तक अप्रूवल है, वी हैव टू ट्रीट विद देयर लाइफ, बिकॉज एवरी लाइफ इज प्रीसियस ऑन दिस प्लेनेट. हम बड़ा आसान सा हम जिंदगी खत्म तो कर सकते हैं, लेकिन जिंदगी में प्राण डालना मुश्किल है, प्राण नहीं नाच सकते, देयरफॉर प्राण ले भी नहीं सकते. सो प्लीज दीज आर द सम ऑफ द ह्यूमन वैल्यूज विच आर आल्सो नाउ एप्लीकेबल इन द रिसर्च एरिया एंड गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस, इंटरनेशनल बॉडीज रेगुलरली टेकिंग केयर ऑफ ऑल दिस वन एंड मेनी टाइप ऑफ पेनल्टीज आर आल्सो कमिंग ऑन दीज लाइंस. So we have to be very careful. Fairness towards this, अभी सुबह मैडम भी बात कर रहे थे, अभी मेरे से पहले वाले प्रेजेंटेशन चल रहा था, प्लेजिज्म और ड्यू क्रेडिट रादर देन गिफ्टिंग द थिंग्स, लिख दिया किसी और को दे दिया या करवाया किसी काम और से, उसको क्रेडिट ही नहीं दिया, खुद यूज कर लिया बिकॉज यू आर पावरफुल और यू आर हैविंग सम पोजिशन ऑफ लाइक दैट दैट यू कैन यूज द अदर वर्क. तो वैसा नहीं करना है, हमें ऑनेस्ट रहना है, हमें फेयरनेस रखनी है, प्लेजरिज्म की जो पॉलिसी है उसको फॉलो करना है, उसमें कोई चालबाजी नहीं दिखानी है, बिकॉज सॉफ्टवेयर जरूर मार्केट में आ जाते हैं कि आप हमारा सॉफ्टवेयर यूज कर लो, ये आपको ये इतने कम समय में ये सब करके दे देगा, बट इफ यू आर ऑनेस्ट सर्टेनली एटलीस्ट यू योर सेल्फ इज नोइंग आर नोइंग दैट कि आपने गलत काम किया, कि आपने वो किया जो नहीं करना चाहिए था.
तो गवर्नमेंट ने तो चलो एक क्लासिफिकेशन बना दिया कि 10% का प्लेजरिज्म और 20% का प्लेजरिज्म और 60% का प्लेजरिज्म और ये पेनल्टी और ये सब होगा, लेकिन उसको ठीक से फॉलो करना हमारी ड्यूटी है, ठीक से उसमें काम, बिकॉज यू आर डूइंग द रिसर्च फॉर द ह्यूमन बीइंग फॉर द फ्यूचर जनरेशन ऑन दिस प्लेनेट। आप सिर्फ एक डिग्री के लिए तो रिसर्च नहीं करते ना, आप जिंदा इंसानों के लिए रिसर्च कर रहे हैं, क्योंकि मुर्दा इंसान तो या कोई जो चीज खत्म हो गई है वो तो आपकी रिसर्च यूज नहीं करेगी। लिविंग पर्सन के लिए आप रिसर्च कोई फाइंडिंग देना चाहते हैं, लिविंग पर्सन अप्रिशियस वन, कंसर्न वन, मीनिंगफुल वन, फिर उनकी वैरायटी भी है, छोटे बच्चे भी हैं, लेडीज हैं, जेंट्स हैं, ओल्ड एज है, वैरायटी ऑफ, सो देयरफॉर सिंसियरिटी, इंटीग्रिटी, ऑब्जेक्टिविटी, ऑनेस्टी इज टू बी अचीव्ड बाय ऑल दीज पैरामीटर्स। और इतना ही नहीं, फिर वो कहते हैं फ्यूचर रिसर्च के बारे में भी आपको कंसर्न रखना है, बिकॉज रिसर्च मैंने पहले ही बताया इट इज ए कंटिन्यूअस एंड यू ऑल एग्री दैट इज ए कंटिन्यूअस प्रोसेस, देयरफॉर फ्यूचर रिसर्च कैसे होगा क्वालिटी का अगर आप अभी फॉल्स रिसर्च दे दोगे लोगों को, तो क्योंकि वो उसी को बेस बना के आगे का सोचेंगे। देयरफॉर फ्यूचर रिसर्च की क्वालिटी मेंटेन करने के लिए भी हमें आज की डेट में ठीक काम करके देना पड़ेगा, एथिकल काम करके देना पड़ेगा, बिकॉज द पर्सन हु विल बी यूजिंग योर फाइंडिंग एज ए फाउंडेशन दे विल नॉट बी मीटिंग टू यू। आपके पास बताने का मौका नहीं होगा कि यहाँ इसमें ये कमी है और वो उसको ठीक कर लो, आपको पूरा काम पहले से ठीक करके रखना पड़ेगा, सही रखना पड़ेगा। सो फ्यूचर रिसर्च इज ए वेरी कंसर्न आस्पेक्ट टुवार्ड्स अचीविंग द ऑब्जेक्टिविटी, इंटीग्रिटी, ऑनेस्टी इन रिसर्च एंड एथिक्स। आर यू कन्विंस? इफ यू कन्विंस राइट द सी, इफ यू हैव सम डिसएग्रीमेंट काइंडली राइट के वन शुड नॉट बी ऑनेस्ट और ऑब्जेक्टिविटी इज नॉट ऑल टाइम पॉसिबल, सर्टेनली समटाइम इट इज डिफिकल्ट इफ यू कम टू द ऑब्जेक्टिविटी आस्पेक्ट, बिकॉज ह्यूमन लाइफ एज वेल एज दिस वर्ल्ड दिस यूनिवर्स इज वेरी uncertain and complex, therefore our efforts are there, many type of techniques and statistics we have developed to become the ethical and objective. Now another slide is talking about the research process. अभी तक आप सबको जरूर ये identify हो चुका है, पता चल चुका है कि research की types बहुत सारी हैं। डेस्क्रिप्टिव रिसर्च है, एम्पेरिकल रिसर्च है, एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में, एम्पेरिकल रिसर्च में डेटाबेस हम काम करते हैं, क्वालिटेटिव है, क्वांटिटेटिव है, मेनी टाइप ऑफ थिंग्स आर देयर, एंड देयर यू आल्सो ट्राई टू डेवलप सम ऑफ द टेंटेटिव आंसर्स टू स्ट्रीमलाइन योर रिसर्च, कि आप दाएं बाएं ना चले जाएं, आपका टाइम वेस्ट ना हो, आपके रिसोर्सेज वेस्ट ना हो, तो अभी के बाकायदा फॉर्मेट अप्रूव कराते हैं पैनल मेंबर से, रिसर्च एक्सपर्ट से, अपने सीनियर गाइड्स से, कि हम इस तरीके से काम करना चाहते हैं, इसमें ये हमने डिजाइन फॉलो किया है, एंड टेंटेटिव आंसर टू अवर सब ऑब्जेक्टिव इज लाइक दैट, एंड वी वुड लाइक टू वेरीफाई दिस हाइपोथेसिस। डू यू एग्री विद दिस? इफ एग्री देन वी से यस, इफ समथिंग डिफरेंट इन योर माइंड काइंडली से समथिंग नॉट यू आर नॉट एग्री विद। हाउ मेनी एग्री विद यस? व्हाई? In majority of the research, rather in almost all research, this is the procedure. Layout कुछ और हो सकता है, करने का तरीका अलग अलग फील्ड में थोड़ा सा डिफरेंट है। आई थिंक यू आर फ्रॉम द डिफरेंट डिसिप्लिन्स, एक यूनिवर्सिटी के जब आप पार्टिसिपेंट हैं तो काफ़ी सारे डिसिप्लिन में आप पार्टिसिपेट करते हैं, ज्योग्राफी, साइकोलॉजी, सोशोलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स, IT। आज की डेट में एक ही यूनिवर्सिटी में काफी सारे डिसिप्लिन है, बट मोर ओवर आवर कंसर्न टू द रिसर्च इज कमिंग इन सिमिलर लाइन, क्योंकि रिसर्च एक यूनिवर्सल सब्जेक्ट है अक्रॉस द वर्ल्ड, नॉट ओनली इन द अक्रॉस द यूनिवर्सिटी, अक्रॉस द कंट्री, रादर अक्रॉस द वर्ल्ड इट इज ए यूनिवर्सल एरिया ऑफ स्टडी। तो जो आप यहाँ डिस्कस कर रहे हैं, सीख रहे हैं, पूरे वर्ल्ड में एक साथ, इसीलिए आपकी फाइंडिंग भी पूरे वर्ल्ड के काम की है। Your design, your study style, everything is for the world community, not for a single place. Are you getting me? Sir, are you able to see the chat box directly? Yes, yes. Chat box मुझे दिखाई दे रहा है, लेकिन मैं participants को नहीं देख पा रहा हूँ. The participants will only able to drop their query there. So if it is there, I will let you know also side by side. You can continue. शायद अभी दिखेगा मुझे. Actually, there is no query, only they are responding your question that yes, we are
convinced and we are agree with your statement. Okay. Then you see, generally प्रॉब्लम कहां पर आती है, एथिक्स की ये बात ही कहां से आ गई, क्योंकि लोग तो काम करने निकले ही हैं, रिसर्च करने निकले ही हैं, एक प्रोसीजर भी फॉलो करते हैं, तो थोड़ा सा हमारी अंडरस्टैंडिंग में टर्मिनोलॉजी में डिफरेंस आता है स्कॉलर्स के लेवल पे, खास करके वेयर दे फेल टू अंडरस्टैंड द पर्पज ऑफ हाइपोथेसिस। ज्यादातर हम एक वर्ड यूज करते हैं प्रूव द हाइपोथेसिस, जो कि प्रूव तो है ठीक है, लेकिन उस प्रूव का मीनिंग जो है ना वो है टेस्ट द हाइपोथेसिस रादर देन कि उनको एस्टेब्लिश करना है। आपको जो आपने सोचा है, जो आपने बनाया है, वो ही निकाल के लाना है। दैट इज नॉट योर जॉब। ए रिसर्चर जॉब इज टू बी ए न्यूट्रल पार्टी, नंबर वन। आप ए न्यूट्रल पार्टी होते हैं, ना आप ऑडियंस की तरफ हैं, ना आप एक्सपर्ट की तरफ। यू आर सिंपली ए न्यूट्रल पार्टी एंड योर जॉब इज टू टेस्ट योर हाइपोथेसिस और द टेंटेटिव आंसर बाय having some data collection or some information from the concerned group of your population, और वहाँ पे भी आपको छूट मिली है because of the dynamicity and complexity of this universe, कि आपको कोई ये नहीं कहता कि 100% पे आपको टेस्ट करना है, आपको टेस्ट करना है 95% पर या 99% पर, 0.05 और the 0.01 level of significance, क्योंकि 100% तो फिर वही है कि भगवान ही कर सकते हैं, इंसान के और इस वर्ल्ड पे पॉसिबल नहीं है। हमें थोड़ी गुंजाइश है 5% ऐसा एरिया बाय चांस, या कुछ और सब्जेक्ट में जो बहुत ज्यादा प्योरीफाई है, बहुत ज्यादा लिमिटेड है, उनमें हम कहते हैं कि ठीक है 99% तक, 1% वहां पे भी ऐसे फैक्टर हो सकते हैं जो ह्यूमन बीइंग और रिसर्चर के कंट्रोल में नहीं है, कर नहीं सकते हम बिकॉज ऑफ अवर लिमिटेशंस। However, in medical sciences or space sciences, this level of significance is on a little bit higher percentage. वहाँ पे हम हजार के या उससे भी ऊपर के डाटा को यूज करते हैं कि 0.001, 9999 और 9995 केसेस शुड बी बिकॉज ऑफ योर इंडिपेंडेंट वेरिएबल, तभी आप अप्रूव करते हैं, अदरवाइज नहीं करते, क्योंकि वो कॉम्प्लेक्स और ह्यूमन लाइफ से जुड़े हुए सब्जेक्ट हैं। I think in your research class, these things or significance level must be considered. So you accept the hypothesis or not accept the hypothesis at this given significance level by following a particular statistic is your job to establish your finding, to discuss and to interpret your findings. आपका इतना सा काम था honest कर, meaningfully देखें तो, लेकिन गलती कहाँ होती है कि हम टेस्ट करने की बजाय हम उसे प्रूव करने पे लग जाते हैं। वी ट्राई टू प्रूव कि जो हमने लिखा है वही सही है और ये प्रूव होता है और हम यहाँ इस हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट करते हैं, चाहे फिर जो आपने वो नल हाइपोथेसिस बनाया हो या अल्टरनेट हाइपोथेसिस बनाया हो। मोर ओवर दो तरीके के हाइपोथेसिस हम बनाते हैं, नल हाइपोथेसिस, दिस मीन्स बोथ द पार्टी और बोथ द कंडीशंस ऑफ योर एक्सपेरिमेंट आर सेम, there are almost no difference. Alternate आप बनाते हैं कि yes there are difference because of independent variable interval, या पहली condition में या दूसरी condition में कुछ difference है उसके mean में average में, तो दोनों में से कोई भी hypothesis बनाया हो, when you simply test then it's okay, when you try to prove by at any cost by any way then it is unethical. So this slide is giving you the concern or the theme of the total presentation. क्योंकि आप इस फाइंडिंग को ही पब्लिश करते हैं, बाद में उसको डॉक्यूमेंट करते हैं, वो लाइब्रेरी में जाता है, इंटरनेट पे जाता है, और वो फिर ऑडियंस के अंदर भी rather than giving the meaningful information, illusion पैदा करता है, doubt पैदा करता है, और इसी सीरीज में और गलत काम inappropriate findings का basis बनता है. So once your wrong finding become a series of findings or the wastage of time, money and efforts, mental efforts on this planet. इतना serious ये job हो जाता है जब हम गलत कुछ finding देते हैं, वो भी intentionally अगर दी हो तो, unintentionally भी ना हो, हम इसीलिए आज का presentation कर रहे हैं कि unintentionally भी ये ना हो. So rather than proving, you have to
टेस्ट इट बीइंग ए न्यूट्रल पार्टी. कई बार मैंने देखा अपने स्कॉलर्स जब प्रपोजल बनाते हैं या कुछ और करते हैं तो उनके माइंड में पहले से एक फाइंडिंग होती है अपने टाइटल की और वो फाइंडिंग को ही हाईलाइट करते हैं. आजकल हम सिनॉप्सिस में एक पॉइंट रखते हैं एक्सपेक्टेड आउटकम्स. एक्सपेक्टेड आउटकम्स में बच्चे या स्कॉलर्स पहले से फाइंडिंग बताने लग जाते हैं. आप बताइए अगर पहले से फाइंडिंग हमारे दिमाग में है तो हम तो बायस हो गए ना. वट एवर हम वही चीज देखने की कोशिश करेंगे आउट ऑफ अवर डेटा क्योंकि वी आर लिमिटेड बीइंग. हम अपने आप को कैसे कंट्रोल करें कि हम वो चीज ना देखें जो कि हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं. दिस मीन्स आपके माइंड में पहले से कोई फाइंडिंग नहीं होनी चाहिए अपने टाइटल अपने ऑब्जेक्टिव के बारे में. रादर यू शुड गो यू हैव टू गो ऑन द फैक्ट. जो फील्ड में आप गए हैं जो एक्सपेरिमेंट आपने किया है जो डाटा कलेक्ट किया है जो लोगों के रेस्पॉन्सेज आपने कलेक्ट किए उनके बेस पे आपको उठा के एनालाइज करके ऑडियंस के सामने प्रेजेंट कर देना है थीसिस में कंपाइल कर देना. दिस इज योर जॉब. अदरवाइज बायस होने के पूरे पूरे चांस है. इफ यू वांट टू प्रूव एट एनी कॉस्ट द स्टूडेंट विल बी इन्वॉल्व इन अनएथिकल प्रैक्टिसेस ऑटोमेटिकली. थोड़ा सा भी अगर आपका ओरिएंटेशन हो गया कि मुझे तो वही हाइपोथेसिस बनाना है जो मैंने लिखा है वही दिखाना है प्रूव करना है तब फिर आप गलत ट्रैक पे जाएंगे ही जाएंगे. सो देयरफॉर प्लीज टेक केयर. अभी थोड़ा सा आते हैं हम सेलेक्टिव रिपोर्टिंग पे. सेलेक्टिव रिपोर्टिंग जैसा कि नाम से ही है सेलेक्टिव मीन्स फिल्टरिंग. कुछ चीजें हम लेंगे कुछ चीजें नहीं लेंगे. जैसे वो आजकल एक अंधा बाटे रेवड़ी आप अपने को दे तो क्यों हो क्योंकि वो उन्हीं लोगों को छांटता है जो उसके जिसके इंटरेस्ट होते हैं. सिमिलरली हम अपने डाटा में से उसी डाटा को कलेक्ट करेंगे जो हमारे हाइपोथेसिस को या जो हमारे मन मुताबिक फाइंडिंग्स को सपोर्ट कर सकता है. सो रिपोर्टिंग बायस इज नोन एज सिलेक्टिव रिपोर्टिंग. हम रिपोर्टिंग करने में बायसनेस के एट्रीब्यूट्स को एग्जीक्यूट कर देते हैं. एक इंडिविजुअल के अंदर ही सारे गुण हैं हमारे माइंड की. बिकॉज आई एम ए पर्सन ऑफ साइकोलॉजी. माइंड के अंदर कोई बहुत बड़ी बड़ी दीवारें नहीं बनी है कि इस तरफ तो लेफ्ट हैंड साइड में तो बेईमानी रहती है और राइट हैंड साइड में ऑनेस्टी रहती है ना. एक तरफ हार्डवर्क बैठा है दूसरी तरफ लेजीनेस बैठी है ऐसा नहीं है. माइंड तो ऑर्गेनाइज वे में ग्लोबल कैपेसिटी में काम करता है. सो देयरफॉर इट इज अवर कंसर्न टू बी ऑनेस्ट एंड टू बी ethical and bias-free person by learning, by discussing, by communicating, by analyzing. और हमारे जैसे कंट्री में तो थोड़ा स्पिरिचुअल एस्पेक्ट भी है तो स्पिरिचुअल पर्सन जो है वो भी उनकी भी बात हम करेंगे कि भाई ठीक है अगर आपको ऑनेस्ट बनने में मदद करता है तो कोई नुकसान नहीं है स्पिरिचुअलिटी में भी. However, it is not part of discussion of this presentation. So, सेलेक्टिव रिपोर्टिंग से हमें बचना है. अदरवाइज इमीजिएटली योर फाइंडिंग विल बी बायस्ड एज पर योर टारगेट. जो आपने टारगेट पहले से सोच रखा है आपकी फाइंडिंग वैसे ही आ जाएंगी मिल जाएंगे आपको कोई दिक्कत नहीं है. बट दिस विल कंफ्यूज अबाउट द पर्टिकुलर इंडिपेंडेंट वेरिएबल अबाउट विच यू वॉन्ट टू कंक्लूड विच यू वॉन्ट टू कम्युनिकेट to the future generations and the audience member. So it becomes the inaccurate reporting actually. ये accurate होने के बजाय inaccurate हो जाती है. ये screen को खराब ना करें आप बड़ा ध्यान रखें mobile पर. Participants, you are requested please not to write anything on the screen. Sir, I will do care. I will try to restrict. वो एनोनेट को हटा दीजिए. आप एनोनेट को ना डिलीट कर देंगे तो हटा देंगे. Yes, I will let the IT head. ये हट जाएगा मुझे लगता है. So for accurate reporting of your data of your information it is very essential to be universal for every kind of information which you have collected. क्योंकि आपका purpose तो यही था ना जो field में मुझे मिला है उसको analyze करके लोगों के सामने रखना अपने thesis पे communicate करना.
तो उसमें से किसी पार्ट को लेना, किसी को नहीं लेना, किसी को इग्नोर करना, किसी को अटेंड करना, सर्टेनली ट्विस्ट योर पर्पज, उसी से आपका थीसिस खराब होता है। आप देखिए, रिजल्ट फ्रॉम साइंटिफिक रिसर्च आर डेलिबरेटली नॉट फुल्ली और एक्यूरेटली रिपोर्टेड इन ऑर्डर टू सप्रेस नेगेटिव और अनडिजायर्ड फाइंडिंग्स। जब आप प्रैक्टिकली फील्ड में निकलते हैं तो सब कुछ वैसा आएगा जो अच्छा अच्छा है, वो तो सच्चाई नहीं है। यूनिवर्सल ट्रूथ तो यही है कि नेगेटिव प्लस पॉजिटिव दोनों साथ साथ चलते हैं। जब आप कुछ भी इंफॉर्मेशन कहीं इकट्ठा करते हैं तो उसके नेगेटिव भी होते हैं, पॉजिटिव भी होते हैं। सो वी शुड बी एनालाइजिंग इन ए मैनर ऑफ कॉस्ट एंड बेनिफिट, नेगेटिव एंड पॉजिटिव, बिकॉज नेगेटिव भी तो आप ही के सामने आए हैं ना, आपने कलेक्ट किया डाटा, तो नेगेटिव भी आप ही को दिख रहे हैं। एंड इफ यू इग्नोर ऑल द नेगेटिव, ऑल द डाउनवर्ड ओरिएंटेशन एंड ओनली हाइड द अपवर्ड ओरिएंटेशन, डिजायरेबल जो है वो आपने हाईलाइट कर दिए और अनडिजायरेबल को बिल्कुल ही अटेंड ही नहीं किया। सो इट बिकम्स सर्टेनली पॉइंट ऑफ थ्रेट टू द यूजर। जो यूजर है वो उसको आपकी फाइंडिंग को यूज करेगा तो उसके सामने भी वो नेगेटिव तो आएंगे सारे और वो अटेंड नहीं कर पाएगा उनको, क्योंकि उसको तो वार्न नहीं किया गया, उसको इन्फॉर्म नहीं किया गया थ्रू योर थीसिस, थ्रू योर फाइंडिंग्स। देयरफॉर नेवर सप्रेस द नेगेटिव एस्पेक्ट एज वेल, बिकॉज इट इज ऑल्सो योर अचीवमेंट, इट इज ऑल्सो योर टारगेट। पॉजिटिव को हाईलाइट करना आपका एक ऑब्जेक्टिव था मानते हैं, लेकिन उस दौरान में जो नेगेटिव मिले हैं उनको भी अपने थीसिस में लिखना, एक्सप्लेन कर देना आपकी ड्यूटी बनती है। या मैंने एक एग्जांपल लिखा COVID-19 का या और कई चीजों का। यहाँ एक और एग्जांपल मुझे याद आता है, कई बार मैं डिस्कस करता हूँ। थॉमस एडिसन को पहचानते हैं आप लोग काफी लोग? थॉमस एडिसन नाम के भाई साहब से दोस्ती है उनकी, उनका हमारी जिंदगी में क्या कंट्रीब्यूशन है, क्या उनके डिस्कवरी थी, जरा इसमें लिख दें चैट बॉक्स में। थॉमस एडिसन, बी फास्ट प्लीज, मेरे ख्याल से टाइम कम है हमारे पास, बी फास्ट। सर, ही हैज डिस्कवर्ड बल्ब। हां जी, तो किसी ने लिखा नहीं बल्ब, किसी ने नहीं लिखा अभी तक चैट बॉक्स में, मैं देख रहा हूँ। थॉमस एडिसन साहब ने बल्ब ढूंढा था हमारी जिंदगी के लिए, ताकि हमें लाइट मिल जाए, रोशनी मिल जाए। उनका इंटरेस्ट था, उन्होंने काफी, ही इन्वेंटेड ए वेरी मीनिंगफुल थिंग इन अवर लाइफ, मैनकाइंड को जीवन परिवर्तन हो गया वहीं से। लेकिन आपको मालूम है, जब वो रिसर्च करने बैठे बल्ब के ऊपर, तो पहले ही एफर्ट में तो उनको बल्ब मिला नहीं, दूसरे में भी नहीं मिला, तीसरे में भी नहीं मिला, आधी जिंदगी लगे रहे, ये तरीका वो तरीका करते रहे बेचारे, लेकिन बल्ब नहीं बना, कामयाब नहीं हुआ। पहली बार में तो बल्ब मिलना मुश्किल भी था, इस धरती पे पहली बार वो ऐसा कुछ ढूंढने की कोशिश कर रहे थे। तो कॉम्बिनेशन ऑफ द एलिमेंट्स, कॉम्बिनेशन ऑफ द गैस, कॉम्बिनेशन ऑफ द वैक्यूम एरिया वॉज वेरी डिफिकल्ट टू फाइंड आउट ऑन विच ए बल्ब कैन वर्क। सो ही अटेम्प्टेड मेनी ट्रायल्स, ही इन्वेस्टेड ए लॉट ऑफ टाइम, सब कुछ उन्होंने किया। और फिर मैं मान के चलता हूँ, एक एग्जाम्पल के तौर पर लेते हैं कि मान लीजिए उनको 102 वाली ट्रायल में बल्ब मिल गया, 102 में। सो 100 सेकंड ट्रायल में उनको जब बल्ब मिला, तो उन्होंने अपने डॉक्यूमेंट में सारे ही मेंशन किए, वो तरीके भी मेंशन किए जिनसे बल्ब नहीं मिला, और 102वां तरीका भी बता दिया, और साथ में बताया है कि भाई अगर कोई इससे अच्छा बल्ब बनाना चाहे, इससे आगे का बल्ब बनाना चाहे, तो ये 101 तरीके यूज मत करना, क्योंकि ये 101 तरीके मैं पहले यूज कर चुका हूँ जिनसे कोई बल्ब नहीं बन रहा है। इनसे सिर्फ आपका टाइम वेस्ट होगा, रिसोर्स वेस्ट होगा और मेंटल एफर्ट्स वेस्ट होंगे। सो हरि ओम सर। हाँ जी, समथिंग इज देयर ऑन योर स्क्रीन एंड इट इज लुकिंग लाइक ब्लैक रेक्टेंगल। अभी चला गया, वन मोर इज देयर, अभी आ गया। हाँ जी, एक और है सर साइड में। हाँ जी, वो चैट बॉक्स खुलता है मेरे ख्याल से तब आता है कुछ, चैट बॉक्स वहां दिखाई देता है क्या? नहीं, चैट बॉक्स को तो नहीं, यहाँ पे मैंने डिसेबल कर दिया है, क्योंकि मैंने चैट बॉक्स खोला तो वो शायद उसकी परछाई आती होगी। सर के सिस्टम में चैट बॉक्स ओपन है, इसलिए वो शायद शो कर रहा है।
आपके सिस्टम में है, मैंने अभी चला गया होगा, अभी चला गया होगा, अभी चला नहीं वो है स्क्रीन पे था, क्योंकि मैंने स्क्रीन शेयर किया ना, तो स्क्रीन पे जो भी आ रहा होगा वहां जाता है। अभी भी है सर? है क्या, चला गया? नहीं, स्लाइड पर है। नेक्स्ट स्लाइड आएगी मुझे। तो लाइक दिस देयर आर मेनी एग्जांपल जहां नेगेटिव को हाईलाइट अगर करा जाए तो नेगेटिव का इम्पैक्ट आने के चांस बन जाते हैं। अब नेगेटिव को हाईलाइट करना है हमें, क्योंकि वार्निंग भी हमें देनी है, कंट्रोल बिहेवियर फ्यूचर जनरेशन का। अगर नेगेटिव को छुपाने से काम बनता होता तो नेगेटिव को छुपाना रिकमेंड होता, लेकिन ऐसा है नहीं। नेगेटिव को भी बताना उतना ही जरूरी है जितना कि पॉजिटिव को बताना जरूरी। अनफॉर्चुनेटली ऐसा हो नहीं रहा है, अनएथिकल हम हो जाते हैं यहाँ पर। हम सिर्फ पॉजिटिव को हाईलाइट करते हैं, जो डिजायरेबल है उसको हाईलाइट करते हैं, जो अनडिजायरेबल मिल गया उसको उसको छोड़ ही देते हैं, बात ही नहीं करते उसकी। ऐसा क्यों है कोई बताएगा? व्हाई वी ह्यूमन बीइंग्स और द साइंटिस्ट, क्योंकि साइंटिस्ट भी ह्यूमन बीइंग है, ऐसी प्रैक्टिस क्यों करते हैं? ऐसा किसी के दिमाग में कुछ आता है? यस, एनीबॉडी इज राइटिंग एनी सिंगल वर्ड फ्रॉम द ऑडियंस? पॉजिटिव को हाईलाइट करने की टेंडेंसी क्यों है? बहुत छोटा सा आंसर है इसका। पार्टिसिपेंट सर इज आस्किंग कि हम हमेशा पॉजिटिव रिजल्ट्स ही क्यों शो करने की कोशिश करते हैं। पूरे वर्ल्ड में टेंडेंसी है, ह्यूमन की टेंडेंसी है कि नेगेटिव जो कुछ मिला उसको छुपा लेते हैं और या हाईलाइट नहीं करना चाहते, या नेगेटिव के बारे में बात नहीं करते हैं, यानी जो हार गया उसे छोड़ ही देते हैं, जो जीत गया उसी पे तरफ सब जाते हैं। क्यों है ऐसी टेंडेंसी, बताओ जरा। एक एक वर्ड, चैट इज ओपन, यू कैन पुट योर आंसर। सिंगल वर्ड लिख दीजिए खाली, क्योंकि हम वॉइस तो ओपन नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वॉइस से तो फिर कंट्रोल करना मुश्किल है। तो राइटिंग कर सकते हैं, नेगेटिव को इरेलेवेंट और टाइम वेस्टेज मानते हैं, ठीक है। थिंक पॉजिटिव की बात है, यस हर कोई पॉजिटिव सोचने की बात करता है, वेरी गुड सोनू साहब, या अपनी कमियां छुपाते हैं, ठीक है। चलो, ये काफी सारे आंसर आने की संभावना है। एक्चुअली है क्या ना, कि हमारे वर्ल्ड में, ग्लोब, नॉट ओनली कंट्री, ह्यूमन बीइंग ने अभी तक कभी को भी, आपने नोबेल पुरस्कार देखा है नेगेटिव फाइंडिंग का? नोबेल पुरस्कार, अवार्ड, रिवार्ड, रिकॉग्निशन सभी अटैच हो गए हैं पॉजिटिव फाइंडिंग के साथ। तो नेगेटिव कोई क्यों दिखाएगा? नेगेटिव जो मिला है उसके ऊपर क्यों कोई अपना टाइम लगाएगा? क्यों कोई उसे इंटरप्रेट करेगा? अगर हम कोई ऐसा मॉड्यूल बनाते हैं कि नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो, अगर वो ह्यूमन बीइंग को कुछ इंफॉर्मेशन दे रहा है तो, और हम उसको रिकॉग्नाइज करते तो लोग लिखते, तो बाय द वे हमारी ह्यूमन लाइफ में प्रैक्टिस जो है वो भी कुछ फॉल्टी है इस बात के लिए कि वी आर नॉट हैप्पी टू लिसन टू अटेंड टू फाइंड द नेगेटिव इंफॉर्मेशन और द अनडिजायरेबल इंफॉर्मेशन एज वेल, भले ही वो हमारे काम की हो। सो इसीलिए यहाँ कॉजेज कुछ की लिस्ट बनाई है हमने। एक तो ये कारण था ही कि सोसाइटी भी नेगेटिव को अटेंड नहीं करना चाहती है, देयरफॉर रिसर्चर भी नेगेटिव पे बात नहीं करना चाहते हैं, एंड दे बिकम बायस्ड टुवर्ड द पॉजिटिव थिंग्स। सो कॉजेज फॉर सेलेक्टिव रिपोर्टिंग, लैक ऑफ नॉलेज सबसे पहला तो यही हो सकता है, क्योंकि स्टार्टिंग में स्टूडेंट कैपेसिटी में आप काम कर रहे हैं, स्कॉलर हैं, कॉम्पिटेंट ही अभी और लर्न कर रहे हैं, सीख रहे हैं मेनी टाइप ऑफ थिंग्स, तो देर मे बी इनकम्पेंटिज टुवर्ड द रिसर्च एक्टिविटी, रिसर्च एक्सपर्टीज, डाटा हैंडलिंग, डाटा एनालिसिस एटसेट्रा, इंटरप्रिटेशन एटसेट्रा। तो लैक ऑफ नॉलेज को हमें कंट्रोल करना, उसको आगे बढ़ाना, उसको आगे सीखना, ज्यादा से ज्यादा पढ़ना, डिस्कशन करना साइंटिस्ट के साथ, गाइड के साथ, बहुत कुछ करना पड़ेगा। इट्स देयरफॉर यू हैव चोजन दिस फील्ड ऑफ रिसर्च, आपने स्कॉलर बनने का खुद ही डिसीजन लिया है, तो उस डिसीजन को आपको रेस्पेक्ट करना है। इसलिए हर चीज, हर रोज एक नई चीज सीखनी है ताकि गलतियां मिनिमाइज हो सके। स्लॉपी एनालिसिस मेथड, हम ठीक से अच्छे मेथड यूज नहीं करते, रॉन्ग स्टैटिस्टिकल टेक्निक लिया, रॉन्ग क्राइटेरिया बनाया बिकॉज ऑफ पुअर नॉलेज, बिकॉज ऑफ आवर बैड इंटेंशंस। अच्छे से अच्छे स्टैटिस्टिक, अच्छे से अच्छे तरीके, मोर अप्रोप्रिएट, मोर अप्रूव्ड मेथड, वी हैव टू, ए लॉन्ग लिस्ट इज देयर ऑफ द मेथड्स। अगर वो आप अपने रिसर्च कोर्स में देखते हैं तो स्टैट के पैरामीट्रिक, नॉन पैरामीट्रिक स्टैटिस्टिक है, सिंगल केस डिजाइन, मल्टीपल सब्जेक्ट के लिए, हर चीज के लिए काफी कुछ एलोबरेटिव मैनर में बताया गया है, कौन सा मेथड आपको कहाँ यूज करना है ये आपको सीखना पड़ेगा। देन ओनली वी विल बी डूइंग द जस्टिस टू आवर डेटा
एंड द इंफॉर्मेशन कलेक्टेड. इंडिविजुअल ईगो हमारी है काफी, क्योंकि हमने बताया ना हम ह्यूमन बीइंग हैं, रेस्पेक्ट और इन सबको बड़ा ऊंचा करके देखते हैं कि मेरी ईगो बनी रहनी चाहिए, मैं सबसे बड़ा अनुभवी आदमी हूँ. फॉर एग्जाम्पल मैं एक सीनियर टीचर हूँ तो अब मेरा स्कॉलर भी कोई चीज सही चीज बताता है लेके आया कि सर मैंने तो ये किताब में यहाँ पढ़ा है और मैंने 4 स्टडी ये करी है, वहां पे इसको ऐसा किया गया है, लेकिन मैं नहीं मानता, मैं इग्नोर करता हूँ. अरे यार मुझे जो पता है मैंने यहाँ से सीखा, मेरे को 20 साल से मैं कर रहा हूँ. तो मैं इस तरह के इलॉजिकल एक्सप्लेनेशन देके अपनी ईगो को ऊपर ले आता हूँ कि मैं कैसे गलत हो सकता हूँ, मैं तो पिछले 20 साल से कर रहा हूँ. तो ये एक ह्यूमन टेंडेंसी है विच वी शुड कंट्रोल, विच वी शुड कवर. तो हमें ध्यान देना पड़ेगा इसमें इंडिविजुअल ईगो को कंट्रोल करते हुए या मिनिमाइज करते हुए. रिसर्च में उसकी कोई जगह नहीं है, बिकॉज व्हेन एवर इंडिविजुअल ईगो इज सपोज टू कम सर्टेनली यू विल बी बायस टू योर राइटिंग इंटरप्रिटेशन एवरीथिंग इन योर थीसिस. पर्सनल एजेंडा भी कुछ लोग चलाते हैं, उन्होंने टारगेट ले रखा है, उन्होंने सोच लिया पहले से कि हमें तो यही चीज निकाल के देनी है, ये चीज समाज में फैलानी है, बतानी है, तो उसी लाइन पे लिखते हैं. हर चीज में से अपने मतलब की चीज निकाल लेते हैं एंड देन दे ट्राई टू इंटरप्रेट द थिंग्स इन द सेम फ्लेवर. फ्लेवर डिसाइड वो पहले से कर लिया उन्होंने कि हमने किस फ्लेवर को लेके समाज के अंदर जाना है, अपने थीसिस में कम्युनिकेट करना है. तो फिर डाटा चाहे कुछ भी बोलता रहे, बिकॉज इट इज ह्यूमन बींग अल्टीमेटली. जैसे मैंने बताया तांगा आ गया आपके पास, घोड़ा है एनर्जी के साथ, वो चल सकते हैं, अच्छी आपको सर्विस दे सकते हैं, लेकिन उससे सर्विस किस क्वालिटी की लेनी है, किस दिशा में जाना है, ये तो आप ही को डिसाइड करना है. तो देयर शुड नॉट बी पर्टिकुलर पर्सनल एजेंडास. हमें तो एज ए साइंटिस्ट काम करना है, बिकॉज हम ह्यूमन बींग के लिए काम कर रहे हैं, नॉट ओनली फॉर दिस जनरेशन, फॉर अनलिमिटेड जनरेशन. Therefore, हमारे व्यक्तिगत जो फीलिंग हो सकती है, हम किसी एरिया में बहुत अच्छा महसूस नहीं कर सकते हैं, बायस हो सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल मेल और फीमेल के हमारे एक काफी ओरिएंटेशन जेंडर बायसनेस रहती है. मैं मान लीजिए मेल एज ए रिसर्चर काम कर रहा हूँ तो सारे मेल के ओरिएंटेशन में चीजें इंटरप्रेट करता हूँ, फीमेल को इग्नोर करता चला जाऊंगा. या फीमेल भी आजकल रिसर्चर है, वो फीमेल के ओरिएंटेशन में सारा थीसिस लिख देंगे, अपनी फाइंडिंग को वैसा ही कलर दे देंगे, तो ये गलत हो जाएगा. वी हैव टू बी न्यूट्रल rather than specific orientations, and our personal goals should not be interfere in this one. Because thesis में personal होने की कहीं जगह नहीं है. Thesis is not or research is not a personal thing. It is a universal contribution, universal thing, rather than a personal thing. Personal financial gain की यहाँ, क्योंकि धन तो एक जरूरी dimension है life का, monetary aspect. तो पैसा तब मिलेगा जब आप company के favor में काम करोगे, उनके favor में finding निकालोगे. जैसे अभी रिसेंटली एक एग्जांपल आया, कोई बता सकता है रिसेंटली एक एग्जांपल था हमारे पास इसी तरह का, पर्सनल फाइनेंशियल गेन के लिए बहुत कुछ हो गया. अभी एक रिसेंट न्यूज आई थी, आप अगर आप करंट अफेयर में थोड़ा ध्यान रखते हैं, सजग रिसर्च स्कॉलर है, तो एक न्यूज अभी आई थी. कैन एनीबॉडी रिमाइंड मी हांजी, चैट बॉक्स में लिखा किसी ने कुछ? चलो टाइम कम है. Is it political or it is scientific or it is particular? चलो टाइम कम है, मुझे थोड़ा कई स्लाइड पूरी करनी है. मैं कहना ये चाहता हूँ, अभी डोलो का आया था, डोलो का ना, डोलो हमने काफी यूज करी कोरोना टाइम में, काफी पॉपुलर टेबलेट बनी. तो अभी उसका निकल के आया है एनालिसिस के डॉक्टर्स का, मतलब अनडिजायर्ड नॉन साइंटिफिक रिकमेंडेशन था, तो उसके पीछे कंपनी ने भारी खर्चा किया था. डोलो कंपनी ने काफी इन्वेस्टमेंट किया, एडवर्टीजमेंट किया, गिफ्ट दिए, और फिर डोलो कंपनी का खूब प्रचार हुआ और उसका इम्पैक्ट आया कि लोगों ने उसे काफी यूज किया. और सबसे बड़ा 7 पॉइंट कुछ उसका पहले था सेल शेयर, और 2020-21 में रिसेंट उसका 14 पॉइंट, जस्ट डबल शेयर हो गया, जो टीवी पे दिखाया लोगों ने बताया. सो सच काइंड ऑफ फाइनेंशियल गेन ओरिएंटेड थिंग्स शुड नॉट बी देयर इन द रिसर्च. फाइनेंस आपको धन कमाना है, फाइनेंशियल गेन लेना है, लेकिन जेन्यून और एथिकल चीजें करते हुए. व्हेन अनऑथराइज्ड फाइनेंशियल गेन की तरफ जाएंगे तो यू हैव टू डू अनएथिकल थिंग्स एज वेल, इट्स बिकम द वन ऑफ द पर्टिकुलर कॉज. साइकेट्रिक इलनेस भी एक साइंटिस्ट वीड साहब का पेपर आर्टिकल आप ढूंढ सकते हैं, वीड 998, इन्होंने काफी सारे कारण बताए हैं जिसमें से मैंने भी लिए हैं. सो उन्होंने कहा कुछ लोगों को धुन भी है, उन्होंने काम ही वैसा करना है जैसे हम कहते हैं एक्स वाई वाई ओरिएंटेड लोगों को दूसरों को परेशान करने में मजे आते हैं, वो उनकी नेचुरल टेंडेंसी है. तो वैसे कुछ लोग हैं कि नहीं, हमें तो काम ही ऐसा करना जिसमें लोग कंफ्यूज हों.
टेक नहीं करना, तो उनको ये है कि या तो रिसर्च जैसी चीजों से दूर रहें या फिर किसी की गाइडेंस में काम करें और ट्राई टू हैव सम मेंटल हेल्थ मेजर्स सो दैट दे कैन आल्सो ऑफर द गुड सर्विसेज एंड गुड आउटपुट टू द कंट्री एंड टू द मैनकाइंड। ये यहाँ रिकमेंड किया जाता है। अदरवाइज देयर मे बी मेनी ऑफ सच काइंड ऑफ कॉजेज। इसी तरीके से कुछ टेक्निकल कॉजेज भी हैं जो कि प्राइस ट्रैक और इस्लाम साहब ने जो स्लाइड पे आपको दिखाई दे रहे हैं इन्होंने हाईलाइट किए हैं, पब्लिकेशन प्रेशर्स, ठीक है, आजकल जॉब बचाने के लिए या गुड रैंकिंग्स लेने के लिए गवर्नमेंट ने रैंकिंग का प्रोसीजर लगाया है, तो अच्छी रैंकिंग के लिए उन्होंने नंबर मांगे हैं कि इतने नंबर होने ही चाहिए, तो आपके ऊपर स्कॉलर्स के ऊपर और फैकल्टी और सभी के ऊपर एक प्रेशर आ गया कि पब्लिकेशन हो, बहुत हो, ज्यादा हो, हर महीने हो, तो इस तरह के प्रेशर में फिर आप क्या करेंगे, तो मैनिपुलेट करेंगे, एक ही डाटा को कई बार यूज करेंगे और अदरवाइज यू विल ट्राई टू प्रोवाइड ट्विस्टेड इंफॉर्मेशन, क्योंकि नेगेटिव इंफॉर्मेशन तो एडमायर नहीं होती, जो उसे बताया कि उनको कोई मानता ही नहीं है, तो उसमें हर चीज में आप पॉजिटिव निकालने की कोशिश करेंगे, तो देयरफॉर सर्टेनली इट बिकम्स ए बिग इशू टू यूज द एक्चुअल फॉर्म ऑफ डाटा रादर in interest of the high number of publication people play with the data. So publication pressures ko lena to hai, manna to hai, lekin uske liye hame koi strategy follow karni padegi ki that we have to be a regular researcher, we have to work in a regular mode of data collection etc. aaj zarur padi to aaj hi data collect nahi karna hai, mujhe data collect karte hi rehna padega aur mujhe ek pipeline mein laga ke rakhne padenge, to paper apne aate rahenge aur chalta rahega, to wo jo publication ka pressure hai wo bhi meet out ho jayega. तो जॉब सिक्योरिटी प्रमोशंस के लिए ये कंडीशंस आजकल लगी हुई हैं, तो उसके लिए लोग मैनिपुलेशन करके और ये डाटा के साथ में प्ले करके कर सकते हैं. सो दीज आर सम ऑफ द कॉजेज, क्योंकि जॉब तो चाहिए, बचानी है जॉब, प्रमोशन भी लेने हैं, डेट इज रिक्वायरमेंट, या तो इसके बिना काम चल जाए फिर तो अच्छी बात है, वो करना नहीं चाहता है एवरी पर्टिकुलर इन अकेडमिक फील्ड आल्सो इन साइंटिस्ट आल्सो. अकेडमी की टीचर ही नहीं है खाली, साइंटिस्ट फील्ड में भी है, बड़ी बड़ी लेबोरेटरी है साइंस है, वेयर लॉट ऑफ दीज कंडीशन आर देयर फॉर प्रमोशंस एंड पब्लिकेशन प्रेशर इज देयर, सो पीपल मे ट्विस्ट द इंफॉर्मेशन. हर कोई नहीं करेगा, हर वक्त नहीं करेगा, लेकिन देर आर चांसेज दैट सच काइंड ऑफ थिंग्स आर इन प्रैक्टिस. प्रोफेशनल कॉम्पिटिशन जो आ गया है कि आपका कुलीग ही आपसे आगे हमेशा क्यों रहे, आपको भी आगे जाना है, डेट इज ए फीलिंग ऑफ अचीवमेंट एज वेल कि हम उसको पाना चाहते हैं, तो प्रोफेशनल कॉम्पिटिशन में आगे निकलने के लिए भी हमें करना पड़ता है कि पेटेंट मेरे ज्यादा हो, पेपर मेरे ज्यादा हो, ताकि मैं भी एक रेपो एंजॉय करूं, बिकॉज अकेडमिक पर्सन और साइंटिस्ट पर्सन आर इन ए प्रोफेशनल सेटिंग, तो वहां आपके साथ में आपका कुलीग भी तो आपका साइंटिस्ट ही है, तो एक दूसरे में जो एक हेल्दी कंपटीशन होने के बजाय अनहेल्दी कंपटीशन जब स्टार्ट होने के चांस होते हैं, तो पीपल कैन यूज द प्रैक्टिसेस और द मिसहैंडलिंग ऑफ द डेटा, मिस इंटरप्रिटेशन, सिलेक्टिव थिंग्स ऑफ द डेटा सो दैट टू जनरेट मोर नंबर ऑफ पेपर आर्टिकल एटसेट्रा. लैक ऑफ पेनल्टीज, ये एक डिसिप्लिनरी मेजर है कि अभी तक हमारे जैसे कंट्री में इस तरह बहुत ज्यादा ध्यान नहीं हुआ था, बिकॉज सम ऑफ द डिफॉल्टर्स आर नॉट पॉसिबल टू बी कंट्रोल्ड बाय एनीथिंग. अच्छी अच्छी बातें बताओ, गाइडलाइन दे दो, उसको ओवरलुक करते हैं, तो कुछ पेनल्टी, यानी हम दो तरीके यूज कर ले लर्निंग में, हम साइकोलॉजी में देखते हैं लर्निंग बाय रेनफोर्समेंट और लर्निंग बाय पनिशमेंट एज वेल. बचपन से ही हम दोनों तरीके यूज करते हैं, तो बड़े होने पे भी हमारे दोनों तरीके काम आते हैं. कईयों को तो मोटिवेट किया जाता है, रेनफोर्समेंट भी दिया जाता है, प्रमोशन एंड मोटिवेशन दिया जाएगा तो वो अच्छी चीजें करते हैं, कई फिर भी नहीं करते इन चीजें, अच्छी चीजें उनके काम नहीं आती, तो उनको पनिशमेंट भी है, पेनल्टीज भी है बाय यूजिंग दिस पेनल्टी, बिकॉज अवर पर्पज इज डिलीट द बिहेवियर ऑफ अनएथिकल प्रैक्टिसेस. बैड एग्जांपल फ्रॉम द मेंटर्स आर आल्सो वन ऑफ द सोर्स, कि आपके सीनियर ऐसा कर रहे हैं, वो करते आए हैं तो हम भी कर सकते हैं, इनका काम चल गया तो हमारा भी चलेगा, ऐसा भी कुछ सीन बन सकता है और बना होता है. तो प्लीज डोंट फॉलो द बैड एग्जाम्पल्स. अगर उन्होंने किया भी है जाने अनजाने गलती से या जानबूझ के, तो वो अपना फेस करेंगे और कहीं ना कहीं, जैसे मैडम अभी बता रही थी उसे पिछले प्रेजेंटेशन में, 30-35 साल पुराने काम भी आज की डेट में रीस्कैन होते हैं, देखे जाते हैं और देखा जाता है कि यार ये तो, क्योंकि एक काम पे एक ही जगह क्रेडिट मिलने का जो सिस्टम बनाया है वो ही मीनिंगफुल है. एक काम एक है, उसको 10 लोग 10 जगह क्रेडिट ले रहे हैं बार बार अलग अलग समय पे, डेट इज अनएथिकल. सो देयरफॉर
कॉमन सॉफ्टवेयर टर्निट इन और मेनी अदर सॉफ्टवेयर्स आर देयर, टेक्नोलॉजी ने हमें हेल्प किया है कि आज की डेट में हम स्कैन करके सिमिलरिटी फाइंड आउट कर पाते हैं और देख पाते हैं कि अरे यार ये तो वही डॉक्यूमेंट है जो पिछले चार साल पहले छपा था, या हमारे देश में नहीं किसी दूसरे देश में छपा हुआ है, प्रिंट हुआ है, पब्लिकेशन हुआ, वहां पे इसमें काम हुआ है, उसका बस यहाँ रेप्लीकेट कर दिया। तो आजकल ये चीजें सिमिलरिटी में आइडेंटिफाई हो जाती है और अवर एक्शंस आर पॉसिबल। इसके अलावा भी कुछ हमारी बायसनेस हैं जो टेक्निकल बायसनेस हाईलाइट हुई है रिसर्च आर्टिकल्स में, वो है निकल के आती है लैंग्वेज बायस, है ना। जब हमारे पास हम अनइंटेंसली भी ये करते हैं कि हमारी लैंग्वेज में हमें आर्टिकल नहीं मिलता, रिसर्च फाइंडिंग नहीं मिलती, तो हम उसे इग्नोर कर देते हैं, जबकि दूसरी लैंग्वेज में वो अच्छी फाइंडिंग हो सकती है, वो काफी कुछ मे बी कम्युनिकेटिंग अबाउट ए पर्टिकुलर टॉपिक। सो हमें होना तो ये चाहिए कि हमें लैंग्वेज ट्रांसलेटर की हेल्प लें, टेक्नोलॉजी की हेल्प लें, ताकि हम उस स्टडी को भी अपने काम में इंक्लूड कर सकें, स्टडी कर सकें। हम वैसा ना करके हम उसे इग्नोर ही कर देते हैं क्योंकि वो हमें समझ नहीं आ रही है, क्योंकि वो हमारा थोड़ा टाइम ज़्यादा लेगी। तो लैंग्वेज बायसनेस और एक नेचुरल टेंडेंसी भी है, वी बीइंग नेटिव लैंग्वेज की तरफ हमारा ज्यादा, प्राइमरी लैंग्वेज जो हमारी होती है हमें उसमें ज्यादा एंजॉय आता है, उसमें जल्दी समझ आता है, उसमें हमारा टाइम बचता है, उसमें एक्यूरेसी ज्यादा होती है, तो हम उसी की तरफ बायस हो जाते हैं। वट एवर द थिंग्स आर देयर इन अवर ऑन लैंग्वेज हम उसमें देखते रहते हैं, करते रहते हैं, काम बढ़ाते रहते हैं, बाकी रह जाता है। जैसे मैं अभी थोड़े दिन पहले जलंधर में था, वहां स्कॉलर्स मैं देखता पंजाबी वाले लोग और कुछ पढ़ना नहीं, पंजाबी की ही रिसर्च को लिया, वो पंजाबी की रिसर्च सिर्फ पंजाब के एरिया में, थोड़ा बहुत बाहर है वो, तो वो बहुत अच्छा उनका माइंड एक्सप्लोर नहीं कर पाते थे स्कॉलर्स, जबकि उनको बोला कि भाई आप इंग्लिश का लिटरेचर भी पढ़िए, इसी टॉपिक पे इंग्लिश में भी पेपर कहीं हुआ है, इंग्लिश में ऑल ओवर द वर्ल्ड लोग काम कर रहे हैं, इट इज ए यूनिवर्सल लैंग्वेज, अगर आप उन पेपर उन आर्टिकल को पढ़ेंगे तो आपको बहुत ज्यादा नई चीजें पता चलेंगी एंड देन यू विल डू ए गुड रिसर्च ऑफ योर टॉपिक एज वेल। लेकिन वो नहीं पढ़ पाते थे, उनकी लिमिटेशन थी इंग्लिश लैंग्वेज में और मैनी अदर लैंग्वेज में उनकी एक्सपर्टीज नहीं है, तो वो पंजाबी में ही प्रेफर करते थे, पंजाबी में एंजॉय करते थे पंजाबी में, लेकिन दायरा छोटा हो गया, लिमिटेड हो गया, तो रिसर्च भी कम होती है, तो आपकी भी अच्छी क्वालिटी गुड रिसर्च आने के चांस कम हो गए। डू यू एग्री? अगर एग्री करते हैं तो ए लिखें, अदरवाइज एन लिख सकते हैं। डू यू एग्री? लोकेशन बायस भी हो सकता है, स्टडी डिफिकल्ट टू फाइंड आर इग्नोर, आप खुद कहते हो कई बार जी हमें तो गूगल स्कॉलर में नहीं मिलती जी, कई लोग पैसे से मिलती हैं स्टडीज, बहुत सारी स्टडीज आपको नहीं अवेलेबल हो पाती क्योंकि रिसोर्सेज कम है, लाइक दिस बहुत सारी इस तरह की चीजें जब एक स्कॉलर के सामने आती हैं तो काफी सारी काम की स्टडी छोड़ देते, मीनिंगफुल स्टडी छोड़ देते, जिनसे कि उनकी रिसर्च और अच्छी हो सकती थी, एथिकल हो सकती थी, मीनिंगफुल इंटरप्रिटेशन हो सकती थी। एक स्कॉलर यूजुअली ऑन द एवरेज कितनी लाइब्रेरी विजिट करता है? अपनी यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी भी पूरा नहीं विजिट कर पाता, इंटरनेट से जो इजीली मिल गया अपने कमरे में बैठ के उससे करके काम कर देते, विच इज नॉट रिकमेंडेड। कम से कम 25-30 लाइब्रेरी जिसमें के वैरायटी ऑफ जर्नल, वैरायटी ऑफ इंफॉर्मेशन, वैरायटी ऑफ एक्सपीरियंस ऑफ द एक्सपर्ट्स आर अवेलेबल पॉसिबल, आप 2-3 साल मिलकर रिसर्च करते हो तो उसमें कम से कम 25-30 लाइब्रेरी विजिट करने का एक कोने से दूसरे कोने कंट्री में टारगेट लें, जाए, आपको ग्रांट मिलती है, आपको ट्रैवल वगैरह सपोर्ट मिलती है, वो यूज करें और ज्यादा अच्छा इंफॉर्मेशन, ब्रॉड इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने का कोशिश करें, देन योर फाइंडिंग इंटरप्रिटेशन विल बी वेरी हाईली वेटेज एंड मल्टीपल ऑडियंस के काम आने के यूज की होती है। इसलिए लोकेशन बायसनेस से बाहर निकले। आउटकम रिपोर्टिंग बायसनेस भी आ गया यहाँ पे, सिलेक्टिव रिपोर्टिंग जो आप मैंने अभी तक जिसकी बात कर रहे थे, जिसके ऊपर अच्छी अच्छी आपको तारीख ताली मिलने वाली है, जिसके ऊपर सबका ध्यान जाने वाला, वो तो आप रिपोर्ट कर देते हैं, और जो बहुत माइनर सी है, जो बहुत ज्यादा मीनिंगफुल फाइंडिंग नहीं है, हो सकता है किसी ऑडियंस के काम आए लेकिन वो ऑडियंस इमीडिएट ऑडियंस नहीं है, बाद में कोई ऑडियंस होगा, फ्यूचर में कभी आए उसके काम आए, उससे आपका कंसर्न नहीं है, देयरफॉर यू आर नॉट हाईलाइटिंग, नॉट राइटिंग ए सिंगल पैरा ऑन दैट पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ योर फाइंडिंग, विच इज अगेन ए सिलेक्टिव एस्पेक्ट ऑफ रिपोर्टिंग। So therefore it is recommended that whatever is visible to you out of your data you should report it, chahe wo kisi ke kaam aayega ki nahi aayega, aapki duty hai usko report karna, aapki duty hai use thesis mein theek jagah dena, then only you are honest, integrated and ethical in the research. Are you getting me? Agla ek point yahan hamara aata publication bias, studies with positive findings, wo jo hum abhi baat kar rahe the negative findings wali,
इग्नोर होते हैं, क्योंकि पब्लिकेशंस जर्नल का भी यही ओरिएंटेशन है, जर्नल भी तो इंसान ही चला रहे हैं ना, तो वो भी अच्छे अच्छे आर्टिकल छापना चाहते हैं। जिस आर्टिकल में बहुत ज्यादा नेगेटिव ओरिएंटेशन हाईलाइटेड है या जो बहुत ज्यादा लोग अभी उसे अटेंड नहीं कर रहे हैं, उसको वो भी इग्नोर करते हैं, क्योंकि उनको भी रैंकिंग चाहिए, उनको भी अपना एक स्टैंडर्ड मेंटेन करना है। तो बात वही आ गई, जैसे राजा वैसे और जैसी प्रजा वैसा राजा वाली बात जो हमारी कहावत है, प्रोवर्ब्स है। तो सोसाइटी का भी रिसर्च ओरिएंटेशन होना जरूरी है। सम ऑफ द सोसाइटीज वर्ल्ड में जो कंट्री हैं वो रिसर्च को, क्वालिटी रिसर्च को काफी तवज्जो देने लगे। प्रोडक्ट के ऊपर अगर रिसर्च नहीं लिखा हुआ, R&D का काम नहीं लिखा होता, तो उसको परचेज ही नहीं करते। वो परचेज ही नहीं होगा तो कंपनी की सेल डाउन हो जाएगी, तो कंपनी की मजबूरी है। अगर उन्हें प्रोडक्ट अपना लिखना है तो R&D सेल का फाइंडिंग कुछ ना कुछ हिंट वो देते हैं प्रोडक्ट के ऊपर, तभी उनको लाइसेंस मिलता है। अभी सभी सोसाइटी में ये नहीं पाया। इन इंडियन कॉन्टेक्स्ट में आप प्रोडक्ट के ऊपर रिसर्च कहाँ पढ़ते हैं हम लोग? प्रोसेस हमारी ज्यादा प्रोसेस, किसी भी प्रोडक्ट के ऊपर हम उसका दाम पढ़ते हैं। अभी अभी कुछ लोग एक्सपायरी डेट देखने लगे हैं कि डेट भी है कि नहीं है। काफी लोग तो नहीं देखते थे, अभी हमारी हैबिट बनने लगा है कि प्राइस के अलावा, MRP के अलावा हम एक्सपायरी डेट भी देखें। और रिसर्च और कंपोजिशन देखना तो बहुत दूर की बात है। तो उसका फायदा डिफॉल्टर्स को मिलता था, देयरफॉर हमें इस तरह के बायसेस को भी कंट्रोल करके आना, हमें उन जर्नल में जाना चाहिए जो कि न्यूट्रल होकर पब्लिकेशन करते हैं। हमें उन जर्नल्स में अपने आर्टिकल, जैसे स्कोपस के जर्नल्स हैं, क्वालिटी जर्नल्स हैं, नेचर वगैरह और अच्छे जर्नल, क्वालिटी जर्नल इसीलिए क्वालिटी हैं कि वो डीपली आपके रिसर्च को थोड़ा देखते हैं और देन दे ट्राई टू पब्लिश इट, दे सपोर्ट यू आल्सो। कुछ अगर उसमें एडिट में कुछ प्रॉब्लम है, कुछ कमजोरी है, तो वो आपको हेल्प करते हैं। एंड लाइक दिस वी कैन प्रोवाइड ए प्रॉपर प्लेस ऑफ पब्लिकेशन टू अवर रिसर्च फाइंडिंग्स। टाइम लैग बायसनेस यहाँ बताया गया है कि जिसमें दुनिया भर का समय आपका जा सकता है, वो चीजें हम छोड़ देते हैं, है ना, जहाँ ज्यादा समय लगने की जरूरत है, क्योंकि हमें जल्दी चाहिए, तो हम वो चीजें, वो जगह, वो पब्लिकेशन की जर्नल्स ढूंढते हैं जब कम समय, क्योंकि हम एक तो लास्ट मोमेंट पे ही काम करते हैं, है ना। आप किसी को भी, कोई बच्चे को भी असाइनमेंट दो, हम क्लास में असाइनमेंट देते हैं, 15 दिन बाद जमा करनी है, वो पूछता है सर लास्ट डेट क्या है। अरे भाई क्यों लास्ट डेट क्यों पूछ रहे हो, आपको 15 दिन मिल रहे हैं ना, लास्ट डेट को क्यों काम कर रहे हो। तो टाइम का हमें प्रॉपर एक टाइम टेबल बनाना चाहिए, टाइम की वजह से हमारी चीजें गलत ना हो। वी शुड बी एथिकल एंड वी शुड मैनेज टाइम। एथिकल तभी होंगे जब हम चीजों को ठीक से करेंगे, प्रॉपर टाइम हमें, जब समय कम होगा किसी के पास तो वाकई में वो गलती करने के चांस बढ़ जाएंगे, शॉर्टकट लेगा। तो साइटेशन बायसनेस की भी बात आ गई है। साइटेशन इज ए टेक्निकल टर्म दैट द अदर पीपल use your research in their article in their research and then they mention in the reference list text body में, जैसे आप लिखते हो ना author का surname लिख के comma लगा के year लिखते हो, और वो एक earning है आज की date में, academic earning। उसके base पे promotion मिलता है, उसके base पे reputation recognition है कि आप अच्छे scientist हैं, आप अच्छा काम करते हैं, आप अच्छे काम की चीज society को दे रहे हैं, ताकि लोग society उसको use कर रही है, इसीलिए आपका citation index बढ़ रहा है, Google Scholar और many other प्लेटफॉर्म उसको अवेलेबल करा। का जो लालच है, लालच तो ठीक है, लेकिन ये सही तरीके से आदमी यूज कर रहे हैं, साइंटिस्ट यूज कर रहे हैं, फिर तो ठीक है। अगर इसको भी मैनिपुलेट करने लगे, साइटेशन चाहिए ज्यादा से ज्यादा, तो हम एनालिसिस में भी वही हैं जो ज्यादा साइटेशन अर्न कर सके, तो बायसनेस हो गई। जबकि हमें देना चाहिए न्यूट्रल होके, रादर देन जस्ट थिंकिंग अबाउट नंबर ऑफ साइटेशन। इसलिए लिखा हुआ स्टडीज विच आर साइटेड बाय अदर्स आर टेकन एज ए बेसिस ऑफ एनालिसिस एंड न्यू स्टडीज आर इग्नोर्ड। तो लोग उसी एरिया में ज्यादा काम करते हैं, उसी तरह की फाइंडिंग ज्यादा देते हैं जिसको लोग ज्यादा मेंशन करते हैं। जिनको मेंशन नहीं करते या जिनको इग्नोर करते हैं, उस एरिया पे हम लिखना भी छोड़ देते हैं। हम भी एज ए रिसर्चर, क्योंकि बिकॉज अवर रिक्वायरमेंट इज ऑल्सो साइटेशन, गुड साइटेशन इंडेक्स। तो इस टेंडेंसी से बाहर हमें आना है। हमें जो भी अपना इंटरेस्ट एरिया है उसको उस लेवल का, उस क्वालिटी का काम करके देना कि लोग उसको मेंशन करने के लिए इंटरेस्टेड हो, मजबूर हो, रादर देन हम लोगों से गाइड हो, लोग हमसे गाइड हो, फ्यूचर रिसर्च हमसे गाइड हो। दिस इज अवर पर्पस हियर इन दिस स्लाइड। द साइटेशन बायसनेस इज ए नेचुरल फीलिंग
in the young scientist or the modern scientist who are running after the promotions and the type of short goal. So कुछ और यहाँ हमने पॉइंट निकाले हैं कि जो टेक्निकल चीजें हैं हमारे पास है, डेटा जब आ गया आपके पास, आपने इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर लिया, तो उसमें मिसिंग डेटा हो सकता है. सारे रेस्पोंडेंट सभी सवालों के सही से जवाब दें ये तो कोई पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ह्यूमन पर्सन इज एरर पर्सन, ह्यूमन से गलती होती है, कुछ छूट भी जाता है. तो जब मिसिंग डेटा को आप थोड़ा सा फिलअप करते हैं, एवरेज लेने की बजाय आप करते हैं जो आपके दिमाग में चल रहा होता है, जो आपके इंटरेस्ट का है. सो मिसिंग डेटा मोर ओवर इट इज नॉट रिकमेंडेड, प्रॉपरली भरवाएं, प्रॉपरली चेक करें, डेटा सही से कलेक्ट करें. मिसिंग डेटा का 10% का गुंजाइश रखें कि आपके पास सही डेटा का नंबर ठीक हो, जो मिसिंग है या जो खराब डेटा आ गया किसी भी वजह से अधूरा रह गया है वो आपको इंक्लूड ना करना पड़े. फिर भी अगर करना पड़ता है देन मिसिंग डेटा शुड बी एज पर द नेचर ऑफ द पैटर्न ऑफ द डेटा, नॉट एज पर द नेचर ऑफ योर माइंड योर टारगेट. दिस इज द कंसर्न हियर. मिसिंग डेटा हो सकता है कुछ मिनिमम नंबर में, इसको कहते हैं कि भाई चलो मेजर पार्ट ऑफ द डेटा शुड नॉट बी गॉन वेस्ट जस्ट बिकॉज ऑफ सम मिसिंग डेटा. तो मिसिंग डेटा के बारे में बड़ा सावधानी रखनी है, और इट शुड नॉट बी एज पर योर शॉर्ट टर्म गोल टू मेक अप टू सपोर्ट योर ओरिजिनल डेटा. नॉट रिपोर्टिंग ऑल द रिलेवेंट डेटा, कुछ छुपा लिया, कुछ डाल दिया, तो उसका मीनिंग ही खत्म हो गया. तो रिलेवेंट डेटा, क्योंकि ऑडियंस को नहीं पता कि पीछे क्या हुआ है. ऑडियंस तो जैसे ये आजकल मीडिया और ये वाले करते हैं ना, पूरे बहुत लंबे सारे सेंटेंस में से एक छोटा सा चार अक्षर निकाल लिए और उसको चार दिन टीवी में चला दिया, तो दुनिया भर का कंफ्यूजन हुआ. ऑडियंस समझता कि अरे यार ये बोला इसने, ये बोला, रोज देखा डिबेट होती है, लड़ाइयाँ होती है, और बात कहाँ तक पहुँच जाती है, सारी सोसाइटी डिस्टर्ब होती है. क्यों हुआ ऐसा? क्योंकि सारा रिलेवेंट डेटा नहीं रखा गया एक साथ. मैंने पहले क्या, ह्यूमन बींग्स आर लिमिटेड बींग, जो चीज छुपा ली है, जो चीज नहीं आपने प्रेजेंट की, वो कोई ऑडियंस मेंबर अपने से हाइपोथेसाइज नहीं कर सकता. सही चीज अपने से निकाल लेगा, ऐसा होने के चांस नहीं है. देयरफॉर इट इज अवर ऑनेस्ट ड्यूटी दैट वी शुड प्रोवाइड द कंप्लीट इंफॉर्मेशन. देन ओनली इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ दिस कंप्लीट इंफॉर्मेशन ऑडियंस को फाइंडिंग आपकी समझ आएगी, चाहे वो फिर नेगेटिव हो, पॉजिटिव हो, कैसे भी हो, उसका मीनिंग तभी होगा. तो देयरफॉर इस तरह की बायसनेस हम कई बार करते हैं कि सारा रिलेवेंट डाटा नहीं देते हैं, क्योंकि हमें कई सारे आर्टिकल निकालने हैं, तो कई छोटा छोटा निकाल देते हैं, या फिर हम एक पर्टिकुलर फैब्रिकेटेड मैनर में फाइंडिंग देना चाहते हैं, तो बाकी की चीज छुपा ली और जो हमारा पर्पज सॉल्व करती है उसको हमने दे दिया, तो हमारा बायसनेस हो गया है. नॉट रिपोर्टिंग नेगेटिव रिजल्ट, जो कि हमने बात की थी आपके, आप वैसे देखो कितने भी बड़ी बड़ी डिस्कवरी हुई है, उसमें लोगों ने कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस तो किया, लेकिन बेनिफिट को हाईलाइट कर दिया, कॉस्ट को छुपा लिया. जैसे हम आम जिंदगी में भी बात करें, कोई आप बाजार से सामान लेने जाएं, फॉर एग्जांपल मैंने रेफ्रिजरेटर का एक एग्जांपल आगे भी दिया है. रेफ्रिजरेटर आपको कहे, वो बताए उसकी 10 तरीकी बता दे कि बहुत अच्छा ठंडा करता जी, दिखने में बहुत अच्छा है, ये है वो है, और उसके अंदर एक नेगेटिव था कि जी ये कभी कभी करंट भी मारता है, करंट लीक होता है इसमें करंट आता है, वो नहीं बताया सेल्समैन ने आपको, सिर्फ अच्छी चीजें सारी बता दी. तो क्या होगा ऐसा, अगर उसने ऐसा किया तो घर में क्या होगा जब आप फ्रिज लेके आ जाएंगे? तो एनी आंसर, कोई एक वर्ड का आंसर लिखिए, परचेज करेंगे ऐसा फ्रिज? चैट में लिखा कुछ? हेलो, एम आई ऑडिबल? नो सर. भाई घर में जो है ना, सिर्फ सारे बड़े लोग तो रहते नहीं है घर का, मतलब तो छोटा बच्चा भी रहता है, एक महीने से लेके और 100 साल तक का आदमी रहता है घर में. तो लेडीज हैं, जेंट्स हैं, टेक्निकल हैं, नॉन टेक्निकल हैं, स्किल हैं, नॉन स्किल हैं, इनोसेंट हैं, लिटरेट हैं, इलिटरेट हैं, घर में तो एक वैरायटी ऑफ इंडिविजुअल होते हैं, लेडीज हैं, जेंट्स हैं. तो वहां पर ऐसी चीज हम नहीं रखेंगे, चाहे उसमें 20 खूबियां हों, जिसमें करंट जैसी चीज हो. हर आदमी हर वक्त चप्पल पहन के करंट फ्रिज छुएगा नहीं. तो इसलिए हम बार बार उससे पूछते हैं, सेल्समैन से, कि भाई इसमें एक भी नेगेटिव है तो बता दे प्लीज, कृपया करके बता दो, सो दैट वी विल बी एनालाइजिंग कि इसमें 10 अच्छाइयां हैं, हम अपने घर पे लेके जाएं या ना लेके जाएं. सिंगल नेगेटिव
कैन गिव अस द कॉम्पिटेंट इन्फॉर्मेशन. नेगेटिव का मतलब ये नहीं है कि रिजेक्ट हो गया जी, नेगेटिव का मतलब है कि हम उसका अरेंजमेंट करेंगे, हम उसका सॉल्यूशन निकालेंगे, हम उसे यूज कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, यूज करेंगे तो कैसे करेंगे, किस तरीके से करेंगे, कितना करेंगे, ये सारे हम डिसीजन ले सकते हैं. नेगेटिव इज ऑल्सो पार्ट ऑफ दिस यूनिवर्स, सो नेगेटिव रिजल्ट शुड ऑल्सो बी गिवन विद ए कॉम्पिटेंट इन्फॉर्मेशन सो दैट द रेस्ट ऑफ द पार्टी कैन वर्क अकॉर्डिंगली. सिर्फ इतनी सी बात है. रिपोर्टिंग डाटा एज पर द फंडिंग एजेंसी की भी बात आ जाती है. फंडिंग जिससे कभी आपने ग्रांट ली है वो क्या चाहते हैं, वो आपके डिसीजंस को ट्विस्ट कर सकते हैं. उनको सिर्फ एक पर्टिकुलर लाइन पे मान लीजिए दिखाना है रिजल्ट, जो कि हमारी जैसी सोसाइटी में काफी चलता रहता है. हालांकि बड़े बड़े कंट्री में भी ऐसी बात आ रही है कि किसी जमाने में किसी ने अमेरिका ने अपने हिसाब से काम किया है ना, रसिया ने अपने हिसाब से काम किया, जो आज भी चल रहा है, आज भी वो लड़ झगड़ रहे हैं. तो अभी कोरोना टाइम में काफी कुछ निकल के आया. आप अपने तरीके से फाइंडिंग को रिपोर्ट कर दे रहे हैं ताकि मैं सेफ रहूं, WHO मुझ पे एक्शन ना ले. तो फंडिंग एजेंसी की काफी बड़ी मोनोपोली आ जाती है रिसर्च साइंटिस्ट के बारे में, क्योंकि उसका जीवन तो उसी से चल रहा है, बजट तो उसी ने दिया है. तो वो आपके डिसीजन को भी कहता है कि भाई मेरे हिसाब से लिखो, मेरे हिसाब से कलर करिए अपनी फाइंडिंग्स को. सो दिस बिकम वेरी रॉन्ग, वेरी अनएथिकल. A scientist should be very neutral party, should not involve himself. कोई ना कोई रास्ता ऐसा निकालना चाहिए कि जो फाइंडिंग आई है मैं तो यही दे पाऊंगा जी, आप अपने एंगल से कर लीजिए, आई एम नॉट रेस्पॉन्सिबल. तो आपको उसका अरेंजमेंट निकालना है. नॉट प्रिपेयरिंग प्रॉपर ग्राफ. एक हम पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन भी करते हैं. पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन में सिंगल लुक में, विजुअल लुक में हमें चीजें क्लियर होती हैं. उनके अंदर छेड़छाड़ करके भी हम पिक्टोरियल व्यू को ओरिएंटेड कर देते हैं पर्टिकुलर डायरेक्शन में जो हम चाहते हैं. ग्राफ के जो बार डायग्राम है वो छोटे लंबे पतले चौड़े कुछ अलग तरीके के बना दिए. तो जो ज्यादा लंबा ज्यादा बड़ा ग्राफ बार डायग्राम दिखाई दे रहा है पब्लिक ऑडियंस को तुरंत ये जा रहा है अरे यार ये बहुत अच्छा इम्पैक्ट, जबकि वो नंबर का खेल होता है. आप जानते हैं जो लोग एक्सेल में ग्राफ बनाते हैं या SPSS बनाते हैं वो देखते हैं कि ग्राफ इज डिपेंडेंट ऑन योर एक्सपर्टीज. ग्राफ कैसा दिखेगा, कितना वो फैलेगा, कितना एरिया लेगा, वो सब आप मैनिपुलेट कर सकते हैं. उसमें फीचर दिए गए, दिए तो अच्छे के लिए, लेकिन कुछ लोग उसको मल प्रैक्टिसेस के लिए यूज करते हैं और चीजों को हाईलाइट करने में ग्राफ का सही यूज नहीं करते हैं. सो वी शुड प्रिपेयर वेरी मीनिंगफुल ग्राफ विच आर जेन्यून. स्मॉल सेट ऑफ डेटा फॉर मल्टीपल पब्लिकेशन. जब थोड़ी सी इंफॉर्मेशन के साथ ज्यादा पब्लिकेशन ज्यादा आर्टिकल निकालेंगे तो जरूर आप छेड़छाड़ करेंगे, जरूर उसमें कुछ प्लस माइनस करेंगे, एंड देन दिस बिकम अनएथिकल. वाकई में डेटा के साथ मैनिपुलेशन हो जाता है. तो डेटा में काफी चांस, बिकॉज डेटा इज योर बेस ऑफ फाइंडिंग. देयरफॉर ये आज की स्लाइड, आज की प्रेजेंटेशन डेटा के बारे में बात करी कि सिलेक्टिव ना हो, सिलेक्टिव रिपोर्टिंग ना करें और डेटा के साथ ऑनेस्ट रहें, बिकॉज डेटा इज द बेसिस फाउंडेशन ऑफ योर होल फाइंडिंग. डेटा चाहे वो क्वालिटेटिव है, लोगों से इंटरव्यू किए हैं आपने, बातचीत की है, या फिर क्वांटिटेटिव है, कोई रेस्पॉन्स कलेक्ट किए हैं, लिकर्ट स्केल यूज किया है और एनी काइंड ऑफ एक्सपेरिमेंट कंडक्ट करके आपने डाटा कलेक्ट किया है, एवरीथिंग यू आर कम्युनिकेटिंग ऑन डाटा. देयरफॉर डाटा इज अ वेरी प्रीशियस थिंग फॉर यू. एम आई ऑडिबल? यस सर. सो मेकिंग कंक्लूजन विच आर नॉट डाटा बेस, ये भी एक लिमिटेशन है हमारी बात कि हम तो कंक्लूजन वही निकालेंगे जो हमारे माइंड में आया हुआ है, जो हमने लिटरेचर में पढ़ा है. डेटा चाहे कुछ भी बोले. वेयर एज ए रिसर्चर आई ऑलरेडी टोल्ड दैट यू आर नथिंग, यू आर जस्ट ए फॉर्म ऑफ डेटा. जो आपको डेटा मिला है आपको उसी की लय में बोलना है, उसी की फ्लेवर में बोलना है, रादर देन हियर एंड देयर. तो डोंट गो आउट ऑफ द पेरिफेरी ऑफ योर डेटा. आपको तुरंत एक्सक्यूज ले लेना है. कोई आपसे सवाल भी करे, कोई पूछे, तो आपको यही कहना है कि नहीं नहीं मैं आज इस मौके पर इसका आंसर नहीं दे पाऊंगा क्योंकि ये मेरे डाटा से बाहर का है. मैं सिर्फ उतनी पेरिफेरी में बोलने के लिए अधिकृत हूँ, बोलिए ऑथराइज हूँ, जितना मेरा डाटा मुझे परमिशन देता है. तभी तो आप एम्पेरिकल हुए, तभी तो आप साइंटिस्ट हुए. अगर डाटा से बाहर का बोलते हैं तो फिर आप ज्योतिषी हो गए, एस्ट्रोलॉजिकल चीजें जैसे होती हैं वो हो गए. वो लोग एस्ट्रोलॉजिकल साइंस उनकी हम गलत नहीं कहते हैं, मैथमेटिकल साइंस है, काफी कुछ यूज है, लेकिन मार्केट में कितने सारे लोग ऐसे बैठे हैं जो कि बिना वेरिफिकेशन के लोगों को, ऑडियंस को चीजें बोल देते हैं, बता देते हैं और चीजें चल रही हैं.
a scientist is not allowed. A scientist is always expected to speak on the basis of his data. Am I clear to everyone? Yes, sir. Hello? Yes, sir, you are audible and clear. अभी एक क्लिप आएगा आपके सामने, इसको जरा यूज करें, सुने जरा एक मिनट, हाउ द थिंग्स कैन गो रॉन्ग. आई अज्यूम, आई होप दैट साउंड विल बी कमिंग टू योर स्पीकर. लेट्स मूव ऑन टू सिलेक्टिव रिपोर्टिंग एंड लेट्स इन द वे टॉक अबाउट द एलिफेंट इज देयर इन द रूम. Selective reporting is important, and many people still ignore the issue, and it's one of the root cause of the current replicability crisis we are facing, not only in biomedical sciences, in the social sciences, but it's clear that it's also happening in other types of sciences. And this is, with some exaggeration, how it might work. We all know that positive results are Are you getting the sound of clip? Yes, sir. Hello? Yes, sir. It is visible as well as audible. Hello? Sir, from our side, it is visible and audible. Quite clear. Indexes and so on, and if you're lucky, you get a lot of media attention. Which you probably a positive finding, especially when there are quite spectacular. And all these three goodies, they bring you the next grant, and hopefully, in the end, tenure as an academic or professor. Now, in a cynical way, the good news is that cutting corners and worse aspects of FFP and questionable research practices can help you to get positive results. In fact, that's their only purpose. They're wonderful tools in the toolkit to bring you positive results. And the pressure from your personal interest and sometimes also your sponsor interest make you utilize these tools, these forbidden tools, to get positive results because they're so wonderful. And then these positive results are often false. And because they're false, they're not that easily reproducible. That's basically, in a simple way, the story. And this is one of my favorite slides. I dwell a few minutes on it. It's really wonderful because it's so rare that you can see what's happening. And here you can see what's happening. These are 105 randomized clinical trials on drug treatments for depression. They compare the real stuff to a placebo drug. So I have given the link of these clips on the last slide. You can see in your free time in the evening, whenever you find. Am I audible? Yes, sir. Hello? You're audible, sir. आवाज चला गया. सर, फ्रॉम आवर साइड यू आर ऑडिबल.
Sir, am I audible to you? Your voice is not audible. But yes, we are able to see the real life examples. I can speak on your behalf while proceeding on with your slides being shared by you. You have given real life examples. If we want to purchase any refrigerator for a family, we will go for the quality purpose checking. So whether it is rendering some positive points or having some negative also. So we will have to select, we will have to go analyze whether it is having any single defect or not. Second one, you have given an example for the salesman who is always used to tell because he will have to sell. So he will try to get over all the positive aspects of that refrigerator. So it is the mind of the customer who want to take it, whether it is proper to purchase or not proper to purchase, because everybody will seek out that their product is one of the best. So participants, sir has covered all the different aspects of today's selective representation, yes, selective reporting. Excuse me, madam. Now I am audible, sir. I think. Yes, yes now sir, my yes. Sound is also coming, yes. Yes. Microphone is working, yes, yes. So thanks for sharing the information, the real life example. ये एक example लिया मैंने, हमारे हर कदम पे ऐसा example आता है जहाँ हमें negative information हमसे hide कर ली जाती है और positive ही highlight की जाती है. Therefore we are confused and sometimes we face the accidents and a heavy cost on our decision. तो research में भी वैसा होने के chance हैं. If we are not sharing the all information, we hide something and we report selective, then there are not the desired good results for the future generation. Rather, they are also expected to commit the accident in the research. Confusion badhega, doubt badhega. Therefore, we should not be very selective. We should be honest to our collected information, and in a thesis, we should prepare the things very honestly. Dusra ek hai misrepresentation of data. Investigator may omit the data which is not supported to the research hypothesis. Maine pehle hi bataya hypothesis hamari zindagi mein scholar ki life mein ek aisi terminology hai wo din raat yahi kehte hain yaar mujhe to hypothesis prove karna hai. Logon ki badi anxiety aur depression mein pad jate hain mera hypothesis prove nahi hua kyunki unko sikhaya aise kya hai. Hum log senior log hi responsible hain, humne unko bataya gaya jo cheez hai aap hypothesis. अब इसका ये एक आंसर है कि हाइपोथेसिस आप बहुत ही स्मार्टनेस से, बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही एकेडमिक तरीके से बनाएं कि जिसके आपके फेवर में होने के ज्यादा चांस बने. आपने हाइपोथेसिस गलत ही बनाया, लिटरेचर को ठीक से स्टडी नहीं किया, टाइटल को ठीक से देखा नहीं, वेरिएबल को ठीक से समझा नहीं, तो हाइपोथेसिस सही बना नहीं और फिर उसको प्रूव करने के पीछे पड़े हुए हो तो डेटा में छेड़छाड़ होगी या ठीक से फाइंडिंग्स नहीं आएंगी. देयरफॉर मैं हमेशा आपको कह रहा हूँ कि हाइपोथेसिस के बारे में काफी इंटेलिजेंट होना है, मैं बहुत अच्छे से ठीक से बात करनी है. हाइपोथेसिस को प्रूव करने के बजाय हाइपोथेसिस को टेस्ट करना है. प्रूव मुंह से बोलने की वर्ड है हमारी, प्रूव एक टर्मिनोलॉजी है. प्रूव का मतलब सच में प्रूव करने वाला नहीं है, प्रूव का मतलब टेस्ट करना. तो टेस्ट करना है आपको, डाटा को फैब्रिकेट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि उसमें जो सही डाटा है उसका पर्पज भी लॉस्ट हो जाता है. और इट इज अज्यूम दैट द इन्वेंटेड डाटा वुड हैव बीन सिमिलर टू व्हाट वाज एंटीसिपेटेड. आप कुछ अगर बनाते हो, मान लीजिए डाटा थोड़ा बहुत बनाना है, एवरेज पूरा करने के लिए बनाते हैं, तो वो हमेशा वही बनेगा जो आपके माइंड में चल रहा है. जैसे मैं अभी आपको कहूँ, एक बच्चे को बोलूंगा एक स्टोरी लिख के दिखाओ मुझे, कागज पे एक स्टोरी लिखी है, जैसे हम कई बार प्रोजेक्टिव टेस्टिंग में करते हैं, तो स्टोरी क्या आने वाली है? स्टोरी एक बच्चा अपने दिमाग से बाहर की चीजें नहीं लिख सकता, जो उसके दिमाग में चल रहा है, जो एक्सपीरियंसेज हैं, जो पास्ट एक्सपीरियंसेज हैं, वही स्टोरी के फॉर्म में आने वाले हैं. तो इसलिए डाटा का भी ऐसा ही है, जो स्कॉलर के दिमाग में या रिसर्चर साइंटिस्ट के दिमाग में, प्रोफेसर के दिमाग में जो ऑलरेडी एक पिक्चर है, डाटा भी वैसा ही बनेगा उसके हाथ से. इसलिए डाटा बनाने की कभी कोशिश ना करें, इट इज अनएथिकल एंड नॉट रिकमेंडेड. बट इन दिस मैनर ट्रू स्कोप ऑफ द फाइंडिंग्स इज सपोज्ड टू बी डायल्यूटेड. आपकी जो फाइंडिंग सच में आने वाली है वो तो बिगड़ जाएंगे ना, इसलिए मिस रिप्रेजेंटेशन ऑफ डाटा इज नेवर रिकमेंडेड. यहाँ एक और बात बोल रहे हैं, मिल्किंग और डिग्रेडिंग ऑफ द डाटा बाय यूटिलाइजिंग ए वैरायटी ऑफ स्टैटिस्टिकल टेस्ट. हम हाथ धो के पीछे पड़ जाते हैं कि इस तरीके से नहीं तो टी टेस्ट लगा लो, टी से नहीं बन रही तो अनोवा निकालो, अनोवा नहीं तो अनकोवा लगाओ, लेकिन लाना मुझे वही है जो मैं लाना चाहता हूँ. वन टेल टेस्ट नहीं है तो टू टेल टेस्ट ले लो, ये कर लो, यानी कोई भी तरीका निकाल के मैं वो चीज लाने के देखूं जो मेरे हाइपोथेसिस के फेवर में जा रही है. वाई, क्या जरूरत है भाई?
मैं तो वो टेस्ट लगाऊं जो रिकमेंडेड है, मैं तो वो टेस्ट लगाऊं जो एजम्पशन को पूरा करता है, मैं तो वो टेस्ट वो स्टैटिस्टिकल तरीका यूज करूं जो कि पास्ट में लोगों ने रिकमेंड किया है। इस तरह की रिसर्च पर्टिकुलर डिजाइन को अप्रोप्रिएटली फिट होता है, बस फिर चाहे मेरे रिजल्ट कुछ भी आए, आई हैव टू इंटरप्रेट देम, आई हैव टू प्रोवाइड द लॉजिकल इंटरप्रिटेशन ऑफ दैट, दैट्स माय जॉब। सो ऑलवेज मैंने जो कहा न्यूट्रल पार्टी, डोंट प्ले विद द डेटा, डोंट प्ले विद द स्टैटिस्टिकल टेस्ट, डोंट प्ले विद द इंटरप्रिटेशन, यू आर जस्ट एक्सपेक्टेड टू बी honest, then there your thesis is useful not only for this generation rather for many generation, and this become the basis of the series of good work in the future coming, kyunki us thesis ke base pe bahut log kuch agla decision lene wale hain। sample size ki baat aa gayi hai, sample size mein hame appropriate sample size lena hai rather than as per our facilities, kyunki sample size is very conscious element to have the impact on your findings। सैंपल साइज के एन जिसे कहते हैं ना, एन एन की वजह से आपका डीएफ चेंज होता है, डीएफ की वजह से आपका डिसीजन चेंज होता है, तो स्टैंडर्ड एरर्स की क्वालिटी चेंज होती है, सब चीज पे एन का कंट्रीब्यूशन है। सो मैं ये भी नहीं कहूंगा कि बहुत बड़ा सैंपल साइज लेना है या बहुत छोटा लेना है, आपको फार्मूला यूज करके अप्रोप्रिएट साइज निकालना है। सैंपल साइज में हमारे स्कॉलर्स में काफी कंफ्यूजन रहता है, उनकी प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं हो पाती है, सर्वे रिसर्च में थोड़ा बड़ा सैंपल चाहिए तो हम उसके लिए फार्मूला यूज करें, स्टैंडर्ड नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का हो कि अजम्पशंस को फॉलो करें, तभी हम सही फाइंडिंग्स कलेक्ट कर पाएंगे। रिपोर्टिंग द डिफरेंसेस व्हेन स्टैटिस्टिकल सिग्निफिकेंस इज नॉट रीच्ड, जब सिग्निफिकेंट डिफरेंस नहीं आए तो उस चीज को भी बताना है, छुपाना नहीं है उसको, वो कोई खराबी बात नहीं है, दैट इज ऑल्सो वन अचीवमेंट। जैसे मैंने थॉमस एडिसन का बताया, जो जिन तरीकों से बल्ब नहीं मिला वो भी तो एक अचीवमेंट थे ना, वो भी तो सैकड़ों लोगों का बाद में टाइम वेस्टेज मनी वेस्टेज बचा रहे हैं, नहीं तो लोग उन्हीं को दोबारा यूज करते, टाइम वेस्ट होता, मनी वेस्ट होता, मेंटल रिसोर्स वेस्ट होता, जो कि वेरी प्रीसियस है। एक आदमी एक धरती पे एक ही बार आ रहा है, एक रिसर्चर एक साइंटिस्ट धरती पे एक ही बार आ रहा है, ये तो है नहीं कि ये चार साल खराब हो गए तो अगले फिर चार साल और यूज कर लोगे, आपके तो चार साल हमेशा के लिए चले गए ना, तो चार साल जो हमेशा के लिए जाने वाली चीज है वो हमेशा सही से ध्यान से करनी है यूज। एक और मेरे पास क्लिप है कि जिसमें ग्राफ के मिस इंटरप्रिटेशन की बात बताई है ये, लेकिन मैं आप लिंक जो दिया वहां से देखिए, आप अभी टाइम कम है तो मैं अभी सीधा टेक्स्ट पे जाऊंगा, जिसमें हम ग्राफ के साथ छेड़छाड़ करते हैं देते हैं। नीचे से हमने स्टार्टिंग वर्टिकल यानी वाई एक्सिस पे हमने पैरामीटर कुछ और ले लिया, तो ग्राफ तो लंबा हो जाएगा ना, लंबा ग्राफ ऑडियंस को या रिसर्च कम्युनिटी को दिखाई देगा, ओहो बहुत हैवी चीज हो गई, बहुत बड़ा चीज मिल गई है, तो जबकि वो बड़ी है नहीं, आपने तो छेड़छाड़ किया उसके साथ, आपने उसकी उसकी नंबरिंग प्ले कर दी है वाई एक्सिस पे, इसलिए वो लंबा या छोटा या बड़ा या चौड़ा या किसी और शेप का बन गया, जो नेचुरल शेप की बजाय जो मशीन ने शेप दी थी वो ना होके आप उसमें ट्विस्ट कर सकते हैं, और वो आपके हाथ में, आपको तो लिबर्टी दी है कि वाई एक्सिस को एक्स एक्सिस को आप थोड़ा बहुत सजावट के लिए ब्यूटिफिकेशन के लिए या जेन्यून रीजन के लिए आप उसमें एडिट कर सकते हैं। लेकिन अगर ये एडिट अनएथिकल चीजों के लिए हुआ तो ये हमेशा गलत है और कम्युनिकेशन गलत करेगा, क्योंकि पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन इज ए वेरी स्ट्रॉन्ग प्रेजेंटेशन, स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन मैनर। तो पिक्टोरियल में टेबल फॉर्मेट उतना नहीं लोग स्टडी करते, टेबल में जो इंफॉर्मेशन देते हैं वो सारे लोग स्टडी नहीं करते अदर देन स्टैटिस्टिशियन। बहुत सारा ऑडियंस आपका ग्राफ और पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन देख के ही आपके थीसिस के बारे में कंक्लूजन करता है, फाइंडिंग के बारे में सोचता है। सो पिक्चर और द ग्राफ शुड बी बहुत ही केयर के साथ बनने चाहिए। जैसे आज क्वालिटेटिव में आप एनवीओ वगैरह यूज करके वर्ड क्लाउड बनाते हैं, माइंड मैप बनाते हैं, माइंड ट्री बनाते हैं, तो बड़े ध्यान से बनने चाहिए, बिकॉज द लिंकेज ऑफ दैट वन इज गिविंग द आइडिया अबाउट द थीम ऑफ द टॉपिक और थीम ऑफ द रिसर्च कंटेंट। सो उनको बड़े ध्यान से बनाना है। एम आई ऑडिबल एंड क्लियर टू एवरीवन? Yes, sir. Sorry to make you disturb and interfere. Actually, we are more over the time. It is the third session going to restart. जी, so participants were not able to take their tea break or lunch break. श्योर अभी लास्ट पे पहुंच गए हम लोग, मैं कंक्लूड करूंगा कि अब तकरीबन रिपीटेशन ही है उन चीजों का, कि इसको कम करने के तरीके हम क्या कर सकते हैं, जिसमें आपके फैकल्टी गाइड सबसे इमीडिएट पार्टी है, क्योंकि आप उन्हीं के साथ सीखने आए हैं। फैकल्टी गाइड शुड बी लिटिल बिट कॉन्शियस अबाउट दिस वन, उनसे सही तरीके से सही चीजें डिस्कस करें, उनसे टाइम लें, उनसे थोड़ा सा ठीक से बातचीत करके अपना जो डाउट है उनके साथ शेयर करें। छुपाना नहीं है डाउट, हेजिटेशन नहीं करना है। आज की डेट में फैकल्टी एज ए फ्रेंड काम करते हैं, जो भी जो डाउट हो रही है, जो भी कुछ कंफ्यूजन है कहीं पे आके जरूर शेयर कर लें। इसीलिए तो सुपरविजर और स्कॉलर का ट्रेडिशन चला आ रहा है, इसीलिए तो ये सिस्टम बना हुआ है। और डाटा एनालिसिस की हेल्प लें, डाटा एनालिसिस भी वो जो एक्सपीरियंस हो
ऑनेस्ट हो, ईमानदार हो, क्योंकि डाटा एनालिसिस क्या कर रहा है आपको पता नहीं चल पाता। वो कंप्यूटर में अपने हिसाब से कुछ कॉलम कहीं रखा कैसे रखा तो आपको लास्ट में फाइंडिंग निकाल के दे दी, आप नहीं पकड़ पाएंगे। तो डाटा एनालिसिस शुड बी वेरी कंपिटेंट वन, एक्सपीरियंस वन, और आपके फील्ड से कुछ इंफॉर्मेशन भी रखता हो आपके फील्ड का। इसीलिए आज की डेट में हर स्कॉलर के लिए बताया गया कि SPSS और कोई जरूरी सॉफ्टवेयर खुद चलाने आने चाहिए, आप लर्न करें, उनको सीखें, ताकि आप डाटा एनालिसिस पे डिपेंड ही ना रहे। क्योंकि जब भी आप दूसरे पार्टी के पास चले गए, वो उसका हो सकता है कंप्यूटर फील्ड हो, कोई और फील्ड हो, तो वो आपकी आपके फील्ड की बात ही नहीं समझ रहा है। आपकी फॉर एग्जाम्पल सोशियोलॉजी की रिसर्च कराना चाहते हैं, लेकिन वो आदमी स्टैटिस्टिक का कंप्यूटर का आदमी है, तो सोशियोलॉजी में उसने ग्राफ क्या कह रहा है, टेबल क्या कहना चाहती है, वो उसको पता ही नहीं चल रहा है। सो द रोल ऑफ द डाटा एनालिसिस इज वेरी क्रूशियल, देयरफॉर डाटा एनालिसिस का रोल भी खुद ही आप लेंगे तो ज्यादा अच्छा होगा। डिपार्टमेंटल हेड मॉनिटरिंग करें उनकी, आपके जो डिपार्टमेंट के डीन और रिसर्च के जो दूसरे सीनियर लोग हैं वो हमेशा नए रिसर्चर को गाइड करें, उनको मेंटर करें, कोचिंग अवेलेबल कराएं अपने पर्सनल इन्वॉल्वमेंट के साथ, देन ओनली द थिंग्स विल बी लर्न। क्योंकि चीजें टेक्निकल तो हैं, एकदम फ्रेशर को वैसे नहीं समझ आएंगी, देयरफॉर लोगों से सीखना इसको बहुत जरूरी है। लर्निंग स्पिरिट शुड बी देयर, यूनिवर्सिटी की पॉलिसी भी होनी चाहिए, जैसे प्लेगरिज्म के बारे में पॉलिसी बनाई है 10% से ज्यादा नहीं, UGC ने जो क्लासिफिकेशन बनाया है सिमिलरिटी इंडेक्स लेवल का 10% आपको दिया गया है, कुछ चीजें जो आप नहीं हटा सकते, पूरे वर्ल्ड में कॉमन है, वो 10% में कवर हो जाती है। मोटिवेशन को हर कोई मोटिवेशन लिखेगा, है ना जी, फिजिक्स को हर कोई फिजिक्स लिखेगा, कोई दूसरा नाम नहीं दे सकते, तो सिमिलर करेगा, ठीक, उसी को लिए 10% आपको अलाउ किया गया है। तो देयरफॉर फॉलो द यूनिवर्सिटी पॉलिसीज, स्टडी द यूनिवर्सिटी पॉलिसीज, UGC पॉलिसीज, कंट्री स्पेसिफिक रूल्स एंड लॉज, सो दैट टू बिकम a little bit more honest and fearful in your thesis creation. Code of the professional ethics में हर research में आजकल ethical committee बनी हुई है, university level पे committee है, department level पे committee है, अपना title एक बार approve होने के बाद उनके सामने रखें और उनकी guideline के हिसाब से फिर data collect करें, data analyze करें और चीज़ों को report करें। अगर वो certificate वो paper आपने नहीं लगाया तो आपका thesis reject भी होता है आज की date में। तो codes of professional ethics, professional research is always there. और गवर्नमेंट भी हमेशा रूल वगैरह, आजकल R&D का सेंसिटिव सब जगह बढ़ गया, तो हर देश की जो गवर्नमेंट है वो भी अलग अलग रूल्स रेगुलेशन को अपडेट करती रहती हैं, उसी के बेस पे प्रमोशन एंड दूसरी चीजें पेनल्टी डिसाइड होती है उनके बारे में, क्योंकि सारी स्टेटरी बॉडीज है AICT, UGC, NEC एक्सेट्रा, दे आर वर्किंग ऑन दिस वन। प्रॉब्लम यही है कि जो एक बार आपने अपने थीसिस में चीज लिख दी तो ऑडियंस को कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है कि वो उसके पीछे जाके देखे। देयरफॉर आप ही की ड्यूटी बनती है टू बी एथिकल, ऑनेस्ट रिपोर्ट, और थीसिस आपकी एब्सेंस में सही चीजों को कम्युनिकेट करें। जहां जहां थीसिस जाएगा आप नहीं जा सकते, हुआ थीसिस आपका जाएगा, हर लाइब्रेरी में जाएगा, इंटरनेट पर जाएगा, तो थीसिस शुड बी हैविंग ए स्टैंडर्ड इंफॉर्मेशन, एथिकल इंफॉर्मेशन, सो दैट उसकी क्रेडिबिलिटी भी बने, आपके फील्ड की क्रेडिबिलिटी बने। अदरवाइज धीरे धीरे लोग इमेज यही बना लेते हैं कि यार इस तरह के थीसिस इस जगह से बेकार आ रहे हैं, और ये लोग आप कोई फ्यूचर में कोई अच्छी रिसर्च भी करते हैं तो वो भी बेकार मानी जाएगी, क्योंकि आपकी क्रेडिबिलिटी तो खत्म हो चुकी है बिकॉज ऑफ द अनएथिकल प्रैक्टिसेस। तो कोई भी इस तरह की चीजें बड़ी ही सेंसिटिव से, बड़े ध्यान से, एथिकल मैनर में करनी है, डॉक्यूमेंट को हमें प्रिपेयर करना है, सो दैट वी शुड बी एक्सेप्टेड इन द साइंटिफिक कम्युनिटी, वी शुड बी टेकन एज ए सीरियस पर्सन, ए मीनिंगफुल साइंटिस्ट, एंड अवर कमिटमेंट, अवर पर्सनल सेटिस्फेक्शन शुड बी मीनिंगफुल इन द साइंटिफिक कम्युनिटी। इस तरह की बहुत सारी चीजें हैं जो हमारी रिसर्च में बहुत ही वेटेज वाली है। पूरा का पूरा रिसर्च वर्क यूजलेस हो सकता है अगर अनएथिकल है, और छोटा सा रिसर्च वर्क बहुत काम का हो सकता है अगर एथिकल है। तो अनएथिकल और एथिकल में बहुत बड़ा डिफरेंस आ जाता है। वी शुड बी वेरी मीनिंगफुल टू रिपोर्ट द थिंग्स, टू हैंडल द डेटा एंड टू डील विद द डेटा एंड टू डिस्कस अवर कंसर्न विद द डेटा एनालिसिस्ट, रादर लर्निंग द डेटा एनालिसिस रोल बाय अवर सेल्स। क्योंकि फ्यूचर में भी आपको अपना डाटा खुद ही रखना पड़ेगा, डाटा एनालिसिस के पास कब तक जाएंगे, तो डाटा एनालिसिस भी आपको खुद ही बनना है, और खुद बन के भी डाटा एनालिसिस में आपको अपनी स्किल्स को अपग्रेड करते रहना है। नए नए सॉफ्टवेयर आ रहे हैं, नए नए तरीके आ रहे हैं, नई एजेंसियस आती जाती हैं, बिकॉज रिसर्च इज अ कंटिन्यूअस फिनोमिनन, आई ऑलरेडी टोल्ड इन द स्टार्टिंग ऑफ प्रेजेंटेशन। सो विद दीज वर्ड्स आई वुड लाइक टू क्लोज द डिस्कशन, थैंक्स फॉर पेशेंस हियरिंग एंड पार्टिसिपेशन। दिस इज एनी पर्टिकुलर क्वेरी इज कमिंग in context of these discussion and topic, please write it in the chat box, because next presentation is waiting for you. Sir, participants need to go for some relax, as continuously they are sitting since 10:30, so it's the place that we have taken. Yeah, I see.
So thank you for this wonderful informative session. And this is the important topic you have covered, misinterpretation, which is required to be deeply analyzed by the researcher. Every researcher should go for proper analysis so that it could be fruitful for the university, for the society. Sure. Thanks, madam, for the education department is involved in the research quality. So nice of you, give me the opportunity. Thank you, sir. Thank you from this platform. And thanks, madam. So nice of you. So I am disconnecting, I think. So it is time to have a break. You can take a break till 2:20. So 2:20 पर हम दोबारा मिलेंगे. Participants दिख रहे हैं. Do not complain me कि you are not provided with the certificates. सिर्फ certificates के लिए ही अगर आप लोग classes attend कर रहे हैं, that will not be benefit for you. It will not give you any fruitful study and will not be helpful in your research work. So do not complain in that aspect. Thank you from this side. You can take a tea break or lunch break. We will meet at 2:20.